نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين. تفسير سورة الأنفال مدنی سورت ہے, 10 رکوعات, 75 آیات, ترتیب کے اعتبار سے 8th اور نزولی اعتبار سے 88th نمبر پر آنے والی سورت ہے. اس کو اس لیے اس کا نام کہ بالکل شروع ہی میں یس آلونا کا انل انفال, وہ آپ سے انفال کے بارے میں پوچھتے ہیں. یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو یہ اب سورتوں کا دوسرا گروپ ہے, اور پہلے دو مکی سورتیں سورہ الانعام اور سورہ الاعراف, اور پھر اس کے بعد دو مدنی سورتیں سورہ الانفال اور سورہ التوبہ. چھوٹا سا ایک سیکنڈ گروپ, اس کے بعد انشاءاللہ تھرڈ گروپ جو ہے اس کا آغاز ہم پرسوں کریں گے. اگر سورہ انفال کے حوالے سے دیکھا جائے تو اس کا شان نزول جو ہے وہ غزوہ بدر کے بعد یہ سورت نازل ہوئی. اور آگے چلنے سے پہلے میں یہ ضرور دہراتی چلوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں کچھ خاص سورتیں خاص غزوات اور جنگی مارکوں کے ساتھ منسوب کر کے نازل کی گئیں. مثلا سورہ آل عمران میں غزوہ احد کا تذکرہ, سورہ الانفال میں غزوہ بدر کا, سورہ توبہ میں غزوہ تبوک کا, اور پھر سورہ احزاب میں غزوہ بنو قریظہ اور غزوہ خندق یا غزوہ احزاب کا تذکرہ, اور سورہ حشر میں غزوہ بنو نذیر. تو یہ مختلف غزوات ہیں جن کا تذکرہ, جن کا تبصرہ, جن کی ساری رودادیں اور ان کے حالات کے اوپر ڈسکشن, اور ان سے ملنے والے اصول اور سبق جو ہیں وہ ان خاص مخصوص صورتوں میں سکھائے گئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یسألونک عن الانفال, وہ آپ سے انفال کے بارے میں پوچھتے ہیں. انفال نفل کی جمع ہے, اس کا مطلب ہے ضرورت سے زائد. جیسے نماز میں بھی فرض اور سنت رکعتوں کے بیونڈ جو رکعتیں پڑھی جاتی ہیں انہیں نفل کہا جاتا ہے. اصل میں انفال سے مراد یہاں پہ مال غنیمت ہے. کیوں؟ کیونکہ جو شخص جو مجاہد میدان جنگ میں اللہ کی رضا کے لیے جہاد اور غازی بننے کے لیے میدان جنگ میں جاتا ہے, اس کے لیے مال غنیمت جو اس کو ملتا ہے وہ اس کی ضرورت سے زائد ہے. وہ جو کہا گیا نا, شہادت ہے مطلوب مقصود مومن, نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ تم سے مال غنیمت کے بارے میں سوال کرتے ہیں. اصل میں یہ یہاں پہ اس لیے کہ غزوہ بدر میں مسلمانوں کو بہت بڑی فتح ہوئی اور بہت سا مال غنیمت ملا. مال غنیمت, مال ایک فتنہ ہے. تو جب ان سے اس سے پہلے, کیونکہ مال غنیمت کے کوئی احکامات موجود نہیں تھے اور مسلمانوں کو پہلے مال غنیمت ملا بھی نہیں تھا, تو اس موقع پہ پھر یہ سوال آیا کہ اب اس کی تقسیم کا کیا معاملہ ہوگا, یہ کس کو جائے گا. چونکہ مال ایک فتنہ ہے تو اس مال کے فتنے سے بچنے کے لیے پہلے شروع ہی میں کوئی لائے عمل سمجھا دیا گیا. وہ تم سے مال غنیمت کے بارے میں پوچھتے ہیں, کہو انفال تو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں, یعنی یہ ان کا حکم ہے, ان کا فیصلہ ہے, ان کے لیے ہیں. تم اس کی کرید اور ٹو میں نہ جاؤ. پس تم کیا کرو, تم لوگ اللہ سے ڈرو. اس مال کے فتنے سے بچنے کے لیے اللہ, تم اللہ کا تقویٰ کرو اور آپس کے معاملات کے تعلقات کی درستگی کرو. کیونکہ مال کا فتنہ جو ہے نا, وہ باہمی محبتوں میں بس اوقات جو ہے وہ کینے وغیرہ ڈال دیتا ہے اور بات آپس میں دراڑیں ڈالتا ہے. تو تم آپس کے تعلقات درست کرو, اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو. اگر تم مومن ہو, سچے اہل ایمان, تو وہ لوگ ہیں جن کے دل اللہ کا ذکر سن کے لرز جاتے ہیں, اور جب اللہ کی آیات ان کے سامنے پڑھی جاتی ہیں تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے اور وہ اپنے رب پر اعتماد رکھتے ہیں, اور جو نماز قائم کرتے ہیں اور جو کچھ ہم نے دیا ہے اس میں سے ہماری راہ میں خرچ کرتے ہیں, ایسے ہی لوگ حقیقی مومن ہیں. اللہ ہم سب کو, ہماری اولادوں اور نسلوں کو اللہ ایمان میں پختگی, اس میں اضافہ, اس میں ثابت قدمی عطا فرما.
उनके लिए उनके रब के पास बड़े दर्जे हैं, कसूरों से दरगुजर है और बेहतरीन रिस्क है। इस माले गनीमत के मामले में वैसी ही सूरत पेश आ रही है जैसे उस वक्त पेश आई थी जब अल्लाह तुझे हक के साथ तेरे घर से निकाल लाया था और मोमिनों के एक गिरोह को किसको मुनाफिकों का तस्करा किया जा रहा है, उनको यह सख्त नागवार था। वो इस हक के मामले में तुझसे झगड़ रहे थे, दर हालांकि वो साफ साफ नुमाया हो चुका था। उनका हाल ये था कि गोया वो आंखों देखे मौत की तरफ हांके जा रहे हैं। याद करो वो मौका जब अल्लाह तुमसे वादा कर रहा था कि दोनों गिरोहों में से एक गिरोह तुम्हें मिल जाएगा। अब यहां से आगे गजवाए बदर की रुदाद और उस पर एक डिस्कशन और तबसरा। हम अपने मामूल के मुताबिक जब भी कुरान में कोई वाकया, कोई किस्सा, कोई रुदाद आती है तो हम उनकी आयात को पढ़ने से पहले पहले उस वाक्य की नरेशन, उसका तारीखी रुदाद जो है उसको डिस्कस करते हैं, उसको बयान करते हैं और फिर उसके पस मंजर और तनाजुर में जब आयात पढ़ी जाती है तो वो वाक्य सारा बहुत आसानी से समझ आ जाता है। गजवाए बदर 2 हिजरी 17 रमजान उल मुबारक को रू नुमा होने वाली वो जबरदस्त कामयाबी जिसे यौमुल फुरकान के नाम से जाना जाता है। अगर तारीख की रुदाद को दोहरा लीजिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत से नवाजा गया, पहले आपने खामोश दावत, फिर आपने एलानिया दावत। इस एलानिया दावत पर पहले तो सिर्फ इनकार, फिर मजाक इस्तेहजा, फिर एतराजात और फिर मारपीट और जुल्म और ज्यादती और अकूबत रसानी का सिलसिला शुरू होता है। पहले कुछ देर के लिए मक्का से निकाले जाते हैं और फिर हिजरत पर मजबूर किए जाते हैं। हिजरत से पहले कुफ्फ वाइदियकुम हाथ रोके रखो का हुक्म था, लेकिन हिजरत के बाद पहली हिजरी में पहले जंग और किताल की इजाजत दी गई और फिर जंग और किताल का हुक्म कुतिबा अलैकुमुल किताल व हुवा कुरुकुल लकुम, ये किताल का हुक्म आ गया। 2 हिजरी में किताल का हुक्म आने के बाद ये जंगे बदर का मामला रूनुमा हुआ। कुछ इमिनेंट कॉजेज जो इमीडिएटली बिफोर जंगे बदर जो कॉज बनी थी और जिन्होंने ट्रिगर किया था गजवाए बदर को और दोनों फरीकैन को भड़काने का जरिया बनी थी, एक तो हमें पता चलता है कि कुर्ज बिन आमिर ने जो फहरगीरी की थी वो एक बहुत बड़ी वजह बनी। फिर सरियाए अब्दुल्ला बिन जहर, जिसका तस्करा मैंने सूरह बकरा में किया था, वहां पर जब उनके हाथों अम्र बिन हजरमी का कत्ल हुआ तो उसने भी मुशरिकीन मक्का को बहुत इंस्टिगेट किया। और फिर जो इमिनेंट कॉज बनी वो मदीना के कबीले के सरदार रईस औस के सरदार हजरत साद बिन माज रजी अल्लाह तआला एहराम की हालत में जब मदीना से मक्का उम्रा करने की नीयत से गए और अबू जहल ने हजरत साद को उम्रे की हालत के एहराम की हालत में देखा तो उसने रोकर क्या कहा, उसने कहा कि देखो हमारे दीन के मुर्तद, हमारे दीन के बागी और सरकश हमारे इलाके से निकले, तुम्हारे पास पहुंचे और तुम हमारे दीन के मुर्तदों को, बागियों को, लौंडों को तुम उनको पना दो और अपनी बस्ती में उनके साथ अपने घर और अपने कारोबार बांटो और तुम यह समझो कि तुम अमन से उमरा और तुम अमन से हज कर लोगे, तो ऐसा नहीं हो सकता। गोया अबू जहल ने पूरे जारहाना अंदाज के अंदर एग्रेसिवली धमकी दे दी और रोक लिया। अब ज़ाहिर है हज़रत साद बिन माज़ रज़ी अल्लाह तआला भी सरदार थे, इन्होंने भी अपनी सरदारी के उस तरीके में आके अबू जहल से उसके मद्दे मुकाबले होकर बात की कि देखो अगर आज तुम उससे हमें उस चीज से रोकोगे जो हमें महबूब है, क्या अल्लाह, अल्लाह का घर, उसकी इबादत, अगर तुम उस चीज से रोकोगे जो हमें महबूब है तो फिर हम भी तुम्हें उस चीज से रोकेंगे जो तुम्हें महबूब है। मुश्रिकीन मक्का को तो माल महबूब था, तिजारत महबूब थी, ये धमकी थी बुनियादी तौर पर किस बात की कि वो जो मुश्रिकीन मक्का के तिजारती काफले सारे के सारे मक्का के करीब से मदीना के पास से गुजरते थे क्योंकि वहां पर तिजारती शाहरा थी, तो हज़रत साद बिन माज़ की तरफ से ये इनडायरेक्ट सी धमकी थी कि जो मुश्रिकीन मक्का के तिजारती काफले जाएंगे उन पर अब मुसलमान हमला आवर होंगे और लूटमार का तरीका इख्तियार करेंगे। अब उन्हीं दिनों में अबू सुफियान मुश्रिकीन मक्का का एक बहुत बड़ा तिजारती काफला लेकर, जिसमें तकरीबन मुश्रिकों के हर ही ताजर का कोई ना कोई माल था और बहुत सा तिजारती इस काफले में नफा हुआ था, वो लेकर वापस पलट रहा था और वो मक्का मदीना के करीब से गुजरने वाला था कि हज़रत साद बिन माज़ की धमकी के ये अल्फाज उसके कान तक पहुंचे।
उसने इस बात को खतरा महसूस किया। ये लश्कर, ये काफिला इतना बड़ा था कि इसमें तकरीबन 50,000 अशरफी सामान था तिजारत का, और मुहाफिज जो है वो जैसे आम काफिलों के साथ होते हैं तकरीबन 30-40 मुहाफिज इसके साथ थे। इसने अपने आप को और अपने पूरे के पूरे लश्कर को बहुत ही गैर महफूज समझा, और अरबों के दस्तूर और तरीके के मुताबिक उसने एक बड़े तेज रफ्तार घोड़े के ऊपर एक कासिद को मक्का वालों की तरफ भेजा कि उनको खबर दें और काफिले की हिफाजत के लिए कोई मुआवनत और मददगार लेकर आए। अब ये कासिद जो है वो बड़ी तेजी से मक्का पहुंचा और अपने रूटीन जो मक्का का दस्तूर था, इसने बस्ती में दाखिल मक्का में दाखिल होने से पहले अपने कजावे को उल्टाया, उसने अपने जानवर के कान चीरे, अपना गिरेबान फाड़ा, अपने बाल बिखेरे और रोता रोता जो है वो वावेला करता हुआ मक्का की बस्ती में दाखिल हुआ और कह क्या रहा था, मक्का वालो तुम्हारा तिजारती काफिला तो मुसलमानों के तीरों और उनकी तलवारों के जद में है, आओ अपने तिजारती काफिले को बचा लो अगर अपने आप को तिजारती खसारे से बचाना चाहते हो। अबू जहल तो पहले ही मौका तलाश कर रहा था, वो तो जैसे अमेरिका 9/11 का बहाना बना के अफगानिस्तान के ऊपर हमले का मौका तलाश कर रहा था। अबू जहल को पहले ही मक्का की मदीना की बस्ती के ऊपर हमले की ख्वाहिश थी और वो पहले ही मौका तलाश कर रहा था। जो ही उसको मौका मिला तो उसने लश्कर की तैयारी का आगाज कर दिया। 1,000 अफराद जिसमें 600 जिरा पोश थे, कसीर सवारियां थी, बहुत से हथियार थे और ऊंट और सवारियां और घोड़े लेकर ये 1,000 का लश्कर लेकर मक्का से मदीना की तरफ हमले की नीयत और गरज से बढ़ने लगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब अल्लाह सुभाना ताला ने खबर दी, और फिर दोनों किस्म की ऑप्शन भी हम पढ़ेंगे आयात में, अल्लाह ने ऑप्शन दी कि आपके पास ऑप्शन है कि आप या तो अबू सुफियान के तिजारती काफिले पर जिसमें सिर्फ 30-40 जो है वो मुहाफिज हैं और सामान जो है वो बहुत ज्यादा कीमती है उसके साथ आप जंग करें, और यहाँ ये जुनूब के ये शुमाल की तरफ है और जुनूब की तरफ से दूसरा लश्कर जो है वो अबू जहल का आ रहा है और वो 1,000 का लश्कर है, आपकी ख्वाहिश हो तो आप उसके साथ मुठभीड़ करें। अल्लाह सुबहान तआला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दोनों हालतों में फतह और कामयाबी और नुसरत की मदद के शामिल हाल होने का वादा भी फरमा दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो हमेशा की तरह हुक्म था कि आप मुशावरत करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को पूरी की पूरी सूरत हाल बयान की और उनसे मशावरत की, और इतने खूबसूरत थे वो जवाब उन जान निसारों के, उन सरफरोशों के इस पहले हक व बातिल के मार्के पर। जब आपने ये मशवरा किया कि बताओ तुम किसके साथ हमला करके किसके साथ जंग करना चाहते हो, तो हजरत मिकदाद बिन अस्वद रजी अल्लाह तआला ने ये मुहाजरीन की सरबराही करके उनकी जो है वो उनको रिप्रेजेंट करके वो उठे और उन्होंने जवाब क्या दिया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरफ आपका रब हुक्म दे रहे हैं ना उसी तरफ कदम उठाइए, आप जिस तरफ भी जाएंगे हम आपके साथ रहेंगे। हम बनी इसराइल की तरह ये नहीं कहेंगे कि चलें आप और आपका खुदा दोनों लड़ें और हम आपके साथ लड़ाई में शामिल नहीं होंगे। जब तक हम में से किसी एक की आंख भी गर्दिश करती रहेगी हम मैदान जंग से पीछे नहीं हटेंगे। ये है वो जुर्रत, वो बहादुरी, वो इस्तकामत और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का सही तरीकाकार। ये सिर्फ रब्बाना सब्बित अक़दामना वंसुरना अलल कौमिल काफिरीन की दुआएं नहीं मांगते थे, ये साबित कदमी से जम और डट भी जाते थे। मुहाजरीन की तरफ से तो रिप्रेजेंटेशन और नुमाइंदगी हो गई। फिर रावी कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार की तरफ जब निगाह पलटाई तो हजरत साद बिन माज़ रजी अल्लाह ताला अन उठे और उन्होंने जवाब दिया। उन्होंने कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम आप पर ईमान लाए हैं, आपकी तस्दीक कर चुके हैं और गवाही दे चुके हैं कि जो कुछ आप लाए हैं वो सच है, आपके साथ समा और अतात यानी आपकी बात सुनकर फरमा बरदारी करने का पुख्ता अहद भी बांध चुके, ये सब कुछ तो मैं और आप भी कर चुके हैं ना। हाँ, हम तो समा और अतात का पुख्ता अहद बांध चुके हैं, इसलिए आपने जो फैसला किया है उसके मुताबिक कदम उठाइए। उस जात की कसम जिसने आपको हक के साथ भेजा है, अगर आप हमें लेकर समुंदर पर भी जा पहुंचे उसमें भी उतर जाएं तो हम आपके साथ समुंदर में भी उतर जाएंगे, हम में से एक शख्स भी पीछे नहीं रहेगा। दुश्मन से भिड़ जाने में हमें कोई उजर ही नहीं है, हम जंग में इस्तकामत दिखाएंगे, सच्ची जान निसारी के साथ दुश्मन का मुकाबला करेंगे और कुछ बईद नहीं। अल्लाह सुभाना ताला हमसे कोई ऐसे कारनामे सर अंजाम दिलवाएगा जिससे आपकी आंखें ठंडी हो जाएंगी। हाँ, अब समझ आया।
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत होती कैसी, इसे कहते हैं सच्ची मोहब्बत। ये है हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सही तकाजा, इसे कहते हैं सही अतात, और ऐसी होनी चाहिए सही फरमा बरदारी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने कहा कि आप अल्लाह की बरकत आप पर भरोसा करके हमारी क़यादत फरमाइए। गोया दोनों गुरु जो हैं वो राजी हैं और किसी को कोई परेशानी नहीं है। हालांकि अगर आप हालात का जायजा लें और दोनों लश्करों का तकाबला करें तो जमीन आसमान का फर्क, उधर 1000 की नफरी और इधर 313 नफूस हैं। इन 313 में से हमें पता चलता है कि तकरीबन 83 जो हैं वो मुहाजरीन में से थे, तो बाकी जो हैं वो अंसार के थे। 313 एक मुट्ठी भर जमात है, उधर 1000 मद्दे मुकाबिल में मुसलमानों के पास सिर्फ 60 जिरें थी, उधर 600 जिरें और ढालें थी, और उधर तो सवारियों की अनगिनत तादाद और नफरी थी। यहां पर क्या, यहां पर सिर्फ 60 सवारियां थी, 313 लोगों के लिए सिर्फ 3 सवारियां थी, और हाल यह था कि सवारियां बांटी जा रही थी, और कौन कौन बांट रहा था? सिपा सालार आजम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपनी सवारी 3 लोग बांट रहे थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु और हजरत मिरसद बिन अबी मिरसद, बारी बारी सवारी पे बारी आती थी। हजरत मिरसद रजी अल्लाह तआला अन्हु की बारी आई तो उन्होंने कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे लायक नहीं है कि मैं सवार हूं और आप पैदल चलें, आप मेरी बारी ले लीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ही मोहब्बत से फरमाया, आपने फरमाया मिरसद देखो ना तो तुम ताकत और कुव्वत में मुझसे बढ़ के हो, यानी मैं भी तुम्हारे जितना ही ताकतवर और मजबूत हूँ और मैं नहीं थकता हूँ, और दूसरा ना मैं अजर में तुम्हारे से कम हरीस हूँ। आप देखिए कितनी आजी इनकिसारी, क्या अतल, क्या मुसावात और कितनी बराबरी है। जिस लश्कर का सिपा सालार आजम ऐसा हो उस लश्कर को कोई मात नहीं दे सकता, और सिर्फ सपा सालार नहीं है, यूथ नौजवान वो यंगस्टर्स के वाकयात आप देखेंगे तो हर ही गजबे में बेहतरीन वाकयात ईमान अफरोज हैं। आपको पता है ना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो जिहाद में जाने की कट ऑफ उम्र मुकर्रर की थी वो 15 साल थी। अब जब जंगे बदर के लिए ये काफिला चल रहा था तो हजरत साद बिन अबी वकास के भाई हजरत उमैर बिन अबी वकास अभी 15 साल से कम के थे, और वो रो रहे थे और वो तड़प रहे थे कि मैंने भी जिहाद पर जाना है। आज के टीनएजर्स पता नहीं किन किन चीजों के लिए रोते हैं और तड़पते हैं और जिदें करते हैं, पिज्जे की होम डिलीवरियों के लिए या नए मोबाइल के सेट के लिए तो तड़पते और सिसकते हैं और जिदें करते हैं, लेकिन ये जिदें तो आज के टीनएजर्स में मैंने और आपने देखी नहीं। हाँ, इनको इनकी तरबियत करने वाली माएँ कोई और है ना, रवैया ही कोई और है, अंदाज ही कोई और है। अब भाई ने उनको समझाया, साद बिन अबी वकास ने बताया उनको, समझाया कि आप अगले साल जो है, और वो लगातार जो है ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ हज़रत साद बिन अबी वकास को कह रहे थे कि आपका उनके यहाँ बहुत उनके साथ मतलब आना जाना है और आप बहुत उनका करीब है आपका ताल्लुक, तो आप ऐसे करें कि आप मेरे लिए सिफारिश करें कि मुझे जिहाद में जाने की इजाज़त मिल जाए। सिफारिशें, आज सिफारिशें जो हैं पता नहीं वो क्रिकेट मैचेस के टिकट्स लेने के लिए और पास लेने के लिए और कॉन्सर्टों के पास लेने के लिए या एचएसएन के दाखिलों के लिए सिफारिशें करवाते फिरते हैं, यहाँ पे सिफारिशें हो रही हैं मैदान जंग में जिहाद में जाने की। इनकी मट्टी फर्क थी, इनका खमीर फर्क था, इनको माओ ने उनकी घुट्टी में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और अकीदत के तरीके सिखाए थे, हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तकाजे समझा दिए थे, घुट्टी में डाल दी थी ये चीजें। बड़े भाई ने भाई को छोटे को समझाया कि कोई नहीं तुम अगले साल चले जाना, तो छोटे भाई ने मचल के कहा भाई जान क्या पता अल्लाह सुभाना ताला अगले साल तक जिंदगी की मोहलत देता है कि नहीं देता, वहां पर 15 से कम साल के बच्चे की दिल की सोच और उसके जहन की हालत यह कि पता नहीं मेरे पास जिंदगी की क्या मोहलत है, यहाँ पे 60 80 साल वाले लोग जो है वो फिक्र आखरत से बेफिक्र है, मौत की फिक्र और उसके बाद के सफर से गाफिल है। अल्लाह सुभाना ताला हमारी तरजीहात बदल दे, हमारी सोचें बदल दे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर दुश्मनों की अहवाल गिरी के लिए पूछने के लिए कि देखो जरा पता करो वो लोग कैसे आ रहे हैं, और खबर क्या मिली थी कि अबू जहल जो है ना वो पूरे अपने तकब्बुर और घुमंड में अपना 1000 का लश्कर और 10 जगहों पे इस लश्कर ने पड़ाव किया, कयाम किया, हर जगह सरदार जो है वो ऊँटों को ज़िबा करते थे, खाते थे, पीते थे, शराब पीते थे और नाच गाने की महफिलें बर्पा करते, अकड़ते हुए तराते हुए आ रहे थे।
और इसी दौर में हमें पता चलता है कि वो हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान और उनके वालिद भी हिजरत करके मक्का से मदीना आ रहे थे ना, जब उनको रोक लिया गया था और जब उनको रोका गया था तो उनसे वादा ले लिया गया था कि आप अगर मदीना जाएंगे भी तो मुसलमानों का की मदद नहीं करेंगे उनके जंग में। और जब ये दोनों बाप बेटा मदीना पहुंचे थे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिहाद में जाने की ख्वाहिश का इजहार किया था। आज अब ज्यादा क्लियरली एनालाइज कर सकेंगे कि अब दो बाप बेटे और इतने मुखलिस मुजाहिदों की मैदान जंग में जाना कितना इंपॉर्टेंट और कितना हेल्पफुल था। 313 नफूस है, उधर 1000 का लश्कर आ रहा है, ये खाली हाथ मुफलिस कंगले हैं बिल्कुल, कोई असले हथियार नहीं है, और उधर वो दो फाइटिंग दो बाप बेटे जो है वो कम हो जाएंगे। लेकिन आपने फरमाया था हुज़ैफ़ा तुम अपना अहद निभाओ। इफाए अहद का एक जबरदस्त नमूना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रकम किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना से जब निकले तो आपने बदर के मैदान में पड़ाव किया। बदर का मैदान जो है ना वो एक ओवल सा एक बेजवी सा मैदान है जो मदीना से तकरीबन 80 मील दूर है और इसमें बहुत से पानी के कुएं हैं और इसको मैदान बदर इस हवाले से कहते हैं कि ये जो कुएं हैं ना ये बहुत गहरे हैं और इनका पानी बहुत साफ सुथरा निथरा हुआ और बिल्कुल स्टेगनेंट और बिल्कुल ऐसे साफ है। और जब 14वीं का चांद आसमान पर चमकता है तो ऐसे ऐसे उसका अक्स इन कुओं में पड़ता है कि लगता है कि वो चांद ही इन कुओं में उतर आया है। तो इसलिए इनको इस पूरे के पूरे मैदान को 14वीं के चांद की मुनासबत से मैदान बदर कहा जाता है। मदीना से ये तकरीबन 80 मील दूर है और मक्का से 225 मील दूर है, इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों का लश्कर जो है ना पहले पहुंच गया और मुशरिकीन मक्का का लश्कर बाद में पहुंचा। आप जब पहले पहुंच गए तो आपने जगह का इंतखाब किया, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी जो है ना उन्होंने बहुत अच्छा सा मशवरा दिया और आपने उनके मशवरे को कबूल सुना भी और फिर कबूल भी किया। कितनी खैर और हिकमत निकलती है ना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले जो मिट्टी वाली जमीन थी वो जरा नीचे और नशेबी थी उस पर पड़ाव किया था, लेकिन इन्होंने सहाबी ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मशवरा दिया कि जो जरा ऊंची रेतीली जमीन है ना आप उस पर पड़ाव करें और अरीश की खैमे की जगह जो है वो भी जरा सी ऊंची जो है वो तजवीज की गई। बहरहाल उनका मशवरा सुना भी गया और कबूल भी किया गया। अगर आप यहां तक देखें तो मुसलमानों का ये छोटा सा लश्कर और ये मुट्ठी भर जमात, इनके रवैये और इनके अंदाज क्या थे? और मैं आपको बताऊं, इनको सिर्फ इतना ही करना जरूरी था। इसके बाद आप पढ़ेंगी आयात और कुरान का पूरा तबसरा। इसके बाद अल्लाह सुबहाना ताला ने इनकी जंग को टेक ओवर कर लिया था। इस लश्कर ने अब तक किया क्या था? इन्होंने अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात की थी, सच्चे दिल से अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात और ओबीडियंस की थी, और जो वादे अल्लाह सुबहाना ताला ने फतह का वादा किया था ना उस पर इन्होंने तवक्कुल कर लिया था। और तवक्कुल और अतात करने के बाद ये पूरे सबर के साथ इस्तकामत के साथ जम गए थे मैदान बदर में, टिक गए थे। बस जब कोई लश्कर अतात करने के बाद तवक्कुल करके सबर से जम जाता है ना तो फिर अल्लाह की सुन्नत इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन जरूर ही अल्लाह की रहमत जोश में आती है और अल्लाह की मदद और अल्लाह की तरफ से नुसरत शामिल हाल हो जाती। इस सिर्फ यहां पड़ाव करना था और फिर आप देखेंगे कि कैसे कैसे अल्लाह की तरफ से मदद आने लगी। अभी इन्होंने आके यहां पर पड़ाव किया ही था कि बारान रहमत बरसा, बारिश बरसी और उस बस्ती उस इलाके में बस्ती जिसमें साल साल कभी बारिश नहीं बरसती, ये बारिश ने इनको बहुत ही फायदा दिया। जाहिर है इतना लंबा सा सफर करके आए थे, थके हारे निढाल पसीने से शराबूर मैले कुचैले, बारिश आई बारिश बरसी, नहाए धोए साफ सुथरे हुए, मैल कुचैल उतारी फ्रेश हो गए, थकावट उतर गई, ताजा दम हो गए। फिर उसके साथ साथ ये जो गंदगी उतरी वुजू किया, पाकी तहारत हासिल की और नमाज पढ़ी, अल्लाह का कुर्ब हासिल किया, जिक्र से दिलों को सकीना और इत्मीनान मिला। और मजीद मैं बताऊं कैसे सकीना और इत्मीनान मिला और उनके दिलों को सुकून मिला। शैतान इनके दिलों में भी वसवसे डाल रहा था कि देखो, क्योंकि ये पहला मार्का था ना हक़ो बातिल का, इससे पहले तो कोई ऐसा हक़ो बातिल का मार्का हुआ नहीं था। शैतान इनके दिलों में शकों को शुभहात डाल रहा था कि पता नहीं क्या होगा, अल्लाह की रहमत आएगी भी कि नहीं, कहीं कहीं तुम लोग गाजर मूली की तरह कट्टी तो नहीं जाओगे। वसवसे तो शैतान डाल रहा था, एक हल्की सी घबराहट तो दिलों में मौजूद थी। लेकिन क्या हुआ, जब बारिश बरसी बहराने रहमत बरसा तो इनको यकीन आ गया कि अल्लाह की रहमत हमारे
हमारे साथ है, अल्लाह की मदद हमारे साथ है, अल्लाह हमारा पुश्तिबान निगरान मुहाफिज है। इनके दिलों को शैतान के उन गंदे वसवसों से निजात मिली और मजीद अपने जिक्र और नमाज और कुरान की वजह से मुतमाइन और पुरसकून हो गए। और फिर इन्होंने बहुत सा पानी भी जमा कर लिया, पानी जखीरा कर लिया। और ये भी पता चलता है कि जाहिर फ्रेश हुए तो रात की नींद भी तरोताजा होके बहुत अच्छी सी आई। और फिर ये भी पता चलता है कि ये जमीन जिस पर मुसलमानों ने पड़ाव किया था ये रेतीली थी। और आपको पता है जो रेतीली जमीन होती है जब वो खुश्क होती है ना तो उसमें पांव धंसता चला जाता है। इनके पांव रेतीली जमीन में धंस रहे थे जिससे ये कुछ परेशान भी थे कि जंग के मौके पर क्या करेंगे। लेकिन जब बारिश बरसी, आपको पता है कि जब रेतीली जमीन के ऊपर बारिश बरसती है ना तो वो जम सी जाती, और जो मिट्टी वाली जमीन जिसके ऊपर पहले ये पड़ाव करना चाहते थे लेकिन छोड़ दिया था, फिर मुशरिकीन मक्का के हिस्से में वो मटियाली जमीन आई उस पे ऊपर जब पानी बरसा तो वो क्या हुआ, उसमें कीचड़ और फिसलन हो गई और मुसलमानों के हिस्से में जो जमीन का हिस्सा आया था वो अच्छी तरह जम गई और उनके पांव भी मजबूत हो गए, दिलों को भी साबित कदमी मिली और पांव को भी जमीन में साबित कदमी मिली। क्या क्या मुआविन है, हाँ बारिश भी मुआविन बन गई, जमीन भी मुआविन बन गई। आगे चल के हम देखेंगे कि हवाएं मुआविन हो गई थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रेत की मट्टी उठाकर फेंकी, मुट्ठी उठाकर फेंकी थी तो हवा उस तरफ चली और रेत उनकी आंखों में पड़ गई थी। सूरज मुआवन हो गया था, सूरज ऐसी सिम से चमक रहा था कि मुसलमानों की पुश्त पर था, उनकी आंखों में नहीं पड़ती थी उसकी रोशनी, लेकिन सामने से आंखों पर मुशरिकीन मक्का के ऊपर पड़ती थी। और फिर सबसे बढ़के फरिश्ते मुआवन हो गए थे। याद रखिएगा जिसके लिए अल्लाह की सुन्नत इन्नल्लाह मअस्साबिरीन आ जाती है, फिर अल्लाह कभी हवाओं से, कभी परिंदों से, कभी दरिंदों से, कभी जमीन से, कभी आसमान से, कभी सूरज से, कभी फरिश्तों से मुआवनत करता है। अल्लाह इनका मुआविन और इनका निगरान बन गया। और फिर 17 रमजान उल मुबारक की वो रात, क्या वो खूबसूरत नजारे हैं जो जमीनों और आसमान ने देखे, जो सितारों और चांद ने मुशाहिदा किया। ये दो लश्कर है जिनके रवैयों में जमीन आसमान का फर्क है, 180 डिग्रीज का फर्क था। उस चांद ने भी देखा, उन सितारों ने भी देखा कि मुशकीन के लश्कर के अंदर रवैये क्या थे। जानवर जिबा किए गए थे, ऊंट जिबा किए गए थे, गोश्त भूने जा रहे हैं, खाने खिलाए जा रहे हैं, जाम गर्दिश कर रहे हैं, नाच है, गाना है, मौसीकी है, थरकते हुए जिस्म है, नाचने वालियां नाचते नाचते थक के गिर गई, नशराबे पीने वाले नाच देखते देखते नशे में मदहोश होके जमीन पे गिर गए। पूरे का पूरा लश्कर, हाकिम क्या, महकूम क्या, सिपा सालार क्या, सिपाही क्या, जाम बिखरे पड़े हैं और ऐसे जैसे मुर्दा मदहोश पूरा लश्कर जमीन के ऊपर नशे में धुत। और उधर उधर वो नजारा है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस जमात का नजारा, क्या खूबसूरत नजारा है। पूरे का पूरा लश्कर है, रात का वक्त है, तारीकी है, अंधेरा है, खामोशी है, और पूरे का पूरा लश्कर अल्लाह के हजूर गिरियां और जारी कर रहे हैं, रो रहे हैं, झोलियां फैली हैं, हाजतें की जा रही हैं, दुआएं मांगी जा रही हैं, कोई रो रहा है, सिसकियां बंधी हुई हैं, कोई कयाम में है, कोई रकू में है, कोई सजूद में गिड़गिड़ा रहा है, और कहीं लहने दाऊदी से कुरान की तलावत का सिलसिला जारी है। पूरे का पूरा लश्कर गिरियां और जारी कर रहे हैं, अल्लाह से मदद, अल्लाह से मुआवनत, अल्लाह से, अल्लाह के वादों पर तवक्कुल करने वाले झोलियां फैला रहे हैं, यकीन से पहरा रहे हैं, वला मकुम बि दुआइका रब्बी शकिया, तवक्कुल से फैला रहे हैं, इन्ना रब्बी लसमीउ दुआ, अल्लाह इनकी मुरादें जरूर पूरी करेगा। सारे का सारा लश्कर जो है वो दुआएं मांगते मांगते थक के सो गया, सारे सो गए, सब सो सकते हैं लेकिन सिपा सालार आजम तो नहीं सो सकते। जिस लश्कर का सिपा सालार आजम रातों को जाग के अल्लाह के हजूर गिरियां जारी करेगा उस लश्कर के ऊपर कोई गालिब नहीं आ सकता। अरीश खैमा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, किबला रूह है, हाथ उठाया हुआ है और आप गिरियां जारी कर रहे हैं, आंखों से आंसुओं की लड़ी जारी है, आप गिरियां जारी कर रहे हैं, हिचकियां हैं, सिसकियां हैं, दाढ़ी मुबारक तर, सब सो गए। हाँ कौन नहीं सो सकता, यारे गार हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास है, उनकी हालत देख कर परेशान है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधे से ना चादर बार बार गिरती जाती थी तो हज़रत अबू बकर उस चादर को उठा के फिर कंधे पर रख देते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये दुआ के अल्फाज इतने
प्यारे हैं कि मुझे लगता है कि उन उस मौके के लिए जो दुआ थी, मुझे तो लगता है ये आज के दौर के एक एक मुसलमान रियासत और उम्मत मुस्लिमा के लिए दुआ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथ उठा के दुआ कर रहे हैं, इलाही इलाही ये कुरैश के लोग हैं, इलाही ये तेरे कुछ कुरैश के लोग हैं, ये अपने तकब्बुर में आए हैं कि तेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झूठा साबित करते हैं। अल्लाह, ये मुट्ठी भर जमात है, हाज़िहिल उस्बा, ये मुट्ठी भर जमात है, अगर ये ख़त्म हो गई तो इस ज़मीन में तेरा कोई नाम लेवा नहीं रहेगा। इलाही कल इनका काम तमाम कर दे। ऐसी हिचकी है, ऐसी गिरियां उजारी है कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्से रहा नहीं गया। उन्होंने फरमाया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब तो गिरियां उजारी की हद हो गई, अब तो गिरियां उजारी की हद हो गई। अब फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर के हाथ पर, कंधे पर हाथ रख के फरमाया, अबू बकर खुशखबरी सुन लो, दुआएं मुस्तजाब हुई, वादा रब्बानी पूरा हुआ, अबू बकर फरिश्ते सफ बस्ता मदद और नुसरत के लिए हाजिर हो चुके। ये दुआएं मुस्तजाब क्यों हुई थी, ये वादा रब्बानी पूरा कैसे हुआ था? दुआ की कबूलियत का नुस्खा इस मौके से समझ लीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी कौम के लिए, अपने घरों के लिए दुआएं की थी, दुआएं कबूल इसलिए हुई थी कि गिरियां उजारी की हद थी। रो रो के, तड़प तड़प के, सिसक सिसक के दुआएं की गई थी, गिरियां उजारी की हद थी। एक तो दुआ इसलिए कबूल हुई थी, लेकिन सिर्फ रोने और सिसकने की वजह से नहीं, हिजकियों की वजह से और आंसुओं की वजह से दुआ कबूल नहीं हुई थी। असल दुआ की कबूलियत का नुस्खा यह था कि नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी वो मुट्ठी भर जमात, अपनी वो मुट्ठी भर जमात, वो मोती, वो मूंगे, वो लूलू अल मरजान जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी मेहनत से जमा किए थे, बड़ी मुश्किल से वो नफूस की तरबियत की थी, आपने अपनी सारी पूंजी पेश कर दी थी, आपने अपनी पूरी कुल पूंजी, अपनी मताए हयाती पूरी कर पेश करके ना फिर दुआ मांगी थी, इसलिए ये दुआ कबूल हुई थी। आज अगर हम चाहते हैं कि हमारे मुल्क को, मिल्लत के लिए, उम्मत मुस्लिमा के लिए मैं और आप दुआएं करें और हमारी दुआएं कबूल हों, तो गिरियां उजारी करनी जरूरी है। रमजान का महीना है, दुआओं की कबूलियत का महीना है। इंशाल्लाह सहरी के और औकात में मैं और आप रो रो के, झोलियां फैला के, आंसू बहा के, तड़प तड़प के, दिल की गहराइयों से, दुख से हम अल्लाह सुबहाना ताला से मांगेंगे तो वो दुआ जरूर सुनेगा। लेकिन आज दुआएं सिर्फ इसलिए तो कबूल नहीं होती, हम बचा बचा के रखते हैं, हम देते नहीं हैं अल्लाह की राह में। अगर हम अपनी क्रियाओं जारी के साथ, अपनी हाजत रवाई के साथ अपने तन मन धन औकात और सलाहियतें भी पेश कर देंगे अपनी मिल्लत मुस्लिमा के लिए, उम्मत खुदादाद के लिए, तो इंशाल्लाह अल्लाह दुआएं ज़रूर मुस्तजाब करेगा। वो एनवायरमेंट पेश करनी ज़रूरी है, वो माहौल पैदा करना जरूरी है, तो अल्लाह के हाथ दुआएं मुस्तजाब जरूर होंगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं मुस्तजाब हुई, फरिश्ते मदद के लिए हाजिर हुए, और फिर अगला दिन सुबह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जा बजा मिलिट्री, अपनी जो उनकी टेक्टिक्स थी उसके मुताबिक सारे लश्कर को जगह जगह पर मामूर किया, और फिर आपने बड़ा ईमान अफरोज खुतबा इरशाद फरमाया। मैंने आपको उस दिन बताया था कि उस दौर में जब जंग के आगाज से पहले पहले मुबाजरत होती थी, दोनों गरोहों में से क्या होता था कि कोई एक बड़ा निकलता था या दो तीन बड़े लोग निकलते थे और वो दूसरे के मुकाबले में आमना सामना वन टू वन कॉम्बैट होता था। तो पहले मुश्रिकीन मक्का में से उतबा बिन रबिया, शीबा बिन रबिया और वलीद बिन उकबा, ये तीन बड़े बड़े ऊंचे लंबे नौजवान जो हैं मुश्रिकीन मक्का के लश्कर में से मैदान जंग में आए और उन्होंने मुसलमानों को ललकारा के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गरोह में से कौन है जो हमारा मद्द मुकाबिल हो, कौन निकला था, कौन निकला था? हाँ, शायद कुछ लोगों को पता हो, हजरत माउस और हजरत मास, वो छोटे छोटे नन्ने नन्ने टीनेजर्स। याद रखिएगा, जिस कौम की यूथ के अंदर ये शहादत का शौक आ जाता है, जिस कौम की यूथ के अंदर ये जज्बात दिलों के अंदर गर्दिश करने लगते हैं, उस कौम को कोई मिटा नहीं सकता, उस कौम को कोई खरा और दबा नहीं सकता। अपनी यूथ को ये किस्से सुनाइए, हजरत माउस और मास, और ये तो थे, लेकिन हजरत माउस और मास की वालिदा कौन थी? इट इज सो वेरी पथेटिक
कि मेरी कौम के लोगों को हजरत माउज और माज का नाम तो शायद फिर भी पता होगा कि अबू जहल के दो कत्ल करने वाले बच्चे नौजवान ये दो थे, लेकिन मेरे माशे का हाल और हमें सीरत सहाबा और सहाबियात की लाइल्मी और जहालत और इलिटरेसी इस मामले में इतनी है कि मैं आपको बताऊं, हमारे पढ़े लिखे तबके में से भी शायद हार्डली 0.01% लोगों को इन दोनों बच्चों की वालिदा का नाम पता होगा। हमें लेडी डायना का भी पता है, हमें क्वीन का भी पता है, हमें लेडी डायना की बहुओं का नाम भी पता है, हमें मार्गरेट थ्रेचर का भी पता है, नहीं पता तो हमें हजरत इफ्रा रजी अल्लाह तआला अन्हा का नहीं पता। हम स्नो वाइट की कहानियां भी सुनाते हैं, हम सिंड्रेला की रुदातें भी सुनाते हैं, हम नहीं सुनाते तो हजरत इफ्रा रजी अल्लाह तआला अन्हा, ये वो जलीलुल कदर सहाबिया रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक व बातिल का पहला ही मारका है, हक व बातिल का पहला ही मारका है। इनके सात बेटे थे, चार पिछले शोहर में से, तीन इस शोहर में से। ये वो माँ है जिसने अपने सात जिगर गोशे, सातों के सातों जिगर गोशे, बेटों की माएं हैं ना, अपने दिलों पे हाथ रख के बताएं बेटे कैसे पालती हैं, कैसे मांगती हैं, कैसे पालती हैं, कैसे जवान करती हैं। उठा के सातों के सातों जिगर गोशे इस माँ ने मैदाने बदर में फेंक दिए थे, डाल दिए थे अल्लाह के हजूर। सात शहीदों और चार गाजियों की मां बनी थी और मेरी कौम को इस अजीम सहाबिया का नाम ही नहीं पता। हम मांगते हैं अनमता अलैहिम के रास्ते पर चलने की दुआएं, लेकिन इनकी रुदादे नहीं पता, इनके नाम तक नहीं पता। अल्लाह हमें अपनी इस जहालत का इतराफ करके इस जहालत को दूर करने में अपना अपने दीन के साथ जुड़ने और इन वाकियात को सुनने और अपनी औलादों को, अपनी बच्चों को सुनाएं ये किस्से, ताकि उन्हें तारीख इस्लाम पर फख्र हो, ताकि उनको रुदादों के जरिए अपनी तारीख इस्लाम पर फख्र हो जाए। वो जो इलामा इकबाल ने कहा ना, कभी ये नौजवान मुस्लिम तदब्बुर भी किया तूने, वो क्या गर्दू था जिसका तू है एक टूटा हुआ तारा, तुझे उस कौम ने पाला है आगोश मोहब्बत में, कुचल डाला था जिसने पांव में ताजे सरे तारा। ये वो कौम है, दिस इज व्हाट वी नीड टू लिसन, दिस इज व्हाट वी नीड टू नो, एंड दिस इज व्हाट वी नीड टू टीच एंड एजुकेट आवर चिल्ड्रन। उनको सुनाएं ये रुदाद माउज और माज की, वो हैंजल और ग्रीटल और उन खराफात में से निकल आई। हजरत माउज और माज जो हैं वो रजी अल्लाह तआला ने ये मैदान जंग में आए और उतबा और शीबा ने अकड़ के कहा, जाओ वापस चले जाओ, हम नहीं चाहते कि तुम्हारी मां रोती रहे और हम नहीं चाहते कि चरवाहों के छोटे छोटे बेटों का कीमा हमारे हाथों से हो जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी वापस बुला लिया। आपने उनके मद्दे मुकाबिल हजरत अली, हजरत हमजा और हजरत उबैदा बिन हारिस रजी अल्लाह तआला उनको भेजा। हजरत अली और हमजा ने तो फौरन ही अपने मद्दे मुकाबिल को ढेर कर दिया। हजरत उबैदा बिन हारिस रजी अल्लाह तआला ने भी दुश्मन को हलाक तो किया, लेकिन इस असना में खुद बहुत ज्यादा जख्मी हो गए, बहुत ज्यादा जख्मी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत उबैदा की खबर गिरी करने के लिए तशरीफ ले गए, वो जमीन पर लेटे हुए थे, खून बह रहा था। आप तशरीफ लाए तो अपना गाल जो है ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पांव पे रख दिया और रो के कहने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं शहीद तो नहीं हुआ। आपने फरमाया, उबैदा मैं गवाही देता हूं कि तुम शहीद हो। और वापसी के सफर में हजरत उबैदा रजी अल्लाह तआला ने अपने जख्मों की ताब ना लाते हुए शहीद हो गए। ये वो लश्कर है जिसमें आपने फरमाया था फिरौन हाजिल उम्मा, अबू जहल के लिए आपने ये अल्फाज फरमाए थे। और बहुत तकब्बुर था, बहुत घुमंड था, कितना घुमंड था इस अबू जहल के दिमाग में कि अबू सुफियान का लश्कर जब खैरियत और आफियत के साथ इन मुसलमानों के नेजों और तलवारों से बच के मदीना से मक्का पहुंच गया था, तो अबू सुफियान ने पीछे एक बंदा भेजा था कासिद अबू जहल के भेजने के लिए, उसको बताने के लिए कि देखो तिजारती काफिला तो मक्का पहुंच गया अमन से, तुम इसी की हिफाजत के लिए आए थे ना, तुम बस पलट आओ। तो अबू जहल ने, व्हेन ही वाज हाफ वे थ्रू, अभी बदर नहीं पहुंचा था, तो इसने कहा था कि नहीं, अब मैं निकल आया हूं तो मैं एक ही दफा मदीना की ईंट से ईंट बजा के और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि उनके साथियों का खात्मा करके ही आऊं। ये तकब्बुर था और अल्लाह तकब्बुरी को तो पसंद नहीं करता, और अल्लाह मुतकब्बिरों को तो उनके कैफरे किरदार और उनको इबरतनाक मिसाल बना देता है। उसको कितना बुरा उसका अंजाम हुआ। और वैसे भी याद रखिएगा, मुझे बिल्कुल, मैंने जब ये रुदात पढ़ी तो मुझे याद आया कि 1965 में जो हिंदुओं के लश्कर और हिंदुओं का सिपा सालार है ना, आर्मी चीफ, उसने भी बिल्कुल इसी तरह की बात की थी। उसने कहा था कि हम लाहौर पर शबखून मारेंगे और हम उनके ऊपर, उनके छमजोड़ियाँ की तरफ से लाहौर के ऊपर हम हमला करेंगे। और फिर उसने बड़े तकब्बुर में आकर कहा था कि हम लाहौर के बॉर्डर पर हमला करके उन पर शबखून मारेंगे और हम नाश्ता जाके लाहौर के जिमखाना
जमाना में करेंगे। अल्लाह अकबर, तकबर करते हो अल्लाह के मुकाबले में, इतराते हो अल्लाह की जमीन पर और इस पाक सर जमीन के ऊपर तकबर करने का दावा करते हो। अल्लाह सुबहाना ताला ने मुंह की खाई थी इस लश्कर ने और ये वापस चला गया था और इनकी सारे ख्वाब और उम्मीदों पर पानी फिर गया। अल्लाह आज भी हमारी रियासत की वैसे ही हिफाजत फरमाए। अल्लाह आज भी हमारी सरहदों की, हमारे मालों की, हमारी मादनियात की, हमारी जौहरी ताकत की और हमारे इस्लाम की, हमारे कुरान की ऐसी इस रियासत में हिफाजत फरमाए। ये अबू जहल था जिसके लिए आपने फरमाया था फिरौन हाज़ल उम्मा। अब वो जो दो छोटे छोटे नन्हे नन्हे बच्चे माऊज और माज थे ना, जो मुबाजरत से तो वापस बुला लिए गए थे, अब दिल में लगन थी ना कोई बड़ा काम करने की। वो जो इलामा इकबाल फरमाते हैं ना, निगेह बुलंद, ये मोमिन की सिफत है। हाई अचीवर्स हमेशा वही होते हैं जो अपने टारगेट्स और अपने गोल ऊंचे रखते हैं। अब ये परेशान फिर रहे हैं मैदान जंग में, चचा मिलते हैं हजरत अब्दुलरहमान बिन औफ, तो उनसे पूछते हैं चचा अबू जहल कहाँ है, चचा अबू जहल कहाँ है। चचा कहते तुमने क्या करना है, मतलब तुम इतने छोटे छोटे दो बच्चे, तुमने अबू जहल का पता ले। बस मचल के कहते नहीं चचा जान, बस आप हमें बताएं। तो चचा निशानदेही करते हैं कि वो जो आला अरबी नस्ल का ऊंचा सा सफेद घोड़ा है ना, उस पे जो शख्स बैठा हुआ है वो अबू जहल है। अब चचा को छोड़ते हैं, दौड़ते हुए लपकते हुए बिजली की तरह उसकी तरफ जाते। ये वो लोग थे, ये वो बच्चे थे जिनको माए जब अपनी गोदों में सुलाती थी ना, माओ ने घुट्टी में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत डाली थी। ये गोदों में जब लोरी सुनाती थी ना, तो हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तकाजे समझाती थी। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीन की हिफाजत के अंदाज समझाती थी अपने बच्चों को। और फिर इन माओ ने तो अपने बच्चों को ये बात समझा दी थी, ये तसव्वुर समझा दिया था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात और उनके दीन की हिफाजत में कोई बड़ी से बड़ी मुश्किल से मुश्किल रुकावट आ जाए ना, तो उस रुकावट को अपने रास्ते की रुकावट बनने ना देना, उस रुकावट को उखाड़ के फेंक देना। ये घुट्टी में डाला गया था और ये लोरियां देकर माओ ने सुलाया था इन बच्चों को। इनके तो सोचे फर्क थी, रवैये फर्क थे, तरजीहात फर्क थी। अब देख रहे हैं अबू जहल का पता चल जाता है, बिजली की तरह उसकी तरफ जाते और छोटे छोटे वो इतना बड़ा सा ऊपर घोड़े के सवार है, क्या कर सकते थे, मैक्स जो कर सकते थे उसकी टांगों से लिपट जाते, उसकी टांगों से लिपट जाते, उसको खींचना शुरू कर देते हैं। जाहिर है सिपा सलार है, दुश्मन ने भी छोड़ तो नहीं देना था। अब जब उसको खींचा तानी करने की कोशिश कर रहे हैं, तो मुहाफिज अबू जहल के आते हैं और एक वार करते हैं और हमें पता चलता है कि हजरत माज की जो बाजू है ना, वो एक बाजू कट जाती है और लटकने लगती है और बहुत जख्मी हो जाते हैं। और अब जब दोनों भाई फिर भी इसके बावजूद लगे हुए छोड़ नहीं रहे, कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह ना इसको घोड़े से नीचे गिरा के जख्मी करें, और ये बाजू हजरत माज ने देखा कि ये बाजू जो है ना, ये मेरे काम में रुकावट बन रही है। वो बाजू ऐसे जैसे पूरी बाजू कटी हुई और एक स्किन का टैग लगा हुआ और बाजू साइड पे घूम रही है और ये रुकावट बन रही थी। हजरत माज ने क्या किया, हजरत माज ने क्या किया, जस्ट इमेजिन, अपना वो लटकता हुआ हाथ अपने पांव के नीचे रखा और दूसरे हाथ से बाजू को उखाड़ के फेंक दिया। ये माओ की तरबियती नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मनों की सरकूबी के लिए, इस्लाम की हिफाजत के लिए। अगर तुम्हारे अपने जिस्म का हिस्सा भी रुकावट बन रहा है तो उसको रुकावट ना बनने देना। जिस्म के उस बाजू को उखाड़ के फेंक दिया। हजरत माज तो जख्मी हुए थे, बाजू कट गई थी, बाजू शहीद हो गई थी और हजरत माउस खुद शहीद हुए थे। लेकिन इन द होल प्रोसेस ये दोनों बच्चे जो है ना, वो कामयाब हो गए थे अबू जहल को जख्मी करके जमीन पे गिराने पे। घोड़े से गिरा लिया था और फिर ये बिस्मिल हालत में जमीन में जब तड़प रहा था, तो फिर फाइनल स्ट्रॉ जो है वो किसका था, हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु आए थे और उन्होंने जब देखा कि अबू जहल जमीन पर जख्मी हालत में तड़प रहा है, तो इन्होंने तलवार उठाई। और देखें इसका तकब्बुर, वो कहते हैं ना रस्सी जल गई लेकिन बल ना गया। इस वक्त जब हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला ने अपनी तलवार उठाई इसको हलाक करने के लिए, तो अबू जहल ने उसे मुखातिब होकर क्या कहा, कहने लगा कि अफसोस मुझ पर कि मैं चरवाहों के दो छोटे छोटे बच्चों के हाथों हलाक किया गया। और देखो अब तुम जब मेरी गर्दन को काटोगे, पता चल गया था मेरी गर्दन काटने लगा, तो मेरी गर्दन काटोगे तो जरा नीचे से काटना, ताकि जब लोग मेरी सिरी यानी खोपड़ी देखेंगे तो लोग कहेंगे सरदार कुरैश की गर्दन बड़ी लंबी थी। वो जो गर्दन का
تکبر اور سریا تھا نا وہ ابھی تک نہیں گیا تھا. یہ وہ تکبر تھا جس کی وجہ سے ابو جہل جاہل نہیں تھا, ون آف دا فیو لٹریٹ پیپل ان مکہ, بہت تھوڑے مکہ کے جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ان میں اس کا نام تھا, لیکن پڑھے لکھے ہونے کے باوجود اسے ایمان نہیں ملا تھا. دو دفعہ اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے قرآن کی تلاوت سنی تھی. شب معراج پر جب آپ تشریف لائیں تو حضرت مہانی کو واقعہ سنانے کے بعد ہی واز لائک دا فرسٹ پرسن جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ پوری رداد بنفس نفیس سنی تھی. ایمان نصیب نہیں ہوا تھا, وجہ کیا؟ اس کا تکبر اور گھمنڈ. تکبر اور گمنڈ وہ چیز ہے جو ایمان میں منافی ہو جاتا. اللہ ہمیں عاجزی عطا فرما. اور ادھر عاجزی کا یہ حال ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے فرعون کا سر جو ہے وہ رکھا گیا تھا تو آپ نے اللہ کا شکر کیا تھا اور آپ نے اللہ کے کرم کا اعتراف کیا تھا اور عاجزی کے ساتھ جھک گئے تھے. کتنا خوبصورت یہ پورے کا پورا قربانیوں کا اور کتنی شہادتوں کا اور کیسی بہترین جرتوں کا واقعہ کہ ان لوگوں کا تو کہتے ہیں ان کے تو ہتھیار جو ہے نا وہ بھی تاریخی بن گئے تھے. حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ ان کا پتہ چلتا ہے کہ ان کی ایک برچی تھی اور ایک دشمن تھا, اس نے سر سے لے کے پاؤں تک بہت بڑی لوہے کی زرہ پہنی ہوئی تھی, تو آنکھ کے اندر جب انہوں نے برچی کو گھونپا تھا تو وہ برچی کا جو آگے والا سر ہے وہ ٹیڑھا ہو گیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ جرأت اور بہادری اتنی پسند آئی تھی کہ آپ نے یہ نیزہ اپنے پاس رکھ لیا تھا اور آپ نے اس کا نام انزہ رکھ دیا. اور پھر یہ پہلے حضرت زبیر بن عوام کے پاس رہا, پھر حضرت اسما کے پاس, پھر ان کے بیٹے حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ ان کے پاس. انزہ اس کا نام تھا. اس پورے کے پورے میدان جنگ میں جو اسلحے اور ہتھیار تھے نا وہ بھی تاریخی بن گئے تھے. اور یہ انزہ اگر آپ کو شاید یاد ہو تو جب پاکستان نے اپنا وہ جو نیوکلیئر, ہم نے پہلا ایکسپیریمنٹ کیا تھا اور ہم نے پہلا نیوکلیئر میزائل جب لانچ کیا تھا تو اس کا نام ہم نے انزہ میزائل رکھا تھا. اور پھر حضرت عقاشہ بن محسن کا واقعہ آتا ہے کہ ان کی جو تلوار تھی وہ ٹیڑھی ہو گئی تھی اور اس میں بہت دندانے تھے اور وہ ٹوٹ گئی تھی کثرت قتال اور جنگ کرتے کرتے. تو وہ آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری تو تلوار ہی ٹوٹ گئی ہے. راوی کہتے ہیں اللہ علیہ وسلم نے ایک کھجور کی شاخ پکڑی اور وہ حضرت عقاشہ کو دے دی اور جب ان کے ہاتھ میں آئی تو موزانہ طریقے سے وہ تلوار بن گئی. پھر حضرت عمیر بن حمام کا واقعہ آتا ہے کہ وہ بیٹھے ہوئے تھے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پاس سے گزرے اور آپ قرآن کی آیات, سورہ آل عمران کی آیت جو ہے وہ تلاوت کر رہے تھے. ساری اولا مغفرت من ربکم و جنات عرضھا السماوات والارض اعدت للمتقین. دوڑو لپکو اللہ کی بخشش کی طرف, اللہ کی جنت کی طرف جو زمین اور آسمان سے زیادہ وسیع ہے, جو متقیوں کے لیے تیار کی گئی ہے. حضرت عمیر نے سنا تو وہ کہہ رہے تھے واہ واہ سبحان اللہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ کیوں واہ واہ کر رہے ہیں؟ تو حضرت عمیر نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس خواہش اور امید پہ کہ شاید میں بھی اس وسیع جنت میں داخل ہو جاؤں, آپ نے فرمایا عمیر میں گواہی دیتا ہوں کہ تم جنتی ہو. ان کے ہاتھ میں کھجوریں تھیں, اپنے ساتھی کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے کھجوریں وہیں پہ رکھیں اور بھاگے میدان جنگ میں. تو ساتھی نے کہا کھجوریں تو کھا جاؤ, انہوں نے کہا نہیں میدان جنگ میں ہی جا کے کھاؤں گا. مطلب اتنی بہادری, اتنی جرت, اتنی شجاعت, اتنا توکل اور اتنی صبر اور استقامت. اور میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ میدان بدر میں صحابہ اکرام نے محبتوں کا پیمانہ جو ہے وہ ثابت کر دیا تھا کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انہیں اپنے عزیز و اقارب, اپنے رشتہ داروں سے بھی زیادہ محبوب. میں نے آپ کو آل عمران میں بتایا تھا نا کہ احد میں صحابہ اکرام نے یہ ثابت کر دیا تھا کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اپنے جسم سے بھی زیادہ محبوب ہیں. بدر میں انہوں نے 2 ہجری میں یہ ثابت کیا تھا کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انہیں اپنے عزیز و اقارب سے بھی زیادہ محبوب ہیں. حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ جو مبلغ مدینہ, وہ جو مکہ کا شہزادہ ہجرت کر کے مبلغ بن کے مدینہ آئے تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے انہوں نے مدینہ میں جمعہ پڑھانے کا ان کو شرف حاصل ہوا تھا, یہ مجاہد بن کے بدر میں بھی ہیں. اور انہوں نے پہلے اپنے ایک بھائی جو مشرکوں کے ساتھ میدان جنگ میں قتال کے لیے آئے ہیں, ایک بھائی کو ہلاک کیا اور دوسرا بھائی جو ہے اس کو ایک مسلمان نے قیدی بنا کے اس کو قید کر کے باندھا ہوا تھا. حضرت مصعب جب وہاں سے گزرے تو آپ نے اس مسلمان بھائی کو مخاطب کر کے کہا کہ دیکھ اس کو ذرا مضبوطی سے باندھنا, اس کو ذرا اپنے بھائی کے حوالے سے کہہ رہے ہیں, مسلمان بھائی کو کہہ رہے ہیں کہ میرا یہ جو بھائی ہے نا اس کو ذرا مضبوطی سے باندھنا, کہیں بھاگ نہ جائے اور دیکھ یہ کہیں بھاگنے نہ پائے, کیونکہ اس کی ماں بڑی مالدار ہے, وہ بہت سا مال فدیے میں دے گی.
तो मतलब, और पर उसने हैरान होकर कहा कि भाई जो था उसने कहा कि आज ये मेरी बनिस्बत तुम्हारा ज्यादा भाई है। तो हजरत मुस्लिम ने फरमाया हाँ तेरी बनिस्बत आज ये मेरा ज्यादा भाई। फिर हजरत अबू उबैदा बिन जरा, जिनका वाक्य हमने उहद में पढ़ा था ना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो कड़ियाँ निकालने के लिए रुखसार मुबारक वाली अपने दो दान शहीद किए थे, गजबाए बदर में इनका वाक्य आता है। रावी कहते हैं कि हजरत उबैदा अबू उबैदा बिन जरा ना बड़ी जुरत से मैदान जंग में जंग कर रहे थे, और वो जिस तरफ जाते थे ना वो दुश्मनों की सफ़ों की सफ़ें चीरते और काटते चले जाते थे और कत्ल और हलाक करते जाते थे। कि ये हुआ कि वो एक तरफ जा रहे थे और सफ़ों की सफ़ें काटते चले जा रहे थे कि आगे गए तो एक शख्स खड़ा हुआ था, उसको देखा, रुके और अपनी सिमत चेंज कर ली। दूसरी तरफ गए, वही किताल और जंग जारी है, पूरी जुरत और जानसारी के साथ जारी है, लेकिन आगे थोड़ी देर के बाद गए तो फिर वही शख्स खड़ा था, फिर अपनी डायरेक्शन बदली और अपना सिम चेंज करके दूसरी तरफ चले गए। तीसरी दफा जब गए और फिर वो शख्स सामने था, यानी मैं जहां जा रहा हूं जिस सिमत में जा रहा हूं ये दुश्मनों के मुकाबले और दुश्मनों के खिलाफ जंग में ये शख्स रुकावट बनता ही चला जा रहा है। मैंने एक दफा अवॉइड किया, दो दफा अवॉइड किया, हर दफा अब यही मेरे पांव की जंजीर और मेरे रास्ते की रुकावट बन जाएगा और मुझे दुश्मनों के साथ जंग पे रोक देगा। वो जो मुसलमानों की गर्दनें काटने आए हैं उनके खिलाफ जंग से ये शख्स रुकावट बन जाएगा। अब क्या किया, तलवार उठाई और जोर से मारी और वो शख्स ऐसे हलाक हुआ कि आधा जिस्म एक तरफ और आधा जिस्म एक तरफ। ये कौन था? हज़रत अबू उबैदा बिन जराह का अपना बाप था। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला ने अपने मामू के साथ, हज़रत उस्मान उमर रजी अल्लाह ताला ने भी अपने अजीज़ व अकारिब के साथ बहुत जुर्रत, बहुत मोहब्बत, बहुत बेहतरीन मोहब्बतों का पैमाना। अल्लाह सुबहाना ताला ने ये सारी जानसारियाँ और ये सारे वफा का पैकर जब देखा तो फिर सूरज भी मुआविन हुआ, हवा भी मुआविन हुई, ज़मीन और बारिश भी मुआविन हुई, फरिश्ते भी मुआविन हुए। अल्लाह ने ऐसे जैसे जंग टेक ओवर कर ली और 313 नफूस को अल्लाह सुबहाना ताला ने 17 रमजानुल मुबारक में एक जबरदस्त कामयाबी और जबरदस्त फतह दी, यौमुल फुरकान, जिसने मुबालगे की हद तक हक व बातिल के पैमानों के दरमियान फर्क कर दिया था, सारी के सारे जजीरतुल अरब को जाहिर कर दिया था कि हक पर गिरोह कौन सा और बातिल वाला गिरोह कौन सा। 70 अफराद मुशकीन मक्का के खलाक हुए थे, उनको एक गड़े में डालकर सबके सबको दफन किया गया था। आपने गड़े वालों से मुखातिब होकर कलाम भी खुताब भी फरमाया था। और फिर 70 जो है वो कहती हुए, बहुत जबरदस्त फतह, इन 70 कैदियों में से सिर्फ दो जो हैं उनको हलाक किया गया था, उकबा बिन अबी मुईत और नजर बिन हारिस, वो जो लाहवल हदीस खरीद के लोगों को नाच गाना और उन चीजों में किस्सों कहानियों में डाल के लोगों को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाने से रोक देता था। तो ये दो लोग जो हैं दे वर पुट टू सॉर्ड, बाकियों का मामला इंशाल्लाह कैदियों का आगे आएगा। लेकिन असूल देख लीजिए बदर का, असूल और पैगाम जो गजवाए बदर की रुदात से मिलता है कि ग्रोहों की नफरियां, ग्रोहों की ताकतें, उनके असले, उनके हथियार, उनकी तादादें इंपॉर्टेंट नहीं है, उनके रवैये इंपॉर्टेंट। जब कोई मुसलमानों का ग्रोह क्या करता है, अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची अताअत करता है, अल्लाह के वादों पर तवक्कुल करके पूरे सब्र और इस्तकामत से जम और डट जाता है ना, तो फिर क्या होता है, इन अल्लाह मासाबरीन, फतह और नुसरत उनके कदम चूमती है और फतह और नुसरत उनके शामिल हाल होती है। रवैये इंपॉर्टेंट है, ताकत और नफरी सिर्फ इंपॉर्टेंट नहीं। रुदात सुनाने के बाद आपके साथ ये बहुत ही प्यारे से अल्फाज हैं, शाहनामा इस्लाम में हफीज जालंधरी लिखते हैं ये बदर के हवाले से। उधर से जा रही थी एक जमात हक परस्तों की, बेबातिन रोजादारों की, बज़ाहिर फाका मस्तों की, ना उनके पास खेमे थे ना सामाने रसद कोई, ना उनकी पुश्त पर था जुज खुदा बहरे मदद कोई, न जरहें थीं न ढालें थीं न खंजर थे न शमशीरें, फ़कत खामोश तस्की थी, फ़कत पुरजोश तकबीरें, कोई सामान नहीं था, एक ही सामान था उनका, खुदा वाहिद नबी सादिक, यही ईमान था उनका, बनाकर अपने सीनों की सपर आयात कुरान को, बज़ाहिर चंद तिनके रोकने आए थे तूफान को, इन्हीं के नूर से हर सू उजाला होने वाला था, इन्हीं के दम से हक का बोलबाला होने वाला था।
बहुत खूबसूरत रुदाद है ये शाहनामा इस्लाम में, इस्लामी तारीख की। अल्लाह हमें इसको समझने और पढ़ने की भी, हमें भी और हमारे बच्चों को भी बेहतरीन मौका दे। असल बात यही है कि वो माहौल पैदा करना ज़रूरी है, जो कहा गया ना फ़ज़ाए बद्र पैदा कर, फ़ज़ाए बद्र पैदा कर, फरिश्ते तेरी नुसरत को उतर सकते हैं गर्दों से, कितारुंदर कितार अभी। अब भी वो हो सकता है, वो रवैये, वो अंदाज, वो सारी जुरतें, वो अतातें, वो तवक्कुल और सब्र और इस्तकामत पैदा करनी ज़रूरी है। अब इस पस मंज़र के साथ हम पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह ज़रूर समझ भी आएगी और आसान भी होगा। अल्लाह फरमा रहे, याद करो वो मौका कि जब अल्लाह तुमसे वादा कर रहा था दो गिरोहों में से एक तुम्हें, कौन सा है, शुमाल की तरफ से अबू जहल और जनूब में अबू सुफियान, तुम्हें मिल जाएगा। तुम चाहते थे कि कमज़ोर गिरोह कौन सा, तिजारती काफिला, क्योंकि माल भी ज़्यादा मिलना था और मुहासफे भी 30-40 थे, मगर अल्लाह का इरादा था कि अपने इरशादात से हक को हक करके दिखाए और काफिरों की जड़ काट दे ताकि हक हक होकर रहे और बातिल बातिल होकर रहे, खा मुजरिमों को कितना ही नागवार हो। और वो मौका जबकि तुम अपने रब से फरियाद कर रहे थे, कहाँ, अरीश में, जब आप दुआ कर रहे हैं और गिरियां जारी की हद थी और कहा था कि अल्लाह ये मुट्ठी भर जमात है ये ले ले, लेकिन इसको मिटने से बचा ले और कल अपनी मदद लाकर इनका काम तमाम कर दे। तुम अपने रब से फरियाद कर रहे थे, जवाब में उसने फरमाया मैं तुम्हारी मदद के लिए पे दर पे 1,000 फरिश्ते भेज रहा हूँ। ये बात अल्लाह ने तुम्हें सिर्फ इसलिए बता दी कि तुम्हें खुशखबरी हो, तुम्हारे दिल मुतमाइन हो जाए, वरना मदद तो जब भी होती है अल्लाह ही की तरफ से होती है, वो यकीनन जबरदस्त और दाना। और वो वक्त जबकि अल्लाह अपनी तरफ से गनूदगी की शक्ल में तुम पर इत्मीनान और बेखौफी तारी कर रहा था और आसमान से तुम्हारे ऊपर पानी बरसा रहा था, पानी ने, बारिश ने क्या क्या किया, ताकि तुम्हें पाक कर दे। मैंने आपको बताई है ना सारी रुदात, साफ सुथरे हुए थे, नहाए धोए थे, फ्रेश हुए थे, थकावट दूर की थी और साफ होकर नमाजें पढ़ी थी, और तुमसे शैतान की डाली भी इजाजत ये मायूस और ना उम्मीद कर रहा था, और तुम्हारी हिम्मत बंधाए कि अल्लाह की बारिश बरस रही है, रहमत भी शामिल हाल है और इसके जरिए तुम्हारे कदम जमा दे वो रेतीली जमीन। और वो वक्त जब तुम्हारा रब फरिश्तों को इशारा कर रहा था मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम अहले ईमान को साबित कदम रखो और मैं भी काफरों के दिलों में रोब डालता हूँ, बस बस तुम क्या करो, तुम उनकी गर्दनों पर जरब लगाओ और जोर जोर पर चोट लगाओ। ये आयत पढ़ के बिल्कुल ऐसे लगता है कि मुसलमानों को ना सिर्फ मैदान जंग में जमना जरूरी था, जब वो जम और डट गए थे ना पूरे सब्र और इस्तकामत से, तो इस आयत को पढ़ के बिल्कुल ऐसे लगता है जैसे अल्लाह सुबहाना ताला ने जंग टेक ओवर कर ली है, अल्लाह ने जंग टेक ओवर कर ली और अल्लाह ने फरिश्तों के साथ पार्टी बना के उस जंग को जीतना जो है ना वो अपने जिम्मे और अपने फरिश्तों के जिम्मे लगा लिया। अल्लाह ने कहा कि ये सारा कुछ फरिश्तों की पार्टी बना के अल्लाह क्यों कह रहे, ये इसलिए कि इन लोगों ने अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाबला किया है ना, और जो अल्लाह और उसके रसूल का मुकाबला करेगा अल्लाह उसके लिए नहायत सख्त गिर है, ये है तुम लोगों की सजा। अब इसका मजा चखो, और तुम्हें मालूम हो गया कि हक का इनकार करने वालों के लिए दोजख है। ए ईमान लाने वालों, जब तुम एक लश्कर की सूरत में काफिरों से दो चार हो तो मुकाबले में पीठ ना फेरो, यानी बदर की रुदात देख लिया ना, तुम कितने थोड़े थे, कितना बड़ा दुश्मन था, फिर भी अल्लाह ने तुम्हारी मदद और नुसरत की ना, तो आइंदा भी इस रुदात को देखने के बाद बड़े से बड़ा दुश्मन हो, असली हथियार से लेस दुश्मन हो, तुम थोड़े हो, कमजोर हो, खाली हाथ हो, तुम मुफलिस हो, जैसे भी हो, मैदाने जंग से पीठ ना फेरना, दुश्मन के आगे से भाग ना जाना। हदीस भी आती है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोबिकात 7 बड़े बड़े हलाक होने वाले गुनाहों में, जहां शिर्क, जहां जादू, पाक दामन, भोली भाली औरतों पर तोमत लगाना, यतीम का माल खाना, वहां पर एक अमल कौन सा है, मैदान जंग से पीठ फेर जाना। अल्लाह ने कहा अब ये रुदात बदर की देखने के बाद ना आइंदा कभी भी मुकाबले में पीठ ना फेरना, जिसने ऐसे मौके पर पीठ फेरी इल्ला ये के जंगी चाल के तौर पर, यानी कोई मिलिट्री टैक्टिक्स है कि तुम रिट्रीट करके पीछे से दूसरी तरफ से हमला करना चाहते हो, या किसी दूसरे फौज से जा मिलने के लिए कि पीछे हो गए, एक कमक आएगी और फिर बड़ी भारी तरीके से हमला करना चाहते हो, तो वो अल्लाह के गजब में घिर जाएगा, उसका ठिकाना जहन्नुम होगा, वो बहुत बुरी जायबाज कश्त है। हकीकत है कि तुमने कत्ल नहीं किया बल्कि अल्लाह ने उनको कत्ल किया, तुमने नहीं फेंका बल्कि अल्लाह ने फेंका, और मोमिनों के जो हाथ इस काम में इस्तेमाल हुए थे वो तो इसलिए था कि अल्लाह को, अल्लाह मोमिनों को एक बेहतरीन आजमाइश से कामयाबी के साथ गुजार दे, वो सुनने और जानने वाला। ये जो कहा गया नहीं तुमने कत्ल किया, असल में मुशरिकीन के 70 कत्ल हुए थे, और ये जो कहा गया कि तुमने मुट्ठी नहीं फेंकी, असल में क्या हुआ था कि जब दुश्मन ने हमला आवर हुआ था तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
जमीन से मिट्टी रेत की एक मुट्ठी उठाई थी और आपने मिट्टी मुट्ठी में से वो रेत फेंकी और आपने साथ ही फरमाया शहतल वजू, अल्लाह इनके चेहरे बिगड़ जाएं, और हवा जो है वो मवाफिक हुई थी और रेत सारी की सारी जो आगे वाला हरावल दस्ता था ना मुश्किन मक्का का उनकी आंखों में गई थी और वो सारे के सारे बिल्कुल जैसे ब्लाइंडेड हो गए थे, उन्हें नजर नहीं आ रहा था, वो फिर गए थे। तो लिहाजा अल्लाह ने ये कहा, असल में ये क्यों कहा जा रहा है, ये इसलिए कहा जा रहा है कि मुसलमानों का छोटा सा लश्कर जब उनके 70 को हलाक और 70 को कैदी करके या मुठियां फेंक के फतह उनको मिली तो इम्कान था कि कुछ थोड़ा सा तकब्बुर और घमंड आ जाए और अपने जोरे बाजू पर एतमाद हो जाए। तो इस चीज के इम्कान के आते ही अल्लाह ने कह दिया कि ये तुम्हारा कमाल नहीं था, ये मदद अल्लाह की थी और उसने तुम्हारे सपोर्टिव और तुम्हारे असिस्टिंग जो है वो मामलात और वसाइल और असबाब बनाए ताकि आजी रहे, के कामयाबी पर भी आजी रहे, इनकिसारी रहे और जिक्र और शुक्र रहे। ये मामला तो तुम्हारे साथ है और काफिरों के साथ मामला ये है कि अल्लाह उनकी चालों को कमजोर करने वाला, इन काफिरों से कह दो अगर तुम फैसला चाहते हो तो लो, फैसला तो तुम्हारे सामने आ गया, अब बाज आ जाओ तो तुम्हारे लिए बेहतर है, वरना पलट के अगर इसी हमाकत का अदा करोगे तो हम भी इसी सजा का अदा करेंगे और तुम्हारी जमीयत खा वो कितनी ज्यादा हो ना तुम्हारे काम नहीं आ सकेगी। अल्लाह मोमिनों के साथ है। ईमान लाने वालों, अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात करो, हुक्म सुनने के बाद उसे सरताबी ना करो, उन लोगों की तरह ना हो जाओ जिन्होंने कहा हमने सुना हालांकि वो नहीं सुनते। यकीनन खुदा के नजदीक बदतरीन किस्म के जानवर वो बहरे गूंगे लोग हैं जो अकल से काम ही नहीं लेते। अगर अल्लाह को मालूम होता कि उनमें कुछ भलाई है तो अल्लाह उनको जरूर सुनवा देता, लेकिन भलाई के बगैर अगर वो उनको सुनवाता तो वो बेरुखी के साथ मुंह फेर जाते। ईमान लाने वालों, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुकार पर लब्बैक कहो जबकि रसूल तुम्हें उस चीज की तरफ बुला रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तुम्हें जिंदगी बख्शने वाली, और जान रखो अल्लाह आदमी और उसके दिल के दरमियान हायल है और उसी की तरफ तुम समेटे जाओगे। बचो उस फितने से जिसकी शामस मखसूस तौर पर सिर्फ उन्हीं लोगों तक महदूद नहीं रहेगी जिन्होंने तुम में से गुनाह किए हों, और जान को अल्लाह सख्त सजा देने वाला है। याद करो वो वक्त जब तुम थोड़े थे, कब मक्का की बस्ती में मुट्ठी भर जमात थी और ऐन दुश्मनों के नरगे में थी, तुम थोड़े थे, जमीन में तुम्हें बेजोर समझा जाता था, तुम डरते रहते थे कि कहीं लोग तुम्हें मिटा ही ना दे, अल्लाह ने तुम्हें जाय पना दी। कौन सी जाय पना? मदीना की बस्ती। और ये वाकया बिल्कुल हम बड़े सगीर के मुसलमानों के साथ भी तो यही सारी सिचुएशन फिट होती है। हम थोड़े थे, हम डरते थे कि शायद हिंदू और सिख और अंग्रेज हमें हलाक ना कर दे, अल्लाह ने हमें पाकिस्तान का जमीन का खिता दे दिया, अपनी महद्दत से तुम्हारे हाथ मजबूत किए, तुम्हें अच्छा रिस्क दिया, शायद है कि तुम शुक्रगुजार बनो। ईमान लाने वालों, जानते बूझते अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खयानत ना करो, अपनी अमानतों में गद्दारी के मुर्तकिब ना हो जाओ, और जान रखो तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद तो हकीकत में सामान आजमाइश हैं और अल्लाह के पास अजर देने के लिए बहुत कुछ है। ईमान लाने वालों, अगर तुम तकवा करोगे, इन तकुल्ला दुश्मन का नहीं, ताकतों का नहीं, भारी काफरों का नहीं, अगर तुम अल्लाह का तकवा करोगे तो तुम्हें क्या मिलेगा? अल्लाह से डरोगे, उसके हिसाब किताब पूछ गिछ उसके सामने हाजिर होने से डरोगे तो तुम्हें क्या मिलेगा? यजअल लकुम फुरकाना, अल्लाह तुम्हारे लिए फुरकान बना देगा, तुम्हें एक कसौटी फराहम कर देगा जिस कसौटी की बुनियाद पर तुम्हें हक बातिल नेकी गुनाह हलाल हराम खुल के सामने आने लगे। तो गोया जिसके दिल में तकवा होता है उसे हलाल और हराम के फर्क में को उसके दरमियान फर्क करने में कोई तरद्दुद नहीं होता, उसको नेकी और गुनाह का कॉन्सेप्ट रब पसंद रब नापसंद निखर के सामने आ जाता है। दूसरी बात, वो क्या करेगा मुत्तकी के लिए? वो युकफिर अनकुम सय्यातिकुम, वो तुमसे तुम्हारी बुराइयां दूर कर देगा। और तीसरी, वो यग़फिर लकुम, ये देखा आपने तकवा के समरात और तकवा की बरकात और फयूज कि अल्लाह फुरकान दे देगा, हक और बातिल समझ आने लगेगा, गुनाहों को अल्लाह माफ कर देगा और बुराइयां अल्लाह दूर कर देगा। अल्लाहुम्मा आती नफ्सी तकवा खा।
वो बड़ा ही फजल फरमाने वाला है। वो वक्त भी याद करने के काबिल है जबकि मुनकरीन हक तेरे खिलाफ तदबीरें सोच रहे थे। ये क्या था कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में दावत और तबलीग कर रहे थे, इस्लाम फैलता चला जा रहा था, तो ये दारुन नदवा में बैठ के इन्होंने साजिश की कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस बढ़ते हुए दीन को कैसे रोका जाए। उन्होंने पहले मशवरा किया कि तुझे कैद कर दें, और साथ ही कुछ लोगों ने, थिंक टैंक्स ने कहा कि कैद, तुम लोग कहते हो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैद करेंगे और तुम डांट डालोगे, इनके तो शदाई और सरफरोश जो है वो धावा बोल के एकदम से इनको जो है वो रिहा करके ले जाएंगे। दूसरी ऑप्शन कत्ल कर दें, साथ ही निगेशन आ गई, कत्ल कैसे करोगे, वो तो खून बहा तुमसे मांगेंगे। तीसरी बात जिला वतन कर दें, साथ ही निगेशन आ गई, जिला वतन ये मक्का, मक्का में तुम्हारे नाक के नीचे बैठकर, तुम्हारे कंट्रोल में बैठ के, तुम्हारी जुल्म और ज्यादती के चक्की में पिस कर ये दीन इतना फिर रहा है, अगर इनको मदीना से मक्का से निकाल दोगे तो फिर तो ये जंगल फायर की तरह पूरे जजीरा तुल अरब पर गालिब आ जाएगा। वो अपनी चालें चल रहे थे, अल्लाह अपनी चाल चल रहा था, और अल्लाह सबसे बेहतरीन चाल चलने वाला है। जब उनको हमारी आयात सुनाई जाती थी तो कहते थे कि हाँ सुन लिया हमने, हम चाहे तो ऐसी बातें हम भी बना सकते हैं, ये तो वही पुरानी कहानी है जो पहले से लोग कहते चले आ रहे हैं। और वो बात भी याद है जो उन्होंने कही थी, खुदाया अगर ये वाकई हक है और तेरी तरफ से है तो तू हम पर आसमान से पत्थर बरसा दे या कोई दर्दनाक अजाब हम पर ले आ। ये बात और अभी जो पिछली बात थी जहां अल्लाह ने फरमाया था ना कि तुमने अल्लाह से फैसला मांगा है तो लो अब फैसला आ गया है, ये असल में कुछ ऐसा हुआ था कि जब अबू जहल और मुशकीन मक्का का लश्कर मक्का से मदीना की तरफ हमला आराई के लिए निकल रहा था, तो उस निकलने से पहले अबू जहल ने और उसके कुछ सरदारों साथियों ने खाना काबा के खिलाफ और उसको पकड़ पकड़ के, खाना काबा की दीवारों से लिपट कर उसके खिलाफों को पकड़ पकड़ के अल्लाह को पुकारा था, क्योंकि अल्लाह को मानते तो थे ना, 360 बुत बना रखे थे लेकिन अल्लाह को मानते थे, रब्बे काबा कहते थे, रब्बे अकबर कहते थे। तो इन्होंने अल्लाह को पुकार पुकार के कहा था कि अल्लाह देख हम दोनों गिरोहों में से जो हक पर है ना उसको फतह दे देना। मैं आपको बताऊं असल में बात क्या थी, ये जो सारे के सारे मुशरिकीन मक्का, अबू जहल, उस वक्त तक अबू सुफियान, ये सारे के सारे सरदार जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मान रहे थे और उनकी मुखालिफत पर जमे और डटे थे, और ये जो सारी अकूबत रसानी और ये जंगे करते थे, ये कोई गुनाह का काम समझ के या जुल्म और ज्यादती समझ के नहीं, ये बल्कि शैतान ने इनको नेकी समझ के करवा रहा था। ये नेकी समझ के करते थे, क्या नेकी का तसव्वुर था, ये समझते थे कि हमारा दीन दीने इब्राहिमी है और वही हमारे आबाओ अजदाद का दीन है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे आबाई दीन से मुर्तद हो गए हैं और नाउज़ुबिल्लाह लोगों को कर रहे हैं और दीने इब्राहिमी के अंदर जो है वो नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो ये अपना दीनी फरीजा और अपनी दीनी हमीयत के तहत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालिफत कर रहे थे और अपने सारे काम को ये जस्टिफाई करते थे और ये दुरुस्त समझते थे। ये है शैतान और ये है शैतान की चालें कि आप देख लीजिए ऐसे ग्रॉसली गलत काम को भी वो क्या करता है, वो शुगर कोटेड बना के सही करके दिखा देता है। रब्बी आऊज़ु बिका मिन हमज़ात शयातीन व आऊज़ु बिका रब्बी यहज़रूनी। अल्लाह ने फरमाया कि उस वक्त तो अल्लाह उन पर अजाब नाजिल करने वाला नहीं था जब तू उनके दरमियान मौजूद था, और ना अल्लाह का ये कायदा है कि लोग इस्तग़फ़ार कर रहे हैं और वो उनको अजाब दे, लेकिन अब क्यों ना वो उन पर अजाब नाजिल करेगा जबकि वो मस्जिद हराम का रास्ता रोक रहे हैं, हालांकि वो इस मस्जिद के जायज़ मुतवल्ली भी नहीं है। अल्लाह सुबहाना ताला इन आयत में, आयत नंबर 33 और 34 में, अल्लाह बस्तियों के ऊपर, नबियों की कौमों के ऊपर अजाब का अपना एक कायदा और एक दस्तूर और सुन्नत बता रहे हैं। ये दस्तूर और कायदा क्या है कि अल्लाह बता रहे हैं कि अल्लाह किसी नबी की कौम को उस वक्त तक हलाक नहीं करता और बड़े नीस्तो नाबूद और खत्म करने वाले अजाब से दोचार नहीं करता जब तक नबी और उसको मानने वाले मोमिन उस बस्ती के अंदर मौजूद। हमने कल सूरह आराफ में देखा ना कि जब भी उन 5 अजाब रसीदा बस्तियों के ऊपर अजाब आया तो कब आया था, हजरत लूत अलैहिस्सलाम पर पकी हुई मिट्टी के खिंगर बरसाए गए थे, तो कब बरसाए गए थे, जब हजरत लूत अलैहिस्सलाम रातों रात निकल गए, सारे नबी अपने साथियों को लेकर निकल जाते थे तो बाद में कौमों को अजाब दिया जाता था। एक तो ये पहली सुन्नत है, और दूसरी सुन्नत यह है कि अल्लाह का ये भी कायदा है कि जब उस कौम के लोग जब तक इस्तग़फ़ार यानी अपनी गुनाहों का मुहासबा करके, इतराफ करके, अल्लाह से बख्श तलब करके, तायब होके इस्लाह के लिए अल्लाह की तरफ जब तक पलट रहे हो ना, तब तक अल्लाह उस कौम को, इस्तग़फ़ार करने वाली कौम को अल्लाह अज़ाब से दो चार नहीं करता।
अगर आज की रुदाद और हालात देख लें तो नबियों का सिलसिला तो मुनकता हो चुका है। अब खातिमुन नबीयीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबी तो कोई आएगा नहीं और ना है, तो लिहाजा वो पहली सुन्नत तो अब नहीं होगी। अब दूसरी सुन्नत हम अगर चाहते हैं कि अल्लाह के उस बड़े नीस्तो नाबूद करने वाले अजाब से बच जाएं, तो फिर क्या करना जरूरी है? इस्तग़फार। कौमी इज्तमाई सतह पर तूबू इलल्लाही जमीआ लअल्लकुम तुफ्लिहून मिन हैसुल कौम, बहसियत कौम अपनी कमियां, अपनी कोताहियां, अपनी बदहदियां, अपने फिस्क, अपने फजूर, अपने नाफरमानी, अपने हदूद से तजावुज, कुरान को आइन, दस्तूर, निज़ाम हयात और हुकूमत न बनाने की कमी, इन तमाम चीज़ों का मुहासबा करके इस्तग़फार करके रब की तरफ पलटेंगे तो इंशाल्लाह जब बस्ती के अंदर कुछ इस्तग़फार करने वाले अफराद होंगे, इस्लाह करने वाला एक अंसर और टोला होगा, तो अल्लाह उस बस्ती को नीस्तो नाबूद करने वाले अजाब से जरूर ही बचा ले। अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तौबाबीन, अल्लाह हमें वो हक परस टोला बना दे, अल्लाह हमें मिन हैसुल कौम इस्तग़फार करने की तौफीक अता फरमा दे। अल्लाहुम्मा अग़फिर लना वलिल मोमिनीना वल मोमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। लेकिन अब क्यों ना अजाब दे, यानी जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत कर गए, मदीना तशरीफ ले गए, तब क्यों ना अजाब नाजिल करे जबको वो मस्जिद हराम का रास्ता भी रोक रहे। अभी तो हाल ही में उन्होंने सअद बिन मुआज़ का रास्ता रोका था, हालांकि उस मस्जिद के जायज़ मुतवली भी नहीं है। उसके जायज़ मुतवली तो सिर्फ अहले तकवा हो सकते हैं, मगर अक्सर लोग इस बात को नहीं जानते। बैतुल्लाह के पास इन लोगों की नमाज क्या होती है? बस सीटियाँ बजाते हैं, तालियाँ पीटते हैं, बस अब लो इस अजाब का मजा चखो उस इनकार हक की पादाश में जो तुम करते थे। जिन लोगों ने हक को मानने से इनकार कर दिया है, वो अपने माल खुदा के रास्ते में रोकने के लिए सर्फ कर रहे हैं और अभी और खर्च करते रहेंगे, मगर आखिरकार यही कोशिशें उनके लिए पछतावे का बायस बन गई। फिर वो मगलूब होंगे, फिर ये काफिर जहन्नुम की तरफ घेर लिए जाएंगे ताकि अल्लाह गंदगी को पाकिजगी से छांट के अलग करे और हर किस्म की गंदगी को मिलाकर इकट्ठा करे, फिर इस पलंदे को जहन्नुम में झोंक दे। यही लोग असल दिवाली हैं। इन काफिरों से कहो अब भी बाज आ जाए, जो कुछ पहले हो चुका उनसे दरगुजर कर लिया जाएगा, लेकिन अगर ये पिछली रविश का आदा करेंगे ना तो गुज़श्ता कौमों के साथ जो कुछ हो चुका है वो सबको मालूम है। ए ईमान लाने वालों, इन काफिरों से जंग करो। कब तक जंग करें? यहाँ तक कि फितना बाकी ना रहे। मैंने पीछे भी बताया था कि इस्लाम में जंग और किताल का मकसद अपनी सरहदों की वसत, किसी दूसरे के ऑयल और माइन फील्ड्स के ऊपर कब्जा, तजारती शाहराहों और तजारती सी पोर्ट्स के ऊपर कब्जा मकसद नहीं है। मकसद फितने का खात्मा है। फितना क्या है? कि अल्लाह के बंदों को अल्लाह की जमीन पर अल्लाह के निजाम के मुताबिक जिंदगी जब नहीं गुजारने दी जाती तो फितना। फितने का खात्मा इस्लाम में जिहाद और किताल का मकसद है, और फितना बाकी ना रहे और दीन पूरे का पूरा अल्लाह के लिए हो जाए। फिर अगर वो फितने से रुक जाएं तो उनके अमाल का देखने वाला अल्लाह है, और अगर वो ना माने तो जान रखो अल्लाह तुम्हारा सरपरस्त है और वो बेहतरीन हामी और मददगार है। और तुम्हें मालूम को जो माल गनीमत तुमने हासिल किया है, पीछे माल गनीमत का सब सवाल आया था तो अल्लाह सुबहाना तआला ने फरमा दिया था कि माल गनीमत अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, तुम अल्लाह का तकवा करो, आपस के रिश्ते नातों को दुरुस्त करो और अल्लाह आखिरत की फिक्र करो। अब यहाँ पर माल गनीमत की तकसीम का तरीका बताया जा रहा है कि इसका पांचवा हिस्सा 1/5 अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रिश्तेदारों, यतीमों, मस्कीनों और मुसाफिरों के लिए। बूटी या माले गनीमत में से 1/5 अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए निकाला जाता है। अल्लाह का जो इस 1/5 में से आधा अल्लाह का हिस्सा माशे के जो गरीब, मस्कीन, मोहताज, फकीर, हाजतमंदों को दे दिया जाता था, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस 1/5 में से जो आधा हिस्सा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था वो आपके अहले खाना को दे दिया जाता था। क्यों? क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हम वक्त दीन के काम में, जिहाद में, तबलीग में, अशात में, हिफाजत में, निफाज में, इन चीज़ों में इतने मसरूफ थे कि आपके पास अपनी फिक्र माश और अपनी रोटी रोजी कमाने का कोई वक्त ही नहीं था। तो इसलिए अजवाजे मुताहिरात के नान नफके के लिए ये माल गनीमत में से 1/5 हिस्सा अजवाजे मुताहिरात को दिया जाता था, और उससे ज्यादा जो था अगर कुछ बच जाता था तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गरीब, मस्कीन, मोहताज रिश्तेदारों को दिया जाता था। और जो 4/5 हिस्सा है वो मुजाहिदीन जो उस मैदान जंग में गए होते थे उनको अदल और इंसाफ से हदीस बताती है कि वो मुजाहिद जो अपनी सवारी या अपना हथियार वगैरह लेके जा
जाता था, चूंकि उसकी इन्वॉल्वमेंट ज्यादा होती थी, उसने ज्यादा हिस्सा डाला होता था, तो उसको तीन गुना हिस्सा दिया जाता था। लेकिन वो मुजाहिद जो अपनी सवारी या असला वगैरह नहीं लेके जाता था, उसको अकेहरा हिस्सा दिया जाता था। अल्लाह ने फरमाया, ये क्या है, अगर तुम अल्लाह पर ईमान लाती हो और उस चीज़ पर जो फैसले के रोज़ यानी दोनों फौजों के मुठभीड़ के दिन हमने अपने बंदे पर नाजिल की थी, तो ये हिस्सा बखुशी अदा करो, अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। याद करो वक्त जबकि तुम वादी की उस जानिब थे और दूसरी जानिब पड़ाव डाले हुए थे और काफिला तुम्हारे नीचे से साहिल की तरफ से, ये कौन सा था, अबू सुफियान का तिजारती काफिला, अगर कहीं पहले से तुम्हारे और उनके दरमियान मुकाबले की करारदाद हो चुकी होती तो तुम तो ज़रूर इस मौके पर पहलू तही कर जाते, लेकिन जो पेश आया यानी तुम्हारा और अबू जहल के लश्कर की जो मुठभीड़ और आमना सामना हुआ, लेकिन जो पेश आया वो इसलिए था कि जिस बात पर अल्लाह फैसला कर चुका था ना, अल्लाह का फैसला क्या था कि यौमुल बदर यौमुल फुरकान में हक और बातिल के गिरोह का फैसला हो जाए, अल्लाह जिस बात का फैसला कर चुका है ना उसे ज़हूर में ले आए ताकि जिसे हलाक होना है वो दलील रोशन के साथ हलाक हो और जिसे जिंदा रहना है वो दलील रोशन के साथ जिंदा रहे। अल्लाह सुबहाना ताला के इल्म में था कि जिन लोगों ने अपनी जिद और ढिटाई की बुनियाद पर ईमान नहीं लाना ना मुशकीन में से, वो सारे के सारे 70 हलाक हो गए थे और जो बचे थे उनमें से अक्सर बाद में ईमान ले आए थे। अल्लाह सुनने और जानने वाला है। याद करो वो वक्त जब के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा ने उनको तुम्हारे ख्वाब में थोड़ा करके दिखाया था। क्यों थोड़ा करके दिखाया था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी जो पूरे के पूरे लश्कर के कुछ सहाबा इकराम है उनको भी अल्लाह ने ख्वाब में थोड़ा दिखाया था। क्यों, क्योंकि अगर कहीं तुम्हें उनकी तादाद ज़्यादा दिखा देता तो ज़रूर तुम हिम्मत हार जाते और लड़ाई के मामले में झगड़ा शुरू कर देते, लेकिन अल्लाह ही ने तुम्हें उससे बचाया, यकीनन वो सीनों का हाल जानता है। अल्लाह सुबहाना तआला ने मुसलमानों को दुश्मन का ना वो 1000 का लश्कर ख्वाब में थोड़ा करके दिखाया था ताकि इनको सुकून रहे और कुछ मुतमईन रहे। अल्लाह असल में इंश्योर करना चाहता था कि जंग हो जाए और कोई लश्कर वापस ना। याद करो जब मुकाबले के वक्त भी अल्लाह ने तुम लोगों की निगाहों में दुश्मन को थोड़ा करके दिखाया, गोया रात को ख्वाब में थोड़ा किया, और फिर जब एक्चुअली लश्कर आया और इतना बड़ा 1000 का अबू जहल का लश्कर था तो इम्कान था कि मुसलमान फिर परेशान हो जाएंगे। फिर मुसलमानों को हकीकी तौर पर थोड़ा करके दिखाया गया ताकि मुसलमान साबित कदम रहे और उनकी निगाहों में तुम्हें कम पेश करके दिखाया गया। अल्लाह सुबहाना ताला ने मुशरिकीन को भी मुसलमानों का लश्कर थोड़ा करके दिखाया, ये क्यों जरूरी था, वो तो पहले ही 1000 थे, मुसलमानों की तो पहले 313 की छोटी सी बुट्टी भर पूंजी थी, इनको मजीद थोड़ा करके दिखाना क्यों जरूरी था। मैं आपको बताऊं, एक शिर्क जो है ना वो इंसान को बड़ा बुजदिल कर देती है और बड़ा डरपोक बना देता है। ये जो मुशरिकीन मक्का थे और हर दौर के मुशरिक जो है ना, ये जो हमारे हिंदुस्तानी हमसाए हैं ना, ये भी बड़े डरपोक हैं, ये भी बड़े बुजदिल हैं। ये मुशरिक जो थे ना बेसिकली बड़े बुजदिल और बड़े डरपोक थे। अल्लाह सुबहाना ताला को पता था कि अगर ये 313 को भी देखेंगे ना तो इन 313 नफूस सरफरोशों को देखकर भी ये डर जाएंगे। अल्लाह असल में चाहता था कि ना मुसलमान वापस पलटे ना अबू जहल का लश्कर वापस पलटे। अल्लाह इंश्योर कर रहे सारे हालात और असबाब के साथ, क्योंकि होता क्या है जो अल्लाह चाहता है, और अल्लाह जो चाहते और इरादा करता है ना फिर उसके वसाइल और असबाब खुद ही से खुद ही बना लेता है। अल्लाह चाहता था कि हक व बातिल का मार्का हो और अल्लाह वाजे कर दे कि हक पर गरोह कौन सा है और अल्लाह किसकी मदद करता है और बातिल पर गरोह कौन सा है और अल्लाह कैसे बातिल पर रब लगाता है। यही तो साबित करना इस यौमुल फुरकान से मकसद था। उनकी निगाहों में तुम्हें कम पेश करके दिखाया गया, क्यों, ताकि जो बात होनी है ना अल्लाह उसे जहूर में ले आए और आखिर सारे मामलात अल्लाह ही की तरफ तो रजू करते हैं। रुदात सुनाने के बाद अब आगे का लाए अमल देखा, अल्लाह कैसे कैसे तुम्हारी मदद करते हैं और वसायल और असबाब करते हैं। तो ए ईमान लाने वालों, जब किसी गरोह से तुम्हारा मुकाबला हो तो आगे से क्या करना, साबित कदम रहना। और साबित कदम कैसे रहना, अल्लाह को कसरत से याद करना, तवक्को है कि तुम्हें कामयाबी नसीब होगी। मुसलमानों का असला जिक्र और उसका हथियार दुआ। तो कहा जा रहा है कि आगे कोई बड़ा छोटा जैसे भी लश्कर हो ना, तुमने जमे रहना है, डटे रहने और फिर क्या करना है, अपने अस्ते हथियार दुआ और जिक्र को शामिल रखना है। अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो। आपस में ना झगड़ने लगना, अगर खाना जंगी करने लगोगे, फिरका वारियत की हवाओं को शोलों को बढ़ाने लगोगे तो तुम तो अंदर से कमजोर हो जाओगे, तुम्हारी हवा उखड़ जाएगी। सब्र से काम लो, यकीनन अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। और एक और काम क्या करना, उन लोगों के रंग ढंग भी इख्तियार ना करना जो अपने घरों से इतराते हुए लोगों को अपनी शान दिखाते हुए निकले और जिनकी रविश ये कि अल्लाह के रास्ते
रास्ते से रोकते हैं, जो कुछ वो करते हैं अल्लाह की गरिफ्त से बाहर। तो गोया मुस्तकबिल का लाए अमल भी दिखाया गया और अल्लाह ने कहा कि आपस में कमजोरी भी पैदा ना करना, वहन पैदा ना कर लेना। वहन के हवाले से वो हदीस है ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलामत क़यामत में एक पेशन गोई दी, आपने फरमाया कि अन करीब गैर मुस्लिम कौम में तुम पर चढ़ आएंगी, अन करीब गैर मुस्लिम कौम में, हनूद यहूद नसारा, अन करीब गैर मुस्लिम कौम में तुम पर चढ़ आएंगी और एक दूसरे को तुम पर हमले की दावत देंगी, बिल्कुल वैसे जैसे चुने हुए दस्तरखान पर खाने की दावत दी जाती। आपने क्या कैफियत बताई कि मुसलमानों के ऊपर दुश्मन कौमें आएंगी और एक दूसरे को कहेंगी आओ आ जाओ तुम भी मुसलमानों पर हमला करो, गोया मुसलमान जो है ना उनके दुश्मनों का गोया लुकमा तर और वेरी ईजी प्रे बन जाएंगे। जब आपने ये कैफियत और हालत बताई तो सहाबा ने फौरन ही पूछा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या उस दौर में हम बहुत थोड़े हो जाएंगे, उस दौर और पीरियड में हम बहुत थोड़े हो जाएंगे कि हमारा ये हाल होगा? आपने फरमाया नहीं, तुम बहुत कसीर होगे, तुम बहुत कसीर होगे। जैसे आज का दौर है कि इस्लाम जो है वो सेकेंड बिगेस्ट रिलीजन भी है और फास्टेस्ट ग्रोइंग रिलीजन भी है, तुम बहुत ज्यादा होगे, लेकिन तुम्हारा हाल ही होगा कि तुम खसो खाशाक की तरह, वो जो तिनके वगैरह दरियाओं की लहरों के ऊपर ऊपर पानी के तैरते हैं ना, तुम खसो खाशाक की तरह हल्के हो जाओगे। सहाबा इकराम ने पूछा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी क्या वजह होगी? आपने फरमाया तुम्हारे अंदर वहन पैदा हो जाएगा। और फिर आपने बताया वहन क्या है, हुब दुनिया कराहतल मौत, दुनिया की मोहब्बत तुम्हारे दिलों में समा जाएगी और मौत की कराहत यानी शहादत का शौक तुम्हारे दिलों से जाता रहेगा और इसकी वजह से वो दुश्मन तुम पर गालिब हो जाएंगे। जरा ख्याल करो उस वक्त का कि जब शैतान ने उन लोगों के करतूत उनकी निगाहों में खुशनुमा बनाकर दिखाए थे और उनसे कहा था आज तुम पर कोई गालिब नहीं आ सकता, और ये कि मैं तुम्हारे साथ, ये किसने कहा था? हमें पता चलता है कि ये शैतान जो है ना वो सुराका बिन मालिक की शक्ल में आया था। ये एक कबीला था, उसका सरदार सुराका बिन मालिक का भेस बदल के शैतान अबू जहल के पास आया था और उसको उसको जो है वो बकअप किया था कि तुम्हें ये मुसलमान बहुत थोड़े हैं और तुम पर गालिब नहीं आएंगे, और साथ शैतान ने सुराका बिन मालिक की शक्ल में आकर अबू जहल को अपनी मदद का वादा भी किया। असल में गजवाए बदर के मैदान में ना शैतान भी क्या चाह रहा है, शैतान भी चाह रहा था कि जंग हो जाए, शैतान भी चाह रहा था कि जंग हो जाए, इसलिए उसने अबू जहल को जरा मजबूत करने के लिए ये मायलाह अमल इख्तियार किया था। असल में शैतान इसलिए चाह रहा था कि जंग हो जाए कि उसका ख्याल था कि काफिर तो बहुत ज्यादा है और अबू जहल का लश्कर तो बहुत दो चंद है और मुसलमान बड़े थोड़े हैं, और शैतान इंश्योर करना चाहता था कि कहीं जंग हो और मुसलमान जो है ना वो कट जाए, खत्म हो जाए और मलियामेट हो जाए सारे का सारा दीन। तो वो अपनी चाल अपने जहन के हवाले से चल रहा था। और वैसे भी आपको पता है कि शैतान का तरीकाकार क्या होता है, फितना फसाद करना और भूस में चुंगी डालना और लड़ाई करवाना और जल्दी पे तेल डालना, ये तो हमेशा शैतानी सरगर्मी है। अच्छा जनाब, उसने कहा कि आज तुम पर कोई गालिब नहीं आ सकता और मैं तुम्हारे साथ हूं, मगर जब दोनों गुरुहों का आमना सामना हुआ तो वो उल्टे पांव फिर गया और कहने लगा मैं तुम्हारे साथ नहीं हूं। देख लिया, शैतान के वादे धोखे के अलावा कुछ नहीं है, वो झूठे वादे करता है, झूठी उम्मीदें लगाता है। और शैतान ने कहा मैं तो वो कुछ देख रहा हूँ जो तुम नहीं देख रहे। क्या देख रहा था? ये तो आसमान से उतरते हुए फरिश्ते देख रहा था। मुझे खुदा से डर लगता है और खुदा बड़ी सख्त सजा देने वाला। ये तो उस वक्त कहता ना जब फायदा कोई ना रहे, इतना तो खुदा से डरने वाला था तो पहले फितने ना करता। जबकि मुनाफिकीन और वो सब के सब लोग जिनके दिलों को रोग लगा हुआ था, कौन सा रोग, निफाक का रोग, कह रहे थे कि इन लोगों को तो उनके दीन ने खप पे मुब्तला किया। मदीना के जो मुनाफिक थे वो 313 की नफरी जब जा रही थी जिहाद करने के लिए 101,000 के लश्कर के मुकाबले में, ये खाली हाथ मुफलिस से बगैर हथियारों के जा रहे थे, तो मुनाफिक कह रहे तो फनेटिक है, ये तो सिर फिरे। हर दौर में जिहाद करने वालों को फनेटिक ही कहा गया, सिर फिरे पागल बेवकूफ अहमक ही कहा गया, ये सुन्नत अंबिया है। इन लोगों को तो इनके दीन ने खप्त में मुब्तला कर रखा है। हालांकि अगर कोई अल्लाह पर भरोसा करे तो यकीनन अल्लाह जबरदस्त और दाना है। काश तुम उनकी हालत उस वक्त देख सको जबकि फरिश्ते मकतूल काफरों की रूहें कब्ज कर रहे थे, वो उनके चेहरों और उनके कूलों पर जरबें लगाते जा रहे थे और कहते जा रहे थे लो अब जलने की सजा भुगतो, ये जजा है जिसका सामान तुम अपने हाथों में तुमने पेश की मुहैया कर रखा है, वरना अल्लाह तो अपने बंदों पर जुल्म करने वाला नहीं है।
ये मामला उनके साथ उसी तरह पेश आया था जिस तरह आले फिरौन और उनसे पहले के दूसरे लोगों के साथ पेश आता रहा है। उन्होंने अल्लाह की आयात को मानने से इनकार किया और अल्लाह ने उनके गुनाहों पर उनको पकड़ लिया। वो कुव्वत रखने वाला और सख्त सजा देने वाला है। ये अल्लाह की इस सुन्नत के मुताबिक हुआ कि वो किसी नेमत को जो उसने किसी कौम को अता की हो उस वक्त तक नहीं बदलता जब तक कि वो कौम खुद अपने तर्ज अमल को नहीं बदल देती। वो सब कुछ सुन और जानने वाला है। अल्लाह अपनी एक और सुन्नत कौमों के साथ बता रहा है कि अल्लाह किसी कौम की हालत कब बदलता है, जब वो अपने रवैये बदलती है। किसी कौम की खुशहाली को बदहाली में कब बदलता है, कौम खुशहाल है लेकिन उस खुशहाली को अल्लाह बदहाली में तब बदलता है जब वो अपने रवैये से अल्लाह की नाफरमानी, सरकशी, हदूद से तजावुज और अल्लाह की आयात और हदूद का मजाक उड़ाने लगती है, फिस्क फजूर में डूब जाती है, कुफर और नाफरमानी में दलदलों में धंसती चली जाती है, तो फिर अल्लाह उसकी खुशहाली को बदहाली से बदल देता है। और अल्लाह किसी कौम की बदहाली को खुशहाली से कब बदलता है, जब वो समी और बसीर उनके अंदर मुहासबे और इस्तग़फार, इस्लाह और तौबा का रवैया देखता है, तो फिर उनकी बदहाली को खुशहाली में बदल देता है। आज के दौर के लिए असूल याद रखिएगा, ये बदहालियाँ क्यों हैं, ये बहरान क्यों हैं, ये तकलीफ, ये छोटी छोटी आजमाइशें और अजाब क्यों हैं, ये रवैये हैं, ये नाफरमानियाँ फिस्क व फजूर हैं, ये सरकशियाँ हैं, ये गुनाह और हराल और खराम की तमीज से खट जाना है, ये खदूद से तजाफुज है। और फिर ये बदहाली खुशहाली में कब बदलेगी, ये वबा कब टलेगी, ये सैलाब कब रुकेंगे, ये धमाके कब रुकेंगे, ये सब कब बदलेगा। वो जो कहा गया ना, खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, ना हो जिसको आप अपनी ख्याल आप अपनी हालत के बदलने का, आज ये बदहाली खुशहाली में कब बदलेगी, जब हम अपने रवैये बदलेंगे, तब्दीली आएगी सोचों में, रवैयों में, अखलाक में, मामलात में, कारोबार में, शादियों में, ब्याहों में, वफातों में, वलादतों में, इत्तिबाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रंग झलकेगा, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज नजर आएगा, तो अल्लाह बदहाली को खुशहाली में बदल देंगे। अल्लाह हमें मसाइल का हल समझा, अल्लाह वो मुस्बित तब्दीली की तरफ पलटने की तौफीक अता फरमा। तब्दीली क्या है, किसी यकजाई से अब बहते गुलामी कर लो, मिल्लत अहमद मुरसल को मकामी कर लो। तब्दीली क्या है, वो वादा जो कर दिया गया कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या, लौह कलम तेरे हैं। अल्लाह हमें तब्दीली का नुस्खा समझने और उस नुस्खे को थामने की तौफीक अता फरमा। आले फिरौन और उनसे पहले की कौमों के साथ जो कुछ पेश आया वो इसी ज़ाबते के मुताबिक था। उन्होंने अपने रब की आयात का इनकार किया था, तब हमने उनके गुनाहों की पैदाश में उनको पादाश में उनको हलाक कर दिया और आले फिरौन को खरकाब कर दिया। ये सब जालिम थे। यकीनन अल्लाह के नज़दीक ज़मीन में चलने वाली मखलूक में से सबसे बदतर वो है जिन्होंने हक को मानने से इनकार कर दिया, फिर किसी तरह वो कबूल करने पर तैयार नहीं। खसूसन इनमें वो लोग हैं जिनके साथ तूने मुआहदा किया है, फिर वो हर मौके पर उसे तोड़ देते हैं और जरा खुदा का खौफ नहीं करते। बस अगर ये लोग तुम्हें लड़ाई में मिल जाएं तो इनकी ऐसी खबर लो कि इनके बाद दूसरे लोग ऐसी रविश इख्तियार करने वाले हो, उनके हवास बाख्ता हो जाए। तवक्को है कि बदहदों के संजाम से वो सबक लेंगे, और अगर कभी तुम्हें किसी कौम से खयानत का पता चले तो उसके मुआहदों को इलानिया उसके आगे फेंक दो। मुसलमान खयानत नहीं करता और खयानत करने वालों से बदहदी चोरी छुपे नहीं करता, फिर इलानिया तौर पर अपने मुआहदे को तोड़ने का ऐलान करके मामला करता है। अल्लाह यकीनन खाइनों को पसंद नहीं करता। मुनकरीन हक इस गलत फहमी में ना रहें कि वो बाजी ले जाएंगे, वो यकीनन हमें हरा नहीं सकते। और तुम लोग जहां तक तुम्हारा बस चले ज्यादा से ज्यादा ताकत और तैयार बंधे रहने वाले घोड़े उनके मुकाबले में तैयार रखो। बदर की रुदाज सुनाने के बाद अल्लाह बता रहे कि रवैया तो ठीक है, आगे से अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत भी करना, साबित कदमी सबर से भी जमना, अल्लाह के वादे भी सच्चे होंगे, अल्लाह की मदद भी साबरों के साथ आएगी, लेकिन तवक्कुल करने का तरीका नहीं है कि बदर की तरह फिर अब हाथ पांव छोड़ के तवक्कुल करो। इस दफा अल्लाह की मदद आई है तो आगे से क्या करना,
तवक्कुल अतात और सबर और साबित कदमी तो जरूर करना, लेकिन तवक्कुल के साथ साथ दुश्मन के खिलाफ अपने असले अपने हथियार, उस जमाने में घोड़ों का तस्करा किया जा रहा है, घोड़े सवारी के लिए भी इस्तेमाल होते हैं और असले और हथियार की तरसील के लिए भी इस्तेमाल होते हैं, तो लिहाजा यही कहा जा रहा है कि जो तुम्हारे दौर का असला है, हथियार है, असले और हथियार की तरसील के तरीके हैं, वो F-16s हैं, वो रॉकेट लॉन्चर्स हैं, वो मिसाइल्स हैं, वो टैंक्स हैं, वो जो भी चीजें, उनका बंदोबस्त कर रखो। क्यों? ताकि इसके जरिए से अल्लाह के और अपने दुश्मनों को और उन दूसरे दुश्मनों को खौफजदा करो जिन्हें तुम नहीं जानते मगर अल्लाह जानता है। और इस माल को तैयार करने के लिए क्या होगा? माल चाहिए होगा अल्लाह की राह में जिहाद के लिए। अल्लाह की राह में जो तुम खर्च करोगे उसका पूरा पूरा बदल तुम्हारी तरफ पलटा दिया जाएगा और तुम्हारे साथ जुल्म हरगिज नहीं होगा। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर दुश्मन सुलह और सलामती की तरफ माइल हो तो तुम भी उसके लिए आमादा हो जाओ और अल्लाह पर भरोसा रखो, वो सब कुछ सुनने जानने वाला है। और अगर वो धोखे की नीयत रखते हो तो अल्लाह काफ़ी है, वही तो है जिसने अपनी मदद से और मोमिनों के जरिए तुम्हारी ताईद और मोमिनों के दिल एक दूसरे से जोड़ दिए। किन के? औस और खजरज के, मुहाजरीन और अंसार के। तुम रूए ज़मीन की सारी दौलत भी खर्च कर डालते तो उन लोगों के दिल ना जोड़ सकते, मगर वो अल्लाह ही है जिसने इन लोगों के दिल जोड़ दिए। बड़ा जबरदस्त और दाना तुम्हारे लिए और तुम्हारे पैरों अहलो ईमान के लिए तो बस अल्लाह काफी है। मोमिनों को जंग पर उभारो। तुम में से अगर 20 साबिर होंगे तो 200 पर गालिब आएंगे, अगर 100 गालिब होंगे तो मुनकरीन हक में 1000 आदमियों पर भारी होंगे। इनिशियली 1:100 की रेशो बताई गई मुसलमानों और काफिरों की फतह के हवाले से, क्योंकि वो ऐसे हैं ना काफिर के जो समझ ही नहीं रखते। अच्छा, अब अल्लाह ने तुम पर बोझ हल्का कर दिया और उसे मालूम हो गया कि अभी तुम में कमजोरी है, बाद वालों के लिए ना रेशो कम कर दी गई है। बस अगर तुम में से 100 साबिर होंगे तो वो 200 पर, 1000 होंगे तो 2000 पर अल्लाह के हुक्म से गालिब आएंगे और अल्लाह उन लोगों के साथ है जो सब्र करते हैं। किसी नबी के लिए लायक नहीं है कि उसके पास कैदी हो जब तक वो जमीन में दुश्मनों को अच्छी तरह से कुचल ना दे। तुम लोग दुनिया के फायदे चाहते हो हालांकि अल्लाह के पेशे नजर आखरत है, अल्लाह गालिब और हकीम है। अच्छा जनाब, अब ये कैदियों का मामला और कैदियों के मामले पे डिबेट, हमें मालूम है जैसे मैंने आपको बताया कि मुसलमानों के हाथों में के हाथों से 70 जो थे उनके सरगना सरदार हलाक हुए थे और 70 कैदी हुए थे। अब जब ये कैदी मुसलमानों के हाथों में आए तो इन कैदियों के साथ क्या मामला किया जाएगा? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका मशावरत का, कुरान का हुक्म था। आपने अपने दो साहिब राय सहाबा इकराम हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला उनको बुलाया और मशवरा लिया कि इन कैदियों से क्या किया जाए। ज़ाहिर है मशवरा अपने मिजाज के मुताबिक ही लोग देते हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह जरा नरम मिजाज और हलीम तबीयत थे, उन्होंने कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, चूंकि कुरान का हुक्म भी सूरह मोहम्मद में फिदिये के हवाले से आ चुका था ना रिहाई के लिए, तो उन्होंने कहा कि मेरा मशवरा तो यह है कि इनको फिदिया लेकर इनको रिहा कर दिया जाए ताकि फिदिये का माल भी मिल जाएगा। उसी पर यहां तबसरा किया जा रहा है। हज़रत उमर ने अपने मिजाज के मुताबिक दबंग शख्सियत, जारहाना मिजाज, अग्रेसिव उनका टेम्परमेंट, उन्होंने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा मशवरा तो इन सबकी गर्दनें काटे, इन सबको हलाक कर। और कुछ हवायात में आते हैं कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, सारे जो कैदी हैं ना ये मेरे हवाले करें, मैं इनके रिश्तेदारों से इनकी गर्दनें कटवाता हूँ ताकि वो मोहब्बतों पर छुरी और वो असल जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत तमाम मोहब्बतों पर गालिब होती नजर है। ये बहुत एक अग्रेसिव सा मशवरा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी ना नरम मिजाज और हलीम तबीयत और माफ़ करने वाले, तो आपने हज़रत अबू बकर के मशवरे को पसंद भी किया। क्यों? क्योंकि कुरान का हुक्म और इजाजत मौजूद थी सूरह मोहम्मद में। इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे ना तो मैं इसको रेफर करूंगी। अब जब ये फैसला हो गया तो फिदिया का लेन देन हुआ, और फिदिया कैसे लिया दिया गया था? कुछ लोगों से माल ले लिया गया था, कुछ से सोना चांदी ले लिया गया था, और सबसे बढ़ के मैं आपको बताऊं कि जो कैदी लिखना पढ़ना जानते थे उनका फिदिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये मुकर्रर किया था कि वो मदीना में 10 लोगों को लिखना पढ़ना सिखाएंगे, बिकॉज मदीना में लिटरेसी रेट और शरह खानदगी जो है वो बहुत कम था, बहुत थोड़े लोग लिखना पढ़ना जानते थे। तो आपने कहा कि अगर कोई कैदी लिखना पढ़ना जानता है तो वो मुसलमानों 10 लोगों को लिखना पढ़ना सिखा देगा तो यही उसका फिदिया होगा।
आगे चलने से पहले ये गौर कर ले कि लोग कहते हैं कि जी इस्लाम दुनियावी तालीम और लिखने पढ़ने के खिलाफ है, और जब इस्लाम नाफिज होगा और ये मौलवियों की हुकूमत होगी तो पता नहीं स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटियां इदारे बंद हो जाएंगे। ऐसा कुछ नहीं होगा। यहाँ कैदियों का फिदिया जो है वो तालीम और लिखना और पढ़ना, और इन कैदियों ने कुरान और हदीस नहीं पढ़ाना था, दुनियावी तौर पर लिखना पढ़ना सिखाना था। कुरान और हदीस ना दुनियावी तालीम के खिलाफ है, और साथ साथ इम्तिजाज कहता है कि कुरान के साथ दुनियावी तालीम के साथ और फन और हुनर के साथ कुरान का इल्म और हदीस का इल्म हासिल करना भी जरूरी है। बहरहाल ये कुछ लोगों का फिदिया था। अब हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं कुछ दिनों के बाद, बुखारी में वाकया आता है, मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ारो-क़तार रो रहे थे। मैंने वजह पूछी तो आपने इशारा करके बताया कि अबू बकर मुझे अभी वो अजाब उस दरख्त के तने, आपने इशारा करके बताया कि वो जो दरख्त है ना उस दरख्त के तने के पीछे मुझे वो अजाब दिखाया गया जो मुझे और तुम्हें दिया जाने वाला था अगर कुरान का कि वो सूरह मोहम्मद की आयत पहले फिदिये के हवाले से मौजूद ना होती। तो लिहाजा यहाँ पर अल्लाह ने किसकी राय को बेहतर समझा? हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला की राय को ज़्यादा बेहतर समझा गया। तो यहाँ पर अल्लाह ने फरमाया कि तुम दुनिया के फ़ायदे चाहते थे, हालांकि अल्लाह के पेश नज़र आखरत है और अल्लाह गालिब और हकीम है। अगर अल्लाह का नोशा पहले ना लिखा गया होता, यानी कैदियों के बदले फिदिया लेने की इजाजत ना लिखी गई होती, तो जो कुछ तुम लोगों ने लिया ना उसकी पादाश में तुम्हें बड़ी सजा दी जाती। बस जो कुछ माल हासिल किया ना, अब उसे खाओ, वो हलाल है और पाक है, और अल्लाह से डरते रहो, वो बड़ा गफूर और रहीम है। कैदियों के फिदिये की रुदाद में से वो रुदाद भी दोहरा लीजिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला के शौहर हज़रत अमर इब्न उलास ये भी कैदियों की शक्ल में आए थे। इन्होंने अभी तक इस्लाम कबूल नहीं किया था, मुशकीन मक्का के साथ बदर में जंग के लिए आए थे, और जब ये कैदी बने तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी ने वो हार जो उनकी वालदा हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अपनी बेटी को उनकी शादी के मौके पर दिया था, हज़रत ज़ैनब ने वो हार अपने शौहर की रिहाई के लिए फिदिये के तौर पर भेजा। और वो हार जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया गया, आपने अपने दस्ते मुबारक में पकड़ा, हाँ, तो बेटी की भी याद आई और महबूब बीवी की भी याद आई और आंखों से आंसू बहने लगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिल के इतने नरम नजर आते हैं कि कितने कसीर मौकों पर आंखों से आंसू जारी होते हैं। वैसे भी आता ना कि दिल की सख्ती की अलामत क्या है, किसी की आंखों का जामिद होना। आंखें जब जामिद होती हैं और आंखों से आंसू ही नहीं बहते तो ये दिल की सख्ती की अलामत है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल तो इतना नरम है, हर मौके पर मुख्तलिफ हालतों में रोते हुए नजर आ रहे। अब वो हार हाथ में है, बीवी की भी याद, और वैसे भी देख लीजिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हाँ बेटी का दर्जा, बीवी का दर्जा, खवातीन ने इस्लाम से मोहब्बत का अंदाज, आपने वो हार अपने दस्ते मुबारक में पकड़ा हुआ है। और जरा सोच लीजिएगा अदल और इंसाफ का तकाजा और आजी और इनकिसारी का अंदाज कि आपने यू डिड नॉट पुट योर वेट डाउन, यू डिड नॉट यूज योर पावर एंड अथॉरिटी। आपने ये नहीं कहा कि अच्छा मैं तो सरबरा हूं और मैं तो सिपा सालार हूं, बस ये वापस कर दो। नहीं, आपने सहाबा इकराम से पूछा, आपने सवाल किया, अगर तुम मुझे इजाजत दो तो मैं ज़ैनब का हार उसे वापस करके उसके बदले उसका फिदिया कुछ और ले लूं। सब ने एग्री किया, ये हार वापस कर दिया गया, और हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की जो के शोहर का जो फिदिया है वो ये तय पाया कि हज़रत ज़ैनब को वो मक्का से मदीना हिजरत करने की इजाज़त देंगे। और बस हज़रत ज़ैनब इसी सफ़र में हामला भी थी, और इनका ताकुब जब ऊँटनी का किया था मुश्रिकीन मक्का ने तो वो ऊँटनी से गिर गई थी, और फिर इसी की वजह से उनका हमल ज़ाया भी हुआ था और फिर वो फौत भी हो गई। लेकिन आपने फ़तेह मक्का पर इन ताकुब करने वालों और ऊँटनी से गिराने वालों को आपने माफ़ कर दिया था। और दूसरा वो कैदियों का मामला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाकया सहाबा इकराम बताते हैं कि बदर के दिन, बदर के मार्के के बाद जो अगले दिन रात थी, हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऑब्जर्व किया कि आप बहुत ही परेशान हैं और कुछ डिस्टर्बड हैं। इतना मुशक्कत वाला दिन गुजरा था, कुड़े लाइक एकदम से थकावट से नींद भी आ जाती, लेकिन सहाबा ने फरमाया कि हमने देखा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ बेखाबी का शिकार है और आप सो नहीं पा रहे और करवटें बदल रहे हैं। तो हमने आपकी इस परेशानी और बेखाबी की जब वजह पूछी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे अब्बास के कराहने की आवाज़ सोने नहीं देती। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे, इस वक्त तक इन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया हुआ था, ये मुशरिकीन के लश्कर के साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और साथियों के खिलाफ जंग पर आए हुए थे। ऐसा चचा जो अभी तक इस्लाम कबूल नहीं करता, मुखालिफत कर रहा है, दुश्मनों के साथ मिलकर जंग करने के लिए आ रहे, उनके कराने की आवाज़ भी रोने नहीं सोने नहीं दे रही है। हम अपना मुहासबा तो करें, हम कहाँ खड़े हैं।
हमें अपने रिश्तेदारों के दुखों और गमों का पता भी है, हम उसकी खबर ले भी रहे हैं, और अगर किसी के गम और दुख का पता चल रहा है, किसी के कराहने और रोने का पता चल रहा है, तो क्या हमारी रातों की नींद हराम होती है? हम बेखाबी का शिकार होते? हम कलमा तो पढ़ रहे हैं, हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश और उस पर टेक लगा के तो बैठे, लेकिन हम उस्वा के नमूनों पर कहां तक काम मिले? और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आराम का ख्याल करके उन्होंने क्या किया, उन्होंने बेड़ियां खोल दी। आपने फौरन ही पूछा, क्या बात है अब्बास के कराने की आवाज रुक क्यों गई है? उन्होंने कहा कि आपके आराम के पेश नजर हमने अब्बास रजी अल्लाह तआला की बेड़ियां खोल दी। अब देखें अदल, आपने कहा या तो सारे कैदियों की बेड़ियां खोल दो या अब्बास को भी बेड़ियां वापस पहना दो। Just because he happens to be my chacha, और just because के उनका कराना मुझे परेशान कर रहा है, ये नाइंसाफी नहीं होगी, ये ज्यादती नहीं होगी। और फिर जब सुबह हुई तो हज़रत अब्बास बहुत जख्मी थे, कपड़े फटे हुए थे, लहू लुहान थे, आपने कुर्ता मांगा, ऊंचे कदो कामत के थे, कुर्ता ही नहीं मिलता था। अब्दुल्ला बिन उबई ने कुर्ता दिया था अपना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा को, मोहसिन बन गए थे। और अब्दुल्ला बिन उबई की वफात का वक्त था तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जब अब्दुल्ला बिन उबई के बेटे ने कुर्ता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मांगा था अपने वालिद के कफन के लिए, तो आप कुर्ता उतारने लगे थे तो हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला ने फरमाया था, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मुनाफिकों के सरदार को अपना कुर्ता देंगे? आपने फरमाया, उमर ऐसा ना कहो, अब्दुल्ला बिन उबई ने कि उसने मेरे चचा अब्बास को कुर्ता उस वक्त दिया था जब उनके जिस्म पर किसी का कुर्ता पूरा नहीं आता। ये है नमूना, ये है उस्वा का रंग। हम तो शायद अपने मोहसिनों के एहसानात का ना इतराफ करते हैं ना लौटाते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा के मोहसिन का एतराफ भी कर रहे हैं और उस एहसान का बदला भी दे रहे हैं। अल्लाह हमें एहसान के तरीके सिखाए, अल्लाह हमें माफ करने का अंदाज सिखाए, अल्लाह गुस्सा पीना हमारे लिए एहसान करे, अल्लाह हमें सिला रहमी का यह दर्स कबूल करके जिंदगी में राइज करने की तौफीक अता फरमाए। तुम लोगों के कब्जे में जो कैदी हैं उसे कह दो को अल्लाह को मालूम है तुम्हारे दिल में जो कुछ खैर है वो तुम्हें उससे बढ़ चढ़ कर देगा, और तुमसे जो लिया है और तुम्हारी खुताएं माफ़ करेगा, वो बड़ा गफूर रहीम है। लेकिन अगर वो तुम्हारे साथ खयानत का इरादा रखते हैं तो उससे पहले वो अल्लाह के साथ खयानत कर चुके हैं, चुनाचे इसकी सज़ा अल्लाह ने उन्हें दी कि वो तुम्हारे काबू में आ गए, वो सब कुछ सुनता और हकीम है। जिन लोगों ने ईमान कबूल किया है और हिजरत की है और अल्लाह की राह में जिहाद किया है, हिजरत और जिहाद का बुनियादी सा अगर मैं आपको मफहूम समझा दूं, हजरा का मतलब है तर्क करना, टू लीव और टू अबैंडन। हिजरत एक तो जमीन को तर्क करना, सबसे पहले तो ये देख लीजिए, हिजरत फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में हिजरत करना, ये मुख्तलिफ हालतों और कैफियतों में होगी। एक तो जमीन, अपनी बस्ती, अपने इलाके को तर्क करके, छोड़ के नकल मकानी करना, इसे हिजरत फिल अर्ज कहते हैं। ये मुस्तकिल और परमानेंट हो सकती है, जैसे अंबिया ने की, हज़रत इब्राहिम ने की, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने की, हज़रत सारा ने की, हज़रत हाजरा ने की, फिर इसी तरह हज़रत जाफ़िर बिन अबू तालिब ने की, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की। ये अफजल तरीन हिजरत है, नो डाउट। हिजरत फिल अर्ज मुस्तकिल तौर पर अपने दीन ईमान इस्लाम को बचाने के लिए या दीन की दावत और तबलीग देने के लिए अपने घर और बस्ती को छोड़कर दूसरे इलाके में मुंतकिल हो जाना, ये हिजरत फिल अर्ज है और ये अफजल तरीन हिजरत है, और ये अम्बिया अलैहिस्सलाम और असादिक अलमीन की सुन्नत है, ये बेहतरीन फॉर्म ऑफ हिजरत है। ये आरजी भी हो सकती है, मतलब थोड़ी सी टेम्प्ररी भी हो सकती है, दीन को सीखने सिखाने, तबलीग, दावत, इशात के काम, निफाज़े दीन के कामों और सरगर्मियों के लिए जो आरजी तौर पर हम अपने घरों से निकलते हैं, ये आरजी सी हिजरत फिलर्स है। और इंशाल्लाह अल्लाह इस काम के करने वालों का नाम भी अल्लाह सुबहाना ताला अपने मुहाजरों की सफ़ में ज़रूर ही शामिल करेगा और अजर भी देगा। हजरा का मतलब तर्क करना इस हवाले से भी है कि कोई शख्स कुरान और हदीस और दीन का जो कोड ऑफ लाइफ है और जो मोड ऑफ एथिक्स है, इनको समझने के बाद अगर कोई सिस्टम ऑफ लाइफ अपना चेंज करता है और तर्क करता है, तो वो भी एक शक्ल में हिजरत। मसलन एक शख्स है, वो सूरह लुकमान पढ़ता है, मौसीकी का तसव्वुर और उसकी हुरमत को पहचान लेता है, वीडियोज़, ये फिल्में, ये ड्रामे, वो उसकी दुकान थी पहले, वो इसमें वीडियोज़ बेचता था, किराए पर देता था, या किसी शक्ल में शोबिज़ के काम के साथ मुलव्वस था, सर कुरान के मातर हदीस सुनने के बाद उसने इस बिजनेस को तर्क कर दिया, नए बिजनेस को शुरू कर लिया, ये क्या है? ये एक तरीके की हिजरत है। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात खातून ने सुने, लिबासो तकवा की तालीमात, नूर एहजाब के अहकामात, अपने पुराने लिबासों को तर्क करके रब
पसंद लिबास अडॉप्ट कर लिया, ये भी एक तरह की हिजरत है। सूरह हुजरात के अहकाम सुने, वो चुगलियां गीबतें तर्क कर दी, मजाक उड़ाना नाम रखना तर्क कर दिया, छोड़ दिया और नए अपने अखलाक संवार लिए, ये भी एक तरह की हिजरत है। तो ये हिजरत की मुख्तलिफ शक्लें हैं, लेकिन अफसल हिजरत वही है जो मैंने पहले बता दी। जिहाद का मतलब है कोशिश करना, सही करना, एफर्ट करना, स्ट्रगल करना। जिहाद फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में स्ट्रगल और सर्वाइव स्ट्राइव करना, ये जिहाद मुख्तलिफ सतहों पर होता है और मुख्तलिफ तरीकों से होता है। सबसे पहली सतह तो अपना नफ्स है, शैतान उकसाहटें, तमन्नाएं, आरजुएं, तो अपने नफ्स के साथ जिहाद। फिर उसके बाद अपने घराने के साथ जिहाद, अपनी बरादरी की रसूमात और तरीकों के साथ जिहाद, अपने अपने कौम के कवानीन जो तागूती कवानीन है उनके साथ जिहाद, और फिर उम्मत मुस्लिमा की सतह पर जिहाद। ये डिफरेंट लेवल्स और प्लेटफॉर्म्स हैं जिहाद की। जिहाद की मुख्तलिफ किस्में भी होंगी। मसलन आप देखें, जिहाद में से जो अफजल तरीन जिहाद है वो तो मैदान जंग का जिहाद है, वो जो हम रुदादे उखद और बदर की पढ़ रहे हैं और वो जो हम शहादतों के किस्से सुन रहे हैं, अफजल तरीन जिहाद वो जिहाद अपनी जान के साथ, जिहाद बे सैफ तलवार के साथ, ये जिहाद की अफजल तरीन शक्ल है। फिर उसके बाद माल के साथ जिहाद, जाहिदू बे अमवालिहिम व अनफुसिहिम, अपनी अपने मालों के साथ, मुजाहिदों को माल देना, उनको असले, उनको हथियार, उनको सवारियां, उनको खाने फराहम करना, ये माल के साथ जिहाद है। फिर कलम के साथ जिहाद, वो जो अल्लामा इकबाल ने किया, हाली ने किया, हफीज जालंधरी ने किया, सोई भी कौम को उठाया, कोई शायर है, कोई अहले कलम है, कोई मुसन्निफ है, ये सब शायर वो जो कहते हैं ना, लिखते हैं कि सोई भी कौमों को जगाते हैं और उनको मुतहर्रिक करते हैं, उनका जमीर झंझोड़ते हैं, ये कलम के साथ जिहाद। और फिर जबान के साथ जिहाद, जिहाद बिल लिसान, तो जिहाद बिल नफ्स है, जिहाद बिल सैफ है, जिहाद बिल कलम है, जिहाद बिल माल है, जिहाद बिल लिसान है, जबान के साथ। वो जो हदीस में आता है ना कि अफजल तरीन जिहाद यह है कि जालिम हुक्मरान के खिलाफ कलमाए हक पुकारा जाए, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने नमरूद के सामने किया, जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन के सामने किया, ये अफजल तरीन जिहाद है जो जबान के साथ है। और फिर कुरान की दावत, जाहिद हम भी जिहादन कबीरा, ये भी जिहाद अकबर है और ये अफसल जिहाद है। ये सब जिहाद की मुख्तलिफ शक्लें और जिहाद के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स हैं। जिहाद कितना अफसल है, हदीस से हमें पता चलता है कि जन्नत में एक दरवाजा है जिसका नाम ही बाबुल जिहाद। शब मेराज पर आपने कुछ लोग देखे थे कि जो खेती काटते थे, काट के बैठते थे तो फिर वो खेती उग जाती थी, फिर काटते थे, फिर खेती उग जाती थी। आपने बताया गया ये इस्लाम के मुजाहिद है जो दीन इस्लाम की खातिर जिहाद करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तीन लोग ऐसे हैं कि जिनकी मदद का जिम्मा अल्लाह ने ले लिया, तीन लोग ऐसे हैं जिनकी मदद का जिम्मा अल्लाह ने लिया। नंबर वन, टॉप ऑफ द लाइन मुजाहिद फी सबीलिल्लाह, आजादी के लिए मकातबत करने वाला गुलाम और बदकारी से बचने के इरादे से निकाह करने वाला नौजवान। और मुजाहिद फी सबीलिल्लाह का अजर तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना कि ऐसा है जैसे उस शख्स का सा, अल्लाह की राह में जिहाद करने वाले को उस शख्स का अजर मिलेगा जो लगातार अल्लाह से डरता है, यानी तकवा करता है, लगातार कयाम रकू और सुजूद की हालत में रहता। और फिर वो हदीस के अल्फाज के आपने फरमाया कि घड़ी भर, एक लम्हा भर इस्लामी सरहद की हिफाजत करना ये जिहाद है, ये मुझे इससे ज्यादा पसंद है कि मैं सारी रात हजरे अस्वद के सामने कयाम करूं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब पूछा गया था अय्युल अमलु अहब्बु इलल्लाह, अल्लाह सुभाना ताला को सबसे महबूब अमल कौन से हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था अस्सलातु अला वक्तिहा, नमाज उसके वक्त पर, बिर्रुम बिल वालिदैन, वालिदैन के साथ नेकी करना, वल जिहादु फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में जिहाद करना। ये वो जिहाद है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतना अजर बताया कि वो कदम जो अल्लाह की राह में खाक आलूद होते हैं, वो जिहाद के लिए, तबलीग के लिए, निफास के लिए, किसी भी शक्ल में वो कदम जो अल्लाह की राह में खाक आलूद होते हैं, उन कदमों पर जहन्नम की आग हराम है। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो वादा और वो जमानत, फरमाया गया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वादा फरमाया मैं जामिन हूं, मैं जामिन हूं जन्नत के बाहर और जन्नत के वुस्त में एक घर का, एक उधर और एक इधर, मैं जामिन हूं जन्नत के बाहर और जन्नत के वुस्त में घर का उस शख्स के लिए जो ईमान लाया और उसने हिजरत की। फिर आपने फरमाया मैं जामिन हूं जन्नत के बाहर, जन्नत के वुस्त और जन्नत के बाला खानों में महलात का उस शख्स के लिए जो ईमान लाया, उसने हिजरत की और उसने जिहाद किया। आपने फरमाया क्योंकि इस शख्स ने कोई अमल ऐसा छोड़ा ही नहीं जो उसने ना किया।
और हदीस में यह भी फरमाया गया कि वो शख्स जो इस हाल में जिंदा रहा कि ना उसने जिहाद किया और ना ही जिहाद की ख्वाहिश उसके दिल में आई, वो निफाक की हालत में मरा। और आपने तंबीह फरमा दी, आपने फरमाया हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला की रवायत से हदीस है कि जब तक तुम लोग कौन, उम्मत के अफराद, जब तक तुम लोग सूदी लेन देन करते रहोगे, गाय की दुमें थाम लोगे, यानी किस में, तुम खेती बाड़ी में और ज़रात के चक्करों में, माल वगैरह कमाने के चक्करों में पड़ोगे ना, जब तक तुम सूदी कारोबार करते रहोगे, गाय की दुमें थाम लोगे और जिहाद को छोड़ दोगे, तो अल्लाह तुम पर जिल्लत को मुसल्लत कर देगा जो उस वक्त तक नहीं टलेगी जब तक तुम जिहाद की तरफ पलट ना आओ। अल्लाह हमें इस जिहाद में अपना किरदार अपनी जबान से, अपने माल से, अपने कलम से, अपने औकात से, अपनी सलाहियतों से किसी ना किसी शक्ल में जिहाद करके निफाक के उस लेबल से बचने और रब के हजूर उन घरों की जमानत पाने के लिए जिहाद करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह सुबहाना ताला फरमाते हैं कि अल्लाह की राह में जो हिजरत करते हैं, ईमान लाते हैं, फिर हिजरत करते हैं, अल्लाह की राह में जिहाद करते हैं, अपने जान और माल लगाते हैं, एक कैटेगरी तो वो है जो ईमान के बाद या जिहाद और हिजरत करेगी, लेकिन सब तो नहीं कर सकते। आप देखें, सब लोग हिजरत नहीं कर सकते, कुछ खवातीन है वो घरों से नहीं निकल सकती, कुछ मर्द है जो जिहाद नहीं कर सकते। तो फिर दूसरी कैटेगरी है जिन लोगों ने हिजरत करने वालों को जगह दी, वल्लज़ीना आवाउ व नसरु, उनको जगह दी और उनकी मदद की, ये सब एक दूसरे के वली हैं। मक्का में और मदीना में भी तो यही हुआ था, कुछ लोग हिजरत और जिहाद करते थे और दूसरे अंसार थे जो ठिकाने देते थे और मदद करते थे। रहे वो लोग जो ईमान ले आए और लेकर हिजरत करके दारुस्सलाम में नहीं आ गए, तो उनसे तुम्हारी कोई वलायत का ताल्लुक नहीं है जब तक वो हिजरत करके ना आ जाए। हाँ, अगर दीन के मामले में तुमसे मदद मांगे तो उनकी मदद करना तुम पर फर्ज है, लेकिन किसी ऐसी कौम के खिलाफ नहीं जिनसे तुम्हारा मुआहिदा खो चुका है। जो कुछ तुम करते हो अल्लाह उसे देखता है। जो लोग मुनकर हक हैं वो एक दूसरे की हमायत करते हैं, और अगर तुम ये नहीं करोगे तो जमीन में फितना और बड़ा फसाद होगा। जो लोग ईमान लाए हैं, जिन्होंने अल्लाह की राह में घर बार जोड़े हैं और जिहाद किया, यानी हिजरत और जिहाद करने वाले दूसरे कौन से हैं, जिन्होंने पनाह दी है और मदद की है, वो सच्चे मोमिन हैं, उनके लिए खताओं से दरगुजर है और बेहतरीन रिस्क है। और जो लोग बाद में ईमान लाए हैं और हिजरत करके आ गए हैं और तुम्हारे साथ मिलकर जिहाद करते हैं, वो भी तुम में ही शामिल है। वो कहते हैं ना, देर आए दुरुस्त आए, और बाद में आने वाला बहुत दफा पहले आने वालों से आगे निकल जाता है। हज़रत अबू हुरैरा और हज़रत खालिद बिन वलीद के नमूने मौजूद हैं, मगर अल्लाह की किताब में खून के रिश्ते एक दूसरे से ज्यादा हकदार हैं। यकीनन अल्लाह हर चीज को जानता है। सूरह अनफाल में ये देख लीजिए कि हालांकि टोटली एक जंग का, किताल का, जिहाद का पैगाम है, लेकिन उसके बावजूद इसके शुरू में भी, बिल्कुल इब्तिदा में भी, वह असली हुज़ाता बैनिकुम, आपस के रिश्ते नातों की इस्लाह, और आखिर में वह उलुल अरहाम का तस्करा, रहम के रिश्तों की अहमियत का बड़ा खूबसूरत पैगाम भी दे रही है और जिहाद की तरफ माइल भी कर रही है। अल्लाह हमें इतदाल के साथ सब चीज़ों को बैलेंस के साथ लेकर चलने का तरीका सिखा दे। सदकुल्लाहुल अजीम। सूरा अत्तौबा मदनी सूरत है, 16 रकुआत, 129 आयात, तरतीब के एतबार से 9वें, 9th और नजूली एतबार से 113th नंबर पर आने वाली सूरत है। और इसका एक नाम तो सूरा तौबा इस हवाले से कि इसमें सहाबा इकराम के तौबा के बहुत खूबसूरत और ईमान अफरोज़ वाक़ियात हैं जो इंशाल्लाह हम कल पढ़ेंगे। और दूसरा नाम इसका बिल्कुल शुरू वाली आयत ही में अल्लाह ने बिरात का इजहार किया, तो इसका नाम सूरा बिरात भी बताया गया है। और अगर ज़माना नज़ूल के हवाले से देखा जाए तो ये तीन अज्ज़ा पर मुश्तमिल है। पहले से लेके पांचवा रकू ये 9 हिजरी में, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज का अमीर बनाकर, अमीरुल हज बनाकर हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला उनको सफ़र हज पर सहाबा के साथ भेजा था, उसके बाद ये आयात नासिल हुई थी। तो ये पहले से लेकर पांचवा रकू है। 6वें से लेकर 9वां रकू ये उस वक़्त नाजिल हुआ जब गज़वाए तबूक की तैयारी का मरहला जारी था। और फिर 10वें से लेकर 16वां रकू ये उस मौके पर नाजिल हुई जब तबूक में मुसलमानों को फतह हुई थी, बिला जंग फतह हुई थी, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबूक से वापस तशरीफ ला रहे थे और फिर मदीना में तशरीफ लाए थे। कैसे मुनाफिकों ने किया, कैसे सहाबा ने किया, किन से कैसी कैसी कमियां और तौबा की रुदादें, और मस्जिद ज़रार कैसे ढाई गई। तो ये 10वें से लेकर 16वें रकू पर वापसी पर
फतेह तबूक के बाद की रुदात है, और ये सूरत बुनियादी तौर पर इसमें गजवाए तबूक की रुदात का तस्करा मौजूद है। सूरा तौबा बाकी तमाम सूरतों के हवाले से इस बात में अलग है कि इससे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ना लिखी गई है और ना पढ़ी जाती है। इसकी मुख्तलिफ तौजीहात मुफस्सरीन बताते हैं। एक तौजीह ये बताई गई है कि बिस्मिल्लाह इसलिए लिखी और पढ़ी नहीं जाती, वो कहते हैं कि सूरा तौबा और सूरा अनफाल गोया एक ही सूरतें, दोनों में जिहाद और किताल का तस्करा है, गजबे की रुदाद है, ये एक ही सूरत है, चूँकि सूरत ही एक ही है इसलिए दूसरी से पहले बिस्मिल्लाह नहीं लिखी गई। हालाँकि ऐसा कोई मामला नहीं, ऐसा कोई मामला नहीं है, इनका शान नजूल फ़र्क है, इनका वक्त फ़र्क है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको अलग अलग सूरतों की शक्ल में लिखवाया है, तो लिहाजा ये मामला और ये तौजीह दुरुस्त नहीं है। दूसरा, कुछ मुफस्सरीन कहते हैं कि इसलिए नहीं ली गई कि इसका बिल्कुल स्टार्ट ही अल्लाह की नाराज़गी, अल्लाह की गज़ब, अल्लाह के गुस्से, अल्लाह की नाराज़गी, बरात मिनल्लाह, अल्लाह की तरफ से मुशरिकीन के लिए नाराज़गी और बरात और खफगी का इजहार है। तो चूंकि आगाज़ अल्लाह की खफगी और नाराज़गी और बरात से है, तो इसलिए रहमान और रहीम के नाम से इसका आगाज़ नहीं किया गया, वल्लाहु आलम। लेकिन जो सबसे ज़्यादा असल हकीकत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके कल्ब मुबारक पर कुरान नाजिल किया जाता था, जिनको इसका हिफ्ज़ दिया जाता था, जो लिखवाते थे, जो पढ़वाते थे, तो याद करवाते थे, उन्होंने सूरह तौबा से पहले ना बिस्मिल्लाह पढ़ी, ना लिखवाई, और ना इसकी निशानदेही की। तो बस असल हकीकत यही, ना उन्होंने खुद कभी पढ़ी, ना उन्होंने लिखने वालों को, कातबीन को लिखवाई, और ना हाफजीन को पढ़ने की ताकीद फरमाई, इसलिए बिस्मिल्लाह ना लिखी जाती है और ना पढ़ी जाती। सूरह तौबा के हवाले से जो बिस्मिल्लाह के आदाब हैं वो ये हैं कि जैसे आज हम पढ़ रहे हैं कि सूरह अनफाल के बाद सूरह तौबा पढ़ी गई, एक सिपारा कंटिन्यू कर रहा है, बीच में अगली सूरह शुरू हो गई है, तो भी इससे पहले बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी जाएगी, नंबर वन। या फिर ये कि सूरह अनफाल आज मुकम्मल हो गई और कल मैं सूरह तौबा शुरू से शुरू करूंगी, तो व्हेन आई स्टार्ट फ्रॉम द बिगिनिंग, तो भी बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी जाएगी। लेकिन जैसे आज अगर हम तीन चार या पांच रुकू पढ़ेंगे और कल दरमियान में से किसी रुकू या आयत से शुरू करेंगे, तो आदाब तलावत के मुताबिक दरमियान में से पढ़ने पर बिस्मिल्लाह पढ़ी जाएगी। बराअतुम मिनल्लाहि व रसूलिही, इलाने बिरात है अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से उन मुशरिकीन को जिनसे तुमने मुआहदे किए थे। आगे अब मैं बुनियादी सा आपको कॉन्सेप्ट बता दूं कि इन पांच रकुआत में मुशरिकीन मक्का को कुछ निकात बताए गए थे, कुछ लाए अमल अगले चार महीनों के लिए वजा किया गया था। ये कब था? 8 हिजरी में मक्का फतह होता है, 9 हिजरी में जब हज आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिनफ्से नफीस खुद तशरीफ नहीं ले गए थे, आपने अपनी जगह अमीरुल हज बनाकर हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला उनको रवाना किया, और ये आपको हजरत अबू बकर को भेजना इस बात की निशानदही है अक्सर मुअर्रखीन और मुफस्सरीन के नज़दीक कि आपने इनको अपना जानशीन और खलीफा अव्वल नामजद करने की अलामत के तौर पर किया, क्योंकि आपने डायरेक्टली किसी खलीफा का नाम नामजद नहीं किया था, आपने इनडायरेक्टली हजरत अबू बकर यार गार रजी अल्लाह तआला के लिए निशानदेही, एक तो उनको अमीरुल हज बनाया, फिर बुखारी की हदीस में आता है कि आपने फरमाया कि मस्जिद नबवी की तरफ से तमाम सेखन में से सारे दरवाजे और खिड़कियां बंद कर दो सवाए वो जो अबू बकर सिद्दीक की तरफ जाते। फिर आपने अपने मरजुल मौत में अपनी जगह जो इमामत करवाने के लिए दरख्वास्त की वो किसको की? हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला को हुक्म दिया कि वो इमामत करवाए, और कुछ रवायात में आता है कि आपने उनकी उनके पीछे नमाज भी अदा की। तो लिहाजा ये सारी अलामतें इस बात की तस्दीक करती हैं कि आपने डायरेक्टली तो नाम तजवीज नहीं किया, लेकिन इनडायरेक्ट चीजों से हजरत अबू बकर की खिलाफत की निशानदही फरमा दी। ये इसलिए बताया जा रहा है कि मकसद किसी फिरका वारियत की आग को शोलों को भड़काना नहीं है, लेकिन जो फरोई मसाइल के ऊपर झगड़ा है कि हमारा एक फिरका ये कहता है कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला खिलाफत के हकदार नहीं थे, हजरत अली रजी अल्लाह तआला उनको अहले बैत कहकर कहा जाता है कि वो हकूमत और खिलाफत के ज्यादा अहल थे, तो ऐसा तसव्वुर नहीं है। हजरत अबू बकर को भेज दिया गया, उसके बाद ये पांच रकुआत नाजिल हुए, और फिर वो आयात और उनका अनाउंसमेंट जो हज के मौके पर की जानी थी उनके लिए हजरत अली रजी अल्लाह तआला उनको रवाना किया गया। कुछ लोग यहाँ से जवाज़ बनाते हैं कि फिर यहाँ से हजरत अली की खिलाफत का जवाज़ है, हालांकि ऐसा मामला नहीं था।
हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला को भेजा जाना अरब के दस्तूर के मुताबिक था कि जब किसी शख्स ने हज के मौके पर अपनी तरफ से कोई ऐलान अनाउंसमेंट या डिक्लेरेशन करवानी होती थी और उसने खुद नहीं जाना होता था तो अपने करीब तरीन मर्द रिश्तेदार को भेजा जाता था। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब तरीन मर्द रिश्तेदार हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला थे तो ये अरब के दस्तूर के तौर पर भेजा गया था, ये खिलाफत की निशानी के तौर पर नहीं भेजा गया था। बहरहाल इन पांच रकूआत में जो अनाउंसमेंट्स करवाई गई थी वो हज्जतुल विदा उस हज के मौके पर वो क्या थी, मुशरिकीन मक्का को ये अनाउंस कर दिया गया था कि अब चार महीने वो मक्का की बस्ती में रहेंगे। ये चार महीने हुरमतों के चार महीने नहीं थे, ये 10 ज़िकद से लेके 10 रबीउस सानी तक 4 वेटिंग पीरियड्स ऑफ 4 मंथ्स थे। इसमें मुसलमानों मुशरिकीन को कहा गया था तुम इस्लामी रियासत ऑफ मक्का के अंदर रहो, इस्लाम का निज़ाम, मुसलमान के अखलाक मामलात इबादात देखो परखो, अगर तुम्हें अच्छे लगे तुम्हारा दिल मायल हो तो मुसलमान हो जाओ तो ओके फाइन यू कैन कैरी ऑन योर रेजिडेंस इन मक्का, तुम मक्का में रह सकते हो, अगर तुम मुसलमान हो तो हमारे दीनी भाई बन जाओगे, लेकिन तुम पर कोई जबर नहीं है, तुम्हें जबरन मुसलमान नहीं बनाया जाएगा। अगर चार महीने रहने देखने परखने जांचने के बाद तुम्हारा दिल माइल नहीं होता तो फिर लाइक रहा फिर दीन तुम पर जबर नहीं है, तुम मुसलमान नहीं होते तो ओके फाइन विद यू, लेकिन ये अब हमारे दो हर्म के शहर हैं, इनमें तुम काफिर अगर रहोगे तो फिर तुम्हें इसको विकेट करना पड़ेगा, चार महीनों के बाद अगर तुम इस्लाम कबूल नहीं करते तो देन यू विकेट मक्का। और ये कोई जुल्म और ज्यादती की बात नहीं थी, ये हमारा दीनी मरकज है, यहां पर हम तुम्हें नहीं रहने देंगे, अगर तुम मुसलमान होगे तो भले चंगे रह सकते हो। तुम्हें 4 वेटिंग पीरियड्स दिए गए हैं, 1 फाइन मॉर्निंग भी इनको उखाड़ के इनको अपना पैकअप करके रोल ऑफ करके निकलने का हुक्म नहीं दिया गया था, ये जुल्म और ज्यादती होती। अपने कारोबार अपने बिजनेसेस अपना सारा सिस्टम वाइंड अप कर लो, देख लो परख लो, अगर तुम्हें सूटेबल नहीं है तो फिर इसको वेकेट कर लो। और फिर साथ कह दिया गया कि अगर तुम इन चार महीनों में माइल भी नहीं होते, इस्लाम भी नहीं कबूल करते और तुम विकेट भी नहीं करते तो फिर तुम्हारे खिलाफ ऐलान जंग। ये कह दिया गया था कि मुसलमान अब सिर्फ मक्का में रहेंगे, नॉन मुस्लिम्स काफिर मुशरिक नजस हैं, वो मक्का को खाली कर देंगे, वो मक्का में नहीं रह सकते, आइंदा साल भी वो हज के लिए नहीं आएंगे, आइंदा साल हज उनके तरीके के मुताबिक नहीं होगा, और वो जो खाना काबा के मुतवल्ली बना के फिरते थे अब उनको खाना काबा के मुतवल्ली होने से भी माजूल कर दिया गया। ये कुछ अनाउंसमेंट्स थी जो हज के मौके पर इन पांच रकूआत के नाजिल होने के बाद वो खुलासा था जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया इन आयात के हवाले से, उसका मैंने खुलासा बताया, पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह समझ आएगी। बस तुम लोग मुल्क में चार महीने कब हैं, 10 ज़िकाद से लेके 10 रबीउस सानी, चार महीने चल फिर लो और जान लो तुम अल्लाह को आजिज करने वाले नहीं हो और ये अल्लाह मुनकरीन हक को रुस्वा करने वाला है, इत्तिलाए आम है, अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से हज अकबर के दिन तमाम लोगों के लिए अल्लाह मुशरिकीन से बरी जिम्मा है और उसका रसूल भी। ये जो हज अकबर का नाम आ रहा है ये क्या है, आज आपने ये टर्म सुनी होगी कि एक मिसकंसेप्शन है कि लोग कहते हैं कि फ्राइडे के दिन को जब हज होता है तो वो हज अकबर है, और लोगों का ये भी मिसकॉन्सेप्ट है कि जब फ्राइडे के दिन हज हो और वो हज हज अकबर बड़ा हज हो तो उस दिन हज करने वालों को दोहरा अजर मिलेगा, ऐसा कोई तस्वुर नहीं है। और वो इस आयत के लफ्ज़ को भी अपने इस कॉन्सेप्ट का जवाज बनाते हैं, ऐसा कोई तस्वुर नहीं है कुरान और हदीस से, बिकॉज एक तो ये कि जब 9 हिजरी में हज हुआ था तो उस दिन हज के दिन जुम्मा नहीं था, कैलेंडर इस बात की तस्दीक करता है, और दूसरी बात है कि अरबों में यहां पे जो हज अकबर कहा जा रहा है वो अरबों का तरीका था, वो हज को हज अकबर कहते थे और उम्रे को हज असगर कहते थे, तो ये कहा जा रहा है। और वैसे भी मैं आपको बताऊं कि ये बहुत ही नाइंसाफी सी हो जाती, अल्लाह सुबहाना ताला तो बहुत ही हिकमत वाला है ना, आप देखें कि एक शख्स एक साल हज करे और दूसरा अगले साल हज करे और वो डबल अजर ले ले और दूसरा जो है वो अकेला अजर लेके आ जाए तो ये ज्यादती और हक तल्फी होती। और वैसे भी आप देखें कि अगर वाकई किसी साल ये बात हो जाती कि जुम्मे के दिन अजर जो है वो डबल होना था हज का तो कितना रश और कितना जो है वो एकदम एक रश और एक हंगामा हो जाए। अभी हालांकि वो एक्चुअली हज अकबर नहीं है लेकिन फिर भी ये मिसकंसेप्शन की वजह से अगर फ्राइडे को हज आता है ना तो बहुत ज्यादा रश हो जाता है। अगर एक्चुअली ये वाकई
हदीस से साबित होता तो फिर कितना रश और कितना डिफिकल्ट हो जाता हाजियों को कंट्रोल करना। हमारा दीन बहुत ही अहकामात हिकमत वालों पर मुश्तमिल है। अब अगर तुम लोग तौबा कर लो तो तुम्हारे लिए बेहतर है, और जो मुंह फेरते हो तो खूब समझ लो अल्लाह तुम्हें तुम अल्लाह को आजिज़ करने वाले नहीं हो। इनकार करने वालों को सख्त अजाब की खुशखबरी सुना दो, बजुज़ उन मुशरिकीन के जिनसे तुमने मुआहदे किए हैं, फिर उन्होंने अपने वादों को पूरा किया, तुम्हारे साथ कोई कमी नहीं की और ना तुम्हारे खिलाफ किसी की मदद की है, तो ऐसे लोगों के साथ तुम भी मुद्दत मुआहदा तक वफा कर लो, क्योंकि अल्लाह मुत्तकियों को पसंद करता है। बस जब हराम महीने गुजर जाएँ, ये आयत गौर से पढ़ें, आयत नंबर 5 है। ये आयत जो इस्लाम दुश्मन अनासिर हैं, जो इस्लाम को डिफेम करने की कोशिशें कर रहे हैं, ये आयत सूरह तौबा की आयत नंबर 6 को कोट करके ये कहते हैं कि देखें इस्लाम टेररिज्म का दीन है, मुसलमान टेररिस्ट हैं, और वो कहते हैं देखो इनका कुरान खुद इनको कैसी दहशतगर्दी और टेररिज्म की तालीमात सिखाता है कि कुरान में खुद अल्लाह इनको कहता है कि मुशरिकीन को कत्ल करो, जहां पाओ उन्हें पकड़ो, उन्हें घेरो और हर घात में उनकी खबर लेने के लिए बैठ जाओ। कि देखो ये कुरान इनको कहता है कि मुशरिकों को पकड़ो, उनको कत्ल करो, उनको घेरो, उनको मारो। असल में बात यह है, और जब वो आयत को कोट करते हैं तो कुछ मुसलमान आके जब सूरह तौबा में देखते हैं तो वाकई वो आयत है, तो वो लोग जिनको तसव्वुरात समझ नहीं है तफसीर के, वो वाकई मिसगाइड भी हो जाते। असल बात यह है कि कुरान की आयात को समझने और उनका सही मैसेज और पैगाम लेने के लिए क्या ज़रूरी है, वो जो तकरीबन हर ही कलाम के लिए ज़रूरी है, किसी भी तहरीर के लिए किसी एक सेंटेंस या एक बात या एक जुमले का मतलब और मफहूम समझना उसके लिए क्या ज़रूरी है कि उसको रेफरेंस टू द कॉन्टेक्स्ट, उसको सियाक व सबाक, उसके अगले पिछले जुमले पैराग्राफ्स, जिस तनाजुर में जिस बैकग्राउंड में बात हो रही है उस जुमले को समझेंगे तभी उसका मतलब समझ आएगा ना। अगर आउट ऑफ रेफरेंस, आउट ऑफ रेफरेंस ऑफ कॉन्टेक्स्ट अगर बात होगी तो उस आयत को, उस मतलब को तो जो मर्जी मतलब दे। और यही मामला कुरान का भी है। मतलब सूरह निसा में आयत आती है वला तकरब उस्सलाता, नमाज के करीब भी ना जाओ। अब आगे क्या है, पीछे क्या है, किस रेफरेंस में बात हो रही है, इसका मतलब तो यह है कि अल्लाह कुरान में नाउज़ु बिल्लाह कह रहा है नमाज के करीब भी ना जाओ। तो जब कुरान की किसी आयत को जिन हालात में उतारी गई है, जो पस मंजर और बैकग्राउंड था, उसके सियाको सबाक और रेफरेंस ऑफ कॉन्टेक्स्ट के बगैर पढ़ा जाएगा तो वो तो जो मर्जी मतलब मनमानी का दिया जा सकता है। ये किन के लिए कहा जा रहा है, ये किन के लिए हुक्म दिया जा रहा है? ये कोई ये नहीं कह रहा है कुरान कि तुम जाओ स्पेन में, तुम इटली में, तुम अमेरिका में, तुम कनाडा में जाओ, न्यूयॉर्क की गलियों, वाशिंगटन की गलियों में बैठो, जो जो पुर अमन निहत्ते खाली हाथ औरतें बच्चे बूढ़े मुशरिक यहूदी ईसाई हैं उनको पकड़ो और उनको कत्ल करो। अरे ये किसके लिए कहा जा रहा है? वो मुशरिकीन जिनको 4 मंथ्स का इंटरिम पीरियड, वेटिंग इन पीरियड दिया गया था और कहा था मुसलमान हो गए तो रहोगे, अगर मुसलमान नहीं हो गए तो मक्का को विकेट करोगे, उनके बारे में कहा जा रहा है? ये वो लोग हैं कि जो ना मुसलमान होते हैं और काफिर होने के बावजूद वो मक्का को वकेट करने को भी तैयार नहीं है, मतलब वो तो बागी है ना रियासत के। वो तो ये कह रहे हैं हम काफिर भी रहेंगे और हम रहेंगे भी मक्का में, हम तुम्हारे सीने पे मूंग भी दलेंगे यहाँ बैठ के। तो ये तो उन बागियों को, स्टेट के सरकशों को कहा जा रहा है कि उनको पकड़ो और उनको कत्ल करो। ये निहत्ते पुरमन दूसरे काफिर मुसलमानों को, शहरियों को नहीं कहा जा रहा है। आउट ऑफ रेफरेंस जब हम मतलब पढ़ेंगे तो वो मनमानी के मतलब और इस्लाम को डीफेम करने के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं। अल्लाह हमें इस्लाम के अहकामात की हिफाजत और इनकी हिकमत लोगों को समझाने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ने फरमाया उनकी खबर लेने के लिए बैठो, फिर अगर वो तौबा कर लें और नमाज कायम करें और ज़कात दें तो उन्हें छोड़ दो, अल्लाह बहुत गफूर रहीम है। और अगर मुशरिकीन में से कोई शख्स पनाह मांगकर तुम्हारे पास आना चाहता है ताकि वो अल्लाह का कलाम सुने तो उसे पनाह दे दो यहाँ तक कि वो अल्लाह के कलाम को सुन ले, फिर उसे उसके अमन की जगह तक पहुँचा दो। इसलिए करना चाहिए कि ये लोग इल्म ही नहीं रखते, और इन मुशरिकीन के लिए अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नज़दीक कोई अहद हो कैसे सकता है? बजुज उन लोगों के जिनसे तुमने मस्जिद हराम के पास मुआहदा किया था, तो जब तक वो तुम्हारे साथ सीधे रहें तुम भी उनके साथ सीधे रहो, क्योंकि अल्लाह तो मुत्तकियों को पसंद करता है। मगर उनके सिवा दूसरे मुशरिकों के साथ आखिर कोई मुआहदा कैसे हो सकता है, जबकि उनका हाल ये कि अगर तुम पर काबू पा जाए तो ना तुम्हारे मामले में किसी कराबत का लिहाज करें
کریں گے نہ کسی معاہدے کی ذمہ داری کا وہ اپنی زبانوں سے تمہیں راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں مگر دل ان کے انکار کرتے ہیں اور ان میں سے اکثر فاسق ہیں انہوں نے اللہ کی آیات کے بدلے تھوڑی سی قیمت قبول کر لی ہے پھر اللہ کے راستے میں سد راہ بن کے کھڑے ہو گئے بہت برے کرتوت ہیں جو یہ کر رہے ہیں کسی مومن کے معاملے میں نہ قرابت کا لحاظ کرتے ہیں اور نہ کسی عہدے کی ذمہ داری کا اور زیادہ اور زیادتی ہمیشہ انہی کی طرف سے ہوتی ہے بس اگر یہ توبہ کر لیں نماز قائم کریں اور زکات دیں تو تمہارے دینی بھائی ہیں اور جاننے والوں کے لیے ہم اپنے احکامات واضح کیے دیتے ہیں اور اگر عہد کرنے کے بعد یہ پھر اپنی قسموں کو توڑ ڈالیں اور تمہارے دین پر حملہ کرنے والے حملہ شروع کر دیں تو کفر کے علم برداروں سے جنگ کرو کیونکہ ان کی قسموں کا کوئی اعتبار نہیں شاید ہے کہ تلوار کے زور سے وہ باز آ جائیں کیا تم نہیں لڑو گے ایسے لوگوں سے جو اپنے عہد توڑتے رہے ہیں اور جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ملک سے نکال دینے کا ارادہ کیا تھا اور زیادتی کی ابتدا بھی وہی کرتے تھے کیا تم ان سے ڈرتے ہو اگر تم مومن ہو تو اللہ اس کا زیادہ مستحق ہے کہ ان سے ڈرو ان سے لڑو اللہ تمہارے ہاتھوں سے ان کو سزا دلوائے گا اور انہیں ذلیل و خوار کرے گا اور ان کے مقابلے میں تمہاری مدد کرے گا اور بہت سے مومنوں کے دل ٹھنڈے کرے گا اور ان کے قلوب کی جلن مٹا دے گا یعنی وہ سارے کے سارے لوگ جو مسلمانوں کو عقوبتوں سے اذیتیں دیتے تھے ظلم اور زیادتی کی چکی میں پیستے تھے ان کی دلوں کی جلن مٹا دے گا اور جسے چاہے گا توبہ کی توفیق بھی دے گا اللہ سب کچھ سننے والا جاننے والا ہے کیا تم لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ یوں ہی چھوڑ دیے جاؤ گے حالانکہ ابھی اللہ نے تو یہ دیکھا ہی نہیں کہ تم میں سے وہ کون سے لوگ ہیں جنہوں نے اللہ کی راہ میں جان فشانی کی اور اللہ کے رسول مومنوں کے سوا کسی اور کو جگری دوست نہیں بنایا جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے خبیر ہے مشرقین کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ اللہ کی مسجدوں کے مجاور بنیں یہ وہی اعلان ہے نا چار مہینے رہ لو اور پھر اب ان کے مطابق حج نہیں ہوگا اور یہ مجاور اور متولی نہیں بن سکتے در حالانکہ وہ خود اپنے اوپر کفر کی گواہی دے رہے ہیں ان کے تو سارے اعمال ضائع ہو گئے اور جہنم میں انہیں ہمیشہ رہنا ہے اللہ کی مسجدوں کے آباد کار تو وہی لوگ ہو سکتے ہیں جو اللہ اور آخرت کے دن کو مانیں نماز قائم کریں زکوٰۃ دیں اور اللہ کے سوا کسی سے نہ ڈریں انہی سے کو ہے نا کہ سیدھی راہ پر چلیں گے کیا تم لوگوں نے حاجیوں کو پانی پلانے اور مسجد حرام کی مجاوری کرنے کو شخص کے کام کے برابر کر لیا جو ایمان لاتا ہے اللہ پر اور آخرت پر اور جو جان فشانی کرتا ہے اللہ کی راہ میں اللہ کے نزدیک تو یہ دونوں برابر ہی نہیں ہے اور اللہ ظالموں کی رہنمائی نہیں کرتا اصل میں جب مشرکین مکہ کو خانہ کعبہ کے متولی ہونے سے معزول کیا گیا تھا اور ان سے خانہ کعبہ کے متولی ہونے کی ذمہ داری کو چھین کے ان کو مکہ سے ویکیٹ کرنے کا حکم اور پھر یہ کہا گیا تھا کہ اگلے سال اب تم نہیں آ سکتے اور تمہارے طریقے سے حج بھی نہیں ہوگا تو انہوں نے تو بہت ہی ہیو اینڈ کرائی اور بہت ہی شور شرابہ ہنگامہ مچایا انہوں کو یہ کیسے ہو سکتا ہے ہم تو آباؤ اجداد سے نسل در نسل ہم تو خادم حرم کے ہم تو حاجیوں کو پانی پلاتے ان کو ستو پلاتے ان کو کھانا کھلاتے تھے ہم تو خادم حاجم حرم کے ہمیں کیسے نکالا جا سکتا ہے تو اللہ نے اس کا جواب دیا کہ تم یہ دو تین کام جو کرتے تھے کہ تم حاجیوں کی خدمت اور ستو پلاتے تھے اور ان کو کھانا کھلاتے تھے ہاں بنو ہاشم تم یہ سمجھتے ہو کہ یہ چند ریچولز ہجرت اور جہاد جتنا بڑا اجر ہے اللہ نے کہا نہیں یہ دونوں برابر نہیں ہیں اللہ کے ہاں تو انہی لوگوں کا درجہ بڑا ہے جو ایمان لاتے ہیں جو ہجرت کرتے ہیں اور اپنی جانوں اور مالوں کے ساتھ جہاد کرتے ہیں وہی کامیاب ہیں ان کا رب انہیں اپنی رحمت اور خوشنودی اور ایسی جنتوں کی خوشخبری دیتا ہے جہاں ان کے لیے ہمیشہ پائیدار عیش کے سامان ہیں ان میں وہ ہمیشہ رہیں گے یقیناً اللہ کے پاس خدمات کا صلہ دینے کو بہت کچھ ہے اب آیت نمبر 33 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہم سب کو اپنی ولایت کا پیمانہ سکھایا ہے کہ تم ولایت کس سے نہیں کرو گے دہرا لیجئے انسانی تعلقات کی چار قسمیں کیا تھیں معاملات مدارات مواسات ہم نے واضح طور پر بات کی تھی کہ یہ تین قسم کے رشتے جو ہیں وہ تعلقات انسان اپنوں دوستوں دشمنوں کافروں فاسقوں فاجروں سب کے ساتھ رکھ سکتا نہیں ہے اسے حسن سلوک حسن اخلاق اور حسن معاملات کے ساتھ رکھنے ہیں تاکہ یہ اسلام کے تعارف تبلیغ اور
जो है पहुंचाने का भी जरिया बने और मुसलमानों की तरक्की और कामयाबी का जरिया भी बने। सिर्फ जो वलायत का ताल्लुक था, जिसमें दिली मोहब्बत थी, जिसमें राजो न्याज और सीक्रेट शेयर करके मशावरत और मशवरे लिए जाते हैं, एक दूसरे को कॉपी किया जाता है और अपने फुर्सत के औकात में दिल लगी और एंटरटेनमेंट के तरीके उनके तरह के अडॉप्ट किए जाते, ये जो वलायत का ताल्लुक है अल्लाह ने पहले बताया था कि किसकी ना करना। अल्लाह ने सबसे पहले कहा काफरों से वलायत ना करना, फिर अल्लाह ने कहा अहले किताब क्रिश्चियंस और ज्यूज के साथ भी वलायत ना करना। और मैंने आपको सूरह आल इमरान में बताया था ना कि ये एक इंडिविजुअल की सतह पर भी हुक्म है और एक स्टेट लेवल पर भी हुक्म है, कि फिर कहा गया कि यहूद और खनूद और नसारा के साथ ना करना। आप वलायत का सबसे कड़ा पैमाना पहले पढ़ लीजिए। अल्लाह फरमा रहे हैं लोगों अगर ईमान लाए हो ना तो अपने बापों और अपने भाइयों को भी अपना वली ना बनाओ। कब? अगर वो ईमान पर कुफर को तरजीह दे। तुम में से जो उनको वली या रफीक बनाएगा वो जालिम है। अल्लाह सुबहाना ताला ने यहाँ पे बड़ा ही कड़ा वलायत का पैमाना बता दिया कि अगर तुम्हारे अपने रहम के रिश्ते, तुम्हारे खून के रिश्ते, तुम्हारे बाप और भाई, तुम्हारी माएँ और बहनें, अगर उनकी ज़िंदगी की प्रेफरेंस और तरजीहात कैसी है कि वो अल्लाह की डिसओबीडियंस को अल्लाह की ओबीडियंस पर तरजीह देती हैं, नाफरमानी की ज़िंदगी गुजारना पसंद करती हैं निस्बतन फरमाबरदारी की जिंदगी के मुकाबले में, नाफरमाबरदारी की जिंदगी को तरजीह देती हैं, अल्लाह की सरकशी और अल्लाह की नाफरमानी में अपनी जिंदगी गुजारना पसंद करती हैं या करते हैं, तो फिर तुम उनके साथ जो मदारात हैं, जो उनकी मुआवनत है, जो उनके साथ मोहब्बत है, जो उनकी खिदमत है, उनकी आनत है, उनकी खबरगीरी है, हुस्ने सलूक है, वो सारा कुछ तो तुम करोगे लेकिन दिली मोहब्बत नहीं करोगे, उनको राज बता के उनसे मशवरा नहीं लोगे, उनको कॉपी नहीं करोगे और उनके साथ उनकी एंटरटेनमेंट्स को शेयर नहीं करोगे। अगर तुम्हारे तुम्हारे रहम के रिश्ते, तुम्हारे रिलेशंस ऑफ किन, तुम्हारी माँ के पेट के रिश्ते भी अल्लाह की नाफरमानी को पसंद करें अल्लाह की फरमाबरदारी पर, तो वलायत उनके साथ ना कर। ये बहुत ही कड़ा सा और बहुत ही सख्त सा पैमान है, लेकिन मैं आपको बताऊं ये दीन ईमान और अमले सवालिया की इस्तकामत के लिए ज़रूरी है। मसलन आप देखें ना कि एक शख्स है वो कुरान, एक भाई कुरान पढ़ता है, सूरह बकरा के अहकामात पढ़ता है और उसको सूद की हुरमत समझ में आ जाती है और उसको सूद की कराहत दिल में उतर जाती है और वो इरादा करता है कि मैं अपने कारोबार में से सूद को छोड़ दूंगा। वो अपने बड़े भाई के पास जिसने कभी कुरान और हदीस पढ़ा ही नहीं है, सुना ही नहीं, उसे मशवरा करता है भाई जान मैंने तो सूद को छोड़ने का इरादा किया, मुझे बताएं वो शख्स, वो भाई जिसने कुरान और हदीस नहीं पढ़ा वो उसको क्या कारोबार का मशवरा देगा? वो यही कहेगा ना, सवाल भी नहीं, सोचना भी नहीं, करीब भी ना आना सूद को छोड़ने के कार, तुम्हारा कारोबार जो है वो बिल्कुल क्लैप्स कर जाएगा, फ्लॉप हो जाएगा, तुम्हारी तरक्की रुक जाएगी। एक खातून है वो कुरान पढ़ती है, सूरह नूर, सूरह अहज़ाब, सूरह अराफ के लिबास के अकामात पढ़ती है, उसको समझ में आ जाता है, दिल में उतर जाता है, दिल की दुनिया बदल जाती है, लिबास व तकवा अडॉप्ट करना चाहती है, अल्लाह का फरमा बरदारी का लिबास, हया और पर्दे का लिबास अडॉप्ट करना चाहती है, अपनी बहन से मशवरा करने जाती है जिसने अभी कुरान पढ़ा ही नहीं। अब पहचान, बहन, भाभी, मैं चाहती हूँ कि मैं आज से पर्दा शुरू कर दूँ, क्या मशवरा देगी? करीब भी ना जाना, सोचना भी ना, बेटी को करवाना चाहती हूँ, हरगिज ना करवाना, अच्छी अच्छियों के रिश्ते नहीं हो रहे, तुम्हारी बेटी बैठी रह जाएगी, क्या मशवरा मिलेगा? ये दीन ईमान और इस्लाम की इस्लाह से रोकना है। तो इसलिए अल्लाह कह रहा है कि अगर तरजीहात तुम्हारे अपनों और प्यारों की भी तरजीहात कुफर को इस्लाम पर तरजीहन जिंदगी में राइज किए हुए, तो वलायत उनके साथ ना करना। और फिर अल्लाह ने आगे मोहब्बतों का पैमाना खंगालने का हुक्म दिया कि अच्छा फिर जरा अपने मोहब्बतों के पैमाने को तो देख लो। इनकान आबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अशीरातुकुम व अम्वालुन इक्तरफ्तुमुहा व तिजारतुन तख्शौन किसादहा व मसाकिन तरज़ौनहा अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिहि व जिहादिन फी सबीलिहि फतरब्बसू कि तुम देख लो कि अगर तुम्हारे बाप, तुम्हारे बेटे, तुम्हारे भाई, तुम्हारी अज़वाज, तुम्हारे रिश्तेदार, तुम्हारे माल जो तुम कमाते हो, वो तुम्हारी तिजारतें जिनके बंद हो जाने से तुम डर जाते हो, वो घर जो तुम्हें अच्छे लगते हैं, अगर ये सब महबूब चीज़ें, ये खुब्बुश शहवात जो अल्लाह ने बनाई हैं, अगर ये सब तुम्हें अल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जिहाद से ज़्यादा महबूब है ना, फिर अभी तुम वेट करो, फिर अभी तुम वेट करो, तुम्हारा रिजल्ट लेटर ऑन है, यहाँ तक अल्लाह फिर तुम्हारा फैसला करे। और एक फैसला अल्लाह ने अगली आयत के हिस्से में कर दिया कि अल्लाह जो फासिक है ना,
जिनकी मोहब्बतों का पैमाना दुरुस्त नहीं है ना, जो फासिक और नाफरमान है उनके मोहब्बतों के पैमाने ही दुरुस्त नहीं है, अल्लाह फिर ऐसों को हदायत नहीं देता। कोया हदायत लेने के लिए और हदायत से फैजयाब होने के लिए मोहब्बतों के पैमानों की इस्लाह भी जरूरी है, मोहब्बतों के पैमानों की इस्लाह भी जरूरी है। मोमिन के मोहब्बत का पैमाना क्या है? वल्लज़ीन आमनू अशद्द हुब्बा लिल्लाह, मोमिन अल्लाह की मोहब्बत में सबसे ज्यादा शदीद होता है। आपने फरमाया तुम में से कोई शख्स मोमिन नहीं हो सकता, ईमान पूरा नहीं हो सकता जब तक मैं उसको सबसे ज्यादा महबूब ना हो जाऊं। तुम में से किसी का ईमान उस वक्त तक पूरा नहीं हो सकता जब तक तुम्हारा नफ्स उस चीज के ताबे ना हो जाए जो मैं देकर भेजा गया। मोहब्बतों का पैमाना जो है वो हमारे ईमान को डिटर्मिन करता है। और अल्लाह कह रहा है कि देखो परख लो, अगर तुम्हारे बाप और तुम्हारे भाई, तुम्हारी माए और तुम्हें बहने अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जिहाद से ज्यादा महबूब, फैमिली टाइम, फैमिली बॉन्ड्स, क्या ख्याल है अल्लाह से ज्यादा महबूब है? बहुत दफा ऐसे नहीं होता है, अम्मा बहन आई हुई हैं और उस वक्त ये जुमला आपने कई दफा सुना होगा, अच्छा तुम बैठो मैं दो मिनट में नमाज पढ़ के आई। अम्मा और बहन की मुलाकात को लंबा करने के शौक में अल्लाह की मुलाकात को छोटा करने की ख्वाहिश, ये किसकी मोहब्बत, किसकी मोहब्बत पर गालिब है? और फिर अबनाओं को, बेटों और औलादों के पीछे थे बहुत से लोगों के ईमान के जनाजे निकल जाते, और फिर रिश्तेदार, रिश्तेदारों के सवाल जवाब, पीयर प्रेशर, और फिर मर्दों के लिए तिजारतें, उनके कारोबार, उनके बिजनेसेस जिनके मंद पड़ने से, उन जिनके मांद पड़ने से, जिनके कम हो जाने से, आज का मर्द बाजमात नमाज के लिए हाजिर नहीं है, उसके पास जिहाद और कुरान की तबलीग और इरशाद का वक्त नहीं है, क्यों? उसकी बिजनेस है, उसका ट्रेड है, उसके सेमिनार्स हैं, उसकी कॉन्फ्रेंसेज हैं, उसकी मीटिंग्स हैं, उसके जॉब्स हैं, उसकी प्रमोशन के चांसेस हैं, उसकी दुकान है, उसकी हट्टी है, उसकी कारोबार है, उसकी फैक्ट्री की मेंटेनेंस और मैनेजमेंट और सुपरविजन है, उसके पास वक्त ही नहीं है। और फिर खवातीन मसाकिनु तरजाउ नहा, वो जो घर तुम्हें बहुत अच्छे लगते हैं, वो पहले घर बनाने, फिर भरने, फिर सजाने, फिर दिखाने के चक्करों में तुम ना जिहाद करती हो, ना शाद करती हो, ना तबलीग करती हो, ना सीखती हो, ना सिखाती हो, मोहब्बतों के पैमाने, तो फिर अभी तुम्हारा पैमाना ईमान मुकम्मल नहीं। अल्लाह हमें अपने ईमान की तकमील के तरीके सिखा, हमें अपने मोहब्बतों के पैमाने को दुरुस्त करने का अंदाज सिखा। अल्लाह दुनिया की मोहब्बतों से गनी कर दे, अल्लाह दुनिया की मोहब्बतों से गनी कर दे, अल्लाह अपनी और अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शदीद मोहब्बत हमारे दिलों में उंडेल दे, अल्लाह हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों को और तकाजों को समझने और अपनाने की तौफीक अता फरमा दे। अल्लाह इससे पहले बहुत से मौके पर तुम्हारी मदद कर चुका है, और अभी गजवाए हुनैन के रोज उसकी दस्तगीरी की शान तुम देख चुके हो। उस रोज तुम्हें अपनी कसरत तादाद का गर्रा था, मगर वो तुम्हारे कुछ भी काम ना आई। ये असल में क्या हुआ था, फतह मक्का के मौके पर जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना से एक बहुत कसीर तादाद आपके साथ फतह मक्का के लिए रवाना हुई, फिर एक बहुत बड़ी तादाद जिन्होंने अपना इस्लाम मक्का में छुपाया हुआ था उन्होंने भी अपने इस्लाम का ऐलान कर दिया, फिर एक कसीर तादाद मुशरिकीन मक्का की उन्होंने इस्लाम कबूल भी कर लिया, तो फतह मक्का 8 हिजरी के उस मौके पर वो शायद मुसलमानों का सबसे बड़ा एवर गेट टुगेदर टिल देन था, मुसलमानों का शायद उस मौके तक सबसे बड़ा इज्तिमा था। अब इस मौके के हालत और नजाकत के लिहाज से दो मुशरिक कबीले बनू हवाजिन और बनू सकीफ ये अभी तक मुसलमान नहीं हुए थे, फतह मक्का में इनके ऊपर अभी हमला और गलबा नहीं मिला था, ये अभी मुशरिक ही थे, काफिर थे और मुसलमानों की दुश्मनी पर जमे हुए थे। इन्होंने इस हालत में रियलाइज किया कि ये शायद सबसे बेहतरीन और शायद सबसे आखिरी मौका है कि यकबारगी अगर मुसलमानों पर हमला किया गया तो फॉर वंस ये इनको खत्म करने में कामयाब हो जाएंगे। उन्होंने रियलाइज किया कि ये शायद अपनी फतह की खुशियां मनाने में कुछ इतने मशहूर है मसरूफ है कि इनको पता ही नहीं, हम अनअवेयर अगर इनके ऊपर धावा बोलेंगे तो शायद हम इनको खत्म करने में कामयाब हो जाए। दूसरा उन्होंने ये भी रियलाइज किया कि अभी इतना बड़ा गेट टुगेदर है, हम यहां पर ही हमला करेंगे तो शायद इनकी बहुत बड़ी ताकत को हम मफलूज करके, और फिर उनको ये भी पता था कि अब इसके बाद अगर ये मुंतशिर हो ना तो फिर ये जंगल फायर की तरह फैल जाएगी। तो इन चीजों को लास्ट और द बेस्ट अपॉर्चुनिटी समझ के अनअवेयर मुसलमानों पर हमला करने का इन्होंने इरादा तो किया, लेकिन अल्लाह तो सब कुछ जानता है, अल्लाह ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर दे दी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिहाद के लश्कर की तैयारी का हुक्म दिया। दिस वॉज द फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ इस्लाम टिल नाउ 12,000 का लश्कर तैयार हो गया।
12,000 का लश्कर तैयार हो गया। और बस इस मौके पर वो जो अल्लाह यहाँ पे भी फरमा रहे ना, मुसलमानों के दिलों में एक हल्का सा, जिसे कहते हैं ना, गर्रा, अपनी जोरे बाजू पर एक ताकत का एहसास हुआ कि हम तो 313 होते थे, हम तो थोड़े भी होते थे, 700 होते थे 3,000 के मुकाबले में, 313 होते थे 1,000 के मुकाबले में, तो हम तो तब गालिब आ जाते थे, इस दफा तो हम हैं ही 12,000 और है छोटा सा दो कबीले, तो हमारे लिए तो ये जंग जो है ना वो शायद हमारे बाएं हाथ का खेल है। बस तकब्बुर और घुमंडी अल्लाह को अच्छा नहीं लगता, अपने जोरे बाजू पर तवक्कुल ही अल्लाह को अच्छा नहीं लगता। अल्लाह ने सहाबा इकराम को भी सबक कुछ सिखाने का बंदोबस्त किया। वो जो बनू हवाजन और बनू सकीफ के लोग हैं वो बड़े माहिर तीर अंदाज थे, जिस रस्ते से मुसलमानों के लश्कर ने आना था वो उसके दाएं बाएं, उस जो शाराह थी उसके दाएं बाएं जो दरख्त और झाड़ियां थी उसमें उन्होंने अपने माहिर तीर अंदाज और आर्चर्स को छुपा दिया और उनको हुक्म दिया कि जो ही मुसलमानों का लश्कर आता है उसके ऊपर बोछाड़ कर देती। ऐसे ही हुआ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में जब ये लश्कर उस सड़क पर, उस रास्ते पर गया तो एकदम से जैसे हवा में से ना गैब से कहीं से तीरों की बौछार होने लगी, हर तरफ से, आसमान से, दाएं से, बाएं से, वो ऐसे जैसे बौछार तीरों की एक बारिश हो गई और पूरे का पूरा लश्कर जो है उसमें अबतरी सी और घबराहट सी फैल गई, तितर बितर हो गए। वही कैफियत जो खुद में थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गोया बिल्कुल तन्हा और गैर महफूज थे और आप पुकार रहे थे, इलैया इबादुल्लाह, इलैया इबादुल्लाह, अल्लाह के बंदो मेरी तरफ आओ, और सहाबा इकराम और साथी भागते चले जा रहे। फिर अल्लाह सुबहाना ताला ने यह सबक सिखाने के बाद कि तुम्हारी ताकत और नफरी इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर अल्लाह ने इनके ऊपर सकीना दिया। सहाबा इकराम वो बदर की तरह भी, उहद की तरह भी बताते हैं कि हम अपने हाथ तलवारें उठाते थे और हमारे हाथ गिर जाते थे, वो नींद, वो ऊंग की कैफियत उनको कुछ पता नहीं चला। फिर फरिश्ते आसमान से उतरे थे और फिर मुसलमानों की हिफाजत की थी और अल्लाह ने फिर दुश्मनों के दिलों में फतह डाली थी, रोब डाला था और फिर मुसलमानों को अल्लाह ने फतह दी थी। असूल असल में यह है कि सिर्फ ग्रोहों की नफरियां उनके असले इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं, रवैये इंपॉर्टेंट होते हैं। फतह अल्लाह की तरफ से होती है, नुसरत अल्लाह के हुक्म से आती है और इसलिए उसी की अतात और तवक्कुल और उसी के लिए साबित कदमी और सब्र जरूरी है। तो अल्लाह सुबहाना ताला ने फरमाया कि तुम्हें तादाद का गर्रा था मगर वो तुम्हारे कुछ भी काम ना आई और जमीन अपनी वुस्सत के बावजूद तुम पर तंग हो गई और तुम पीठ फेर कर भाग निकले। फिर अल्लाह ने अपना सकीना अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मोमिनों पर नाजिल फरमाई और लश्कर उतारे जो तुम्हें नजर नहीं आते थे, कौन से फरिश्तों के, और मुनकरी ने हक को सजा दी कि यही बदला है उन लोगों के लिए जो हक का इनकार करेंगे। फिर तुम ये भी देख चुके हो कि इस तरह सजा देने के बाद अल्लाह जिसको चाहता है तौबा की तौफीक भी देता है, वो बड़ा गफूर रहीम है। और गज़वा हुनैनी के मौके पर वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई बहन, जिनका वाक़िया मैंने आपको सुनाया था ना, जो शैमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, ये शैमा बिनते हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का वाक़िया भी इसी मौके पर रूनुमा हुआ। ए ईमान लाने वालों, मुशकीन नापाक हैं, लिहाजा इस साल के बाद मस्जिद हराम के करीब नहीं फटकेंगे। ये वो ही ऐलान है जिसकी वजह से आज भी जब हरम में हम दाखिल होते हैं तो वो इतना बड़ा सा लिखा होता है ना, नॉन मुस्लिम्स नॉट अलाउड। तो ऐसे जैसे दिल ईमान से भर सा जाता है ना कि मतलब हम कितना अल्लाह का एहसान है कि ज़मीन का एक टुकड़ा है ना वो जो अल्लाह ने रखा ही सिर्फ हमारी मेहमान नवाजी के लिए। तो ये इस आयत के हवाले से। और अगर तुम्हें तंगदस्ती का खौफ है तो बई नहीं, अल्लाह चाहेगा तो तुम्हें अपने फजल से गनी कर देगा, अल्लाह अलीम और हकीम है। ये तंगदस्ती का खौफ इस हवाले से था कि जो मदीना मक्का में जो लोग थे ना, उन मुसलमानों को ये फिक्र हुई कि सारे के सारे जो मालदार और जो ताजिर थे ना मक्का के, वो मुशरिक थे और उन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया था। तो मुसलमानों को, मक्का के मुसलमानों को लग रहा था कि अगर इन आयात के ऐलान के मुताबिक उन मक्का के मुशरिक ताजरों को मक्का से निकाल दिया गया तो शायद मक्का किसका शिकार हो जाएगा, इकोनॉमिक क्राइसिस और इकोनॉमिक माशी बदहाली का शिकार हो जाएगा। याद रखिएगा, अल्लाह के अहकामात को थामने और अल्लाह की ज़मीन पर अल्लाह के हुक्म को नाफिज करने से कोई खित्ता कभी माशी बदहाली का शिकार हुआ नहीं। ये वो लोग जिन्होंने वाकई उनको निकाल दिया था, बताएं क्या ख्याल है, माशी बदहाली का शिकार हुए थे? अल्लाह उनकी रिस्क का जामिन बन गया था, वो जहां बेलचा लगाते हैं, जहां खुदाल मारते हैं, वहां से तेल के चश्मे और फवारे निकलने लगते हैं। राज़िक तो अल्लाह है, अल्लाह अपने नाफरमानों को छोड़ा नहीं करता और अल्लाह अपने अतात गुजारों पर, अल्लाह की जमीन पर अल्लाह के निजाम को नाफिज करने वालों को अल्लाह कभी नाकाम और नामुराद नहीं करता। वो तो वादा करता है कि अगर इस निजाम को नाफिज करोगे तो मैं तुम्हें रिस्क दूंगा जो तुम्हारे पांव के नीचे से और तुम्हारे ऊपर से उबल उबल के आएगा।
जंग करो अहले किताब में से उन लोगों के खिलाफ जो अल्लाह और आखरत के दिन पर ईमान ही नहीं लाते, और जो कुछ अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हराम किया उसे हराम नहीं करते और दीन हक को अपना दीन नहीं बनाते, उनसे लड़ो यहाँ तक कि वो अपने हाथ से जिजिया दें और छोटे बन कर रहे। इस्लामी रियासत में सिर्फ मक्का और मदीना में नॉन मुस्लिम्स के रहने की इजाज़त नहीं है, लेकिन बाकी रियासतों और बस्तियों के अंदर नॉन मुस्लिम्स को रहने की इजाज़त है। वो सेकेंड ग्रेड सिटीजन बन के रहते हैं और ये इंटरनेशनल लॉज के मुताबिक है। मुसलमान ज़कात देते हैं और वो जजिया देते हैं। यहूदी कहते हैं, अल्लाह ने बताया कि इनको जजिया देने और छोटे बन के रहने की वजह क्या है, कि वो कहते हैं कि उज़ैर इब्नुल्लाह अल्लाह के बेटे हैं, ईसाई कहते हैं कि मसीह अल्लाह का बेटा। ये बेहकीकत बातें जो वो अपनी जबानों से निकालते हैं, उन लोगों की देखा देखी जो इससे पहले कुफर में मुबतला हुए हैं, खुदा की मार इन पर, कहाँ से धोखा खा रहे हैं। उन्होंने अपने उलमा और अपने मशाइख को अल्लाह के अलावा अपना रब बना लिया। हज़रत अदी बिन हातिम ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अहले किताब में से थे ना मुसलमान हुए, तो उन्होंने सवाल किया कि कुरान में अल्लाह कहता है कि हमने अपने उलमा को अपना रब बना लिया, तो हम उनकी पूजा तो नहीं करते थे। तो आपने फरमाया, बताओ कि तुम्हारे पादरी और तुम्हारे उलमा जब किसी चीज़ को हलाल कहते थे तो तुम उसे हलाल मानते थे? उनका हाँ। जब हराम कहते थे तो हराम मानते थे? उन्होंने कहा हाँ। तो आपने कहा यही तो रब बनाना है। इसी तरह मसीह इब्ने मरियम को भी, हालांकि उनको एक माबूद के सिवा किसी की बंदगी का हुक्म नहीं दिया गया था, वो जिसके सिवा कोई मुस्तहिक इबादत नहीं, पाक है वो इन मुशरिकाना बातों से जो ये करते हैं। ये लोग चाहते हैं कि अल्लाह की रोशनी को अपनी फूंकों से बुझा दें, मगर अल्लाह अपने नूर को मुकम्मल किए बगैर मानने वाला नहीं, खा काफिरों को कितना ही नागवार क्यों ना हो। अल्लाह सुबहाना ताला ने ये नूर गलबे के लिए बनाया है, इसने गालिब आकर रहना, इसके गलबे की फिक्र ना किया करें, ये फिक्र किया करें कि इस दीन के गलबे पे मेरे तन मन धन औकात और औलादें कितनी लग रही हैं। रब्बाना तकब्बल मिन्ना। अल्लाह ही है जिसने अपने रसूल को हदायत और दीन हक के साथ भेजा है ताकि इसे पूरी जिन से दीन पर गालिब कर दे, खाम मुशरिकों कितना नागवार। ईमान लाने वालों, अहले किताब के अक्सर उलमा और दरवेशों का हाल ये कि वो लोगों के माल बातिल तरीकों से खाते हैं और उन्हें अल्लाह की राह से रोकते हैं। सूरह तौबा की आयत नंबर 34 और 35 में अल्लाह ने एक बहुत सख्त वईद दी है। वल्लज़ीना यक्नज़ूना ज़हबा वल्फिज़्ज़ता वला युन्फ़िकूनहा फ़ी सबीलिल्लाह, वो लोग जो अपने सोने चांदी को क्या करते हैं, कंज बनाते। कंज कहते हैं उस माल को जिसका मालिक हरीस, बखील और लालची है, और वो अपने माल को छुपा छुपा के, बचा बचा के इस अंदाज से रखता है कि ना किसी को पता चले और ना कोई उससे मांग ले। कंज वो खजाना है जिस माल पर अल्लाह और अल्लाह के बंदों का हक नहीं दिया जाता। गोया इन दो आयात में मानईने ज़कात, ज़कात ना देने वालों का बड़ा सख्त हैबतनाक अंजाम। सोने चांदी के ढेर जमा करते हैं, ज़कात से ज्यादा निसाब सोने चांदी का है, लेकिन वो उस पर ज़कात नहीं देते। फबशिर हुम, खुशखबरी दे दो, सरकास्टिकली कहा जा रहा है, दर्दनाक अजाब की। और वो अजाब कैसा है? वो सोना चांदी जहन्नुम की आग, जो दुनिया की आग से 69 गुना ज्यादा गर्म है, उसके ऊपर तापा जाएगा, फिर दागा जाएगा, स्टैम्प किया जाएगा उनकी पेशानियों को। क्यों? क्योंकि जब उनसे कोई सवाल करता था तो पेशानी सुकड़ जाती थी, नागवारी के असरात और एहसासात आते थे, उस पेशानी को दागा जाएगा। फिर उनके पहलुओं को, जब उनसे कोई सवाल करता था तो मुंह मोड़ के पहलू मोड़ लेते थे, सुनी अनसुनी करते थे। फिर उनकी पीठों को पीठ फेर के चले जाते थे, बेपरवाही का शिकार, बेखबरी और दिल की सख्ती, उसी पहलू, उसी पेशानी और उस पीठ को दागा जाएगा। और सिर्फ दागा नहीं जाएगा, साथ झिड़का भी जाएगा। ये है जो तुमने खजाना जमा किया था, लो समेटो, अब अपनी समेटी हुई दौलत का मजा चखो। मां नहीं ने ज़कात, ज़कात ना देने वालों का हैबतनाक अंजाम कि उसके साथ गरम करके उनको स्टैंप और उनको दागा जाएगा और झिड़का जाएगा। कितने माशरे में लोग हैं जो माल की मोहब्बत में खरीस और बखील होकर ज़कात नहीं देते। जरा सोचें, आज अपने घर में बैठ के ना एक स्टेनलेस स्टील का चमचा जाके अपने कुकिंग रेंज के चूल्हे के ऊपर दहकाना है, हालांकि ये उससे बहुत ज्यादा कम गर्म है। स्टेनलेस स्टील का चमचा जो है ना, वो अपने चूल्हे के ऊपर दहका के जरा अपने या अपनी बेटी के हाथ पे लगा के तो देखिए, सोचिए कभी लगा सकती हैं। तीता तानिस्ता अपने माल, अपने चांदी होने के बावजूद ज़कात ना देना। हमने सूरह आल इमरान में भी तो पढ़ा था, ये
ये जो बुखल करते हो और अल्लाह का हक नहीं देते हो, सोने चांदी पर जकाते नहीं देते हो, इसको भला ना समझो, ये तुम्हारे हक में बुरा है, तुम्हें तौक पहनाया जाएगा। और तौक क्या था, हदीस ने बताया, गंजा सांप जिसके सर पर बाल भी नहीं होंगे, जिसकी आंखों पर दो स्याह नुक्ते होंगे, वो गले का तौक बनेगा, उनकी बच्चों को पकड़ के चीरेगा और कहेगा ना मालुका ना कंसुका। और बुखारी की हदीस में दोहरा लीजिए, मैंने आपको सुनाई थी उसे सूरह इमरान में, मुंह के बल लिटा दिया जाएगा, सोने चांदी की तख्तियां बनाई जाएंगी, आग पर दहकाया जाएगा, उनकी पीठों को दागा जाएगा और 1000 साल ये अमल जारी रहेगा, और ठंडी होने लगेंगी तो फिर दहका दिया जाएगा। ऊंटों की बकरियों की, वो मोटे होके आएंगे, उनको मुंह से काटेंगे, पांव से रौंदेंगे, बकरियां उनको पांव से खुरों से कुरेदेंगी, अपने सींगों से उनको रौंदेंगी, और वो 1000 साल। और फिर हदीस ये भी तो बताती है कि हर सुबह हर शाम दो फरिश्ते आसमान पर कहते हैं, इलाही खर्च करने वालों के माल में बरकत दे, रोक रखने वालों का माल बर्बाद कर दे। सदका है, आपने फरमाया जहन्नम की आग से बचो चाहे खजूर का एक टुकड़ा देकर। ये अल्लाह के गजब को ठंडा करता है, अल्लाह के हिसाब को आसान करता है, जहन्नम की आग को ठंडा करता है। अल्लाह हमें हाथों की, दिलों की, निगाहों की कुशादगी अता फरमा, अल्लाह दर्द दिल अता फरमा, अल्लाह जन्नत के घर की कीमत के लिए अपने तन मन धन पेश करने की तौफीक अता फरमा, अल्लाह दुनिया की मोहब्बत से गनी करके अल्लाह फिक्र आखरत से आशना कर दे, अल्लाह गमे आखरत से आशना कर दे, अल्लाह जन्नत की तिजारत की तौफीक अता फरमा, अल्लाह जन्नत का हरीस बना दे, जन्नत का ताजिर बना दे। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु अलैक। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन सुम्मा आमीन।